This conference will now be recorded. So, assalamu alaikum and good afternoon to everyone. I'm Rahim Damani and I inshallah be your facilitator for today's session. So before starting it, I hope that you all are doing great and are safe and healthy. And I pray that may this pandemic end soon and may our lives came back to normal. So before starting this session, I will start with my brief introduction, which is here. So my name is Rahim. As I said, my name is Rahim Abdul Karim Damani. I recently became certified of Microsoft Specialist for Excel version 2016. I'm an ECCA. I possess 5 years of experience of financial and database modeling. I'm a financial advisor at Seth Ghani, which is a telemedicine and a telehealth company. I'm a freelancer at peoplepr.com and freelancer at Imtiaz Supermarket, which is known as a retail giant in Pakistan. I'm visiting faculty member for Tabani Schools of Accountancy. And I'm a corporate trainer of Excel. So as till now, I've provided numerous training to many corporate clients and students. So some of them I'm intending to mention here. I've provided training to Aga Khan University Hospital, which is very well known and renowned in all over the world. Also, I've provided Seth Ghani, which is a telemedicine company. Then in the supermarket, then AI Meal, which is HR consultancy firm in Pakistan. I have also provided the training to Aga Khan Health Service Pakistan and Tabani's Institute of Accountancy. I also wanted to share some of the testimonials which I have received throughout my training career. Recently, I have trained Petromin Corporation, which is a well distributor, which is renowned distributor for Nissan. So the intent was just to share or give you a flavor of my expertise, which I possess in Excel. So sharing testimonials, the intent was to just give you a flavor, right? So these are some testimonials which I've received. There was a guy, Adil Mahbub, resides in Bahrain. So I teach, he's my basically international student. So I've trained him. So he has provided me some of his feedback towards my training. Then I have recently trained Imtiaz Supermarket and trained management and the line managers. So this is the basically feedback from them. So yes, the intent behind sharing these testimonials was to just give you a flavor of my expertise, which I possess in Excel. So coming back to the main content that what we shall be covering in today's webinar. So yeah, these are the topics. We first would be discussing the concept of command and function, which is commonly used in Excel. So there is still an ambiguity found in person, like what is the basic difference between them. So I would be discussing the core concept of it, and the scope which I would be using is filter. Then I would be using a concept of array formulas. What is array formulas? What is the concept behind them? So there is a technical term, and the array formulas in today's Excel world is considered as a key concept, and you must be aware or familiar that Excel or Microsoft to addresses, they have also launched dynamic functions. So I would be discussing it that too. Then I would be discussing a concept that why we use multiplication rather and in array formulas. Then I will be discussing a concept of text splitting and how we can apply in dynamic scenarios. In today's world, almost you all know that we came to a data which is very complicated. So how can we process this? Though there is a Power BI, also a tool which is available where we by the help of Power Query and Power Pivot, we just transform it and analyze this accordingly. So in Excel, specific to Excel, what are the functions or what are the commands available to just transform the data
so that we can use thereby accordingly for analysis or something. Then last, we would be discussing how can we create dynamic creative charts in Excel, unlike the charts available in Excel. There is a common psyche usually found in today's world that when we present our data to our line managers or our managers, they basically attract to something which is creative rather than conventional. So how creating dynamic Excel charts would enhance our data or would easily attract the basically attention to whom we are basically presenting the data. So how can we create dynamic creative charts in Excel? So this would be our last topic. So coming to an Excel file here. So here I would be discussing a concept basically with an example, right? What is the basic concept found behind the functions and the command. So I would be discussing an example like एक मैनेजर है और वो एक कंपनी में लेट से काम कर रहा है और उसके नीचे उसके अंडर फॉर एग्जांपल 5 सबऑर्डिनेट्स काम करते हैं, ठीक है? तो 5 सबऑर्डिनेट्स को लेट से उस मैनेजर ने अलाइन इस तरीके से किया हुआ है कि उनको वर्बली ओरिएंट करके रखा हुआ है कि हर सबऑर्डिनेट का फॉर एग्जांपल जो काम है उसको वर्बली हमने कम्युनिकेट किया हुआ है कि वो काम करने का तरीका कैसा है, तो हर किसी को वर्बली कम्युनिकेटेड है. अब यहाँ पर कुछ इवेंट्स ऐसे होते हैं कि वन ऑफ दी सबऑर्डिनेट जो कि सडनली रिजाइन करके जाता है और मैनेजर उसकी रिप्लेसमेंट में एक नई पोजीशन वैकेंट करता है, देन वो लेट्स से हायर करने के बाद उसे इंडक्ट करता है और इंडक्ट करने के बाद ऑर्गेनाइजेशन में फॉर एग्जांपल इसको लेके आते हैं. देन अब ओरिएंट करना है, तो ओरिएंट करने के लिए यहाँ पर ये डिपेंडेंट है कि आपने ओरिएंट फ्रॉम दी स्क्रैच, यानी आपने बेसिकली बताना है कि जो प्रीवियसली आपका जो एक्स सब एम्प्लॉय या सब ऑर्डिनेट था वो काम क्या कर रहा था, तो उसको ओरिएंट करने के लिए आप फ्रॉम स्क्रैच बताते हैं कि काम करने का तरीका ये है, फिर ये करना है, फिर ये करना है, एंड सो ऑन. जो प्रोसेस फ्लो है वो आपने ओरिएंट कर दिया, देन उसने काम करना स्टार्ट कर दिया एंड सो ऑन, ये प्रोसेस चलता रहा. देन ऑल ऑफ अ सडन अगेन कोई एम्प्लॉय छोड़ के जाता है, तो आप अगेन उसकी पोजिशन को फिल आउट करते हैं. देन यहाँ पर आपकी डिपेंडेंसी, अब जो कॉमन डिपेंडेंसी अगर समरैली मैं बताऊं तो यहाँ पर आप सिंपल डिपेंडेंट है कि जो पुराना एम्प्लॉय आपका छोड़ के जा रहा है, नया एम्प्लॉय लेट्स से उसको रिप्लेस कर रहा है, तो यहाँ पर आप बाउंड हो फ्रॉम स्क्रैच उस एम्प्लॉय को ओरिएंट करने के लिए. तो यहाँ पर जो हमारी ओरिएंटेशन का जो वे बेसिकली हमने डिफाइन किया हुआ है कि यहाँ पर हम कोई भी नया एम्प्लॉय लेट्स से हमें ज्वाइन करता है तो हम इसको वर्बली ओरिएंट कर रहे हैं. तो यहाँ पे एक मैनेजर के लिए फ्रस्ट्रेशन ये है कि जितनी दफा यहाँ पे कम्युनिकेशन इसकी इतनी दफा, यानी जो अगर हम फ्रिक्वेंसी लेट्स से कैलकुलेट करें तो यहाँ पर आपकी फ्रिक्वेंसी टाइम्स टू दिस है कि जितनी दफा एम्प्लॉय छोड़ के जाएगा, जितनी दफा आपका नया एम्प्लॉय लेट्स से रिजॉइन करेगा, तो वहां पर आपकी एक फ्रस्ट्रेशन है कि आपने वर्बली कम्युनिकेट लेट्स से उसको कम्युनिकेट करना है कि काम करने का तरीका क्या है, सही? तो यहाँ पर एक फ्रस्ट्रेशन है. तो मैनेजर लेट्स से एक दिन बैठ के सोचता है, वो सोचता यह है कि यार इस फ्रस्ट्रेशन से कैसे बचा जाए, यानी मैं तो अपना काम कर नहीं पा रहा, मैं सिंपल बाउंड हूँ कि यहाँ पर जो भी एम्प्लॉय लेट से मेरा सबऑर्डिनेट छोड़ के जाता है और उसकी रिप्लेसमेंट लेट से इन फ्यूचर हायर होती है, तो मैं बाउंड हूँ उसको समझाने के लिए, तो मैं अपना काम कब करूँ, मैं यानी यहाँ पर फ्रॉम स्क्रैच मैंने एक कम्युनिकेशन देनी पड़ रही है कि भाई आपका काम करने का ये तरीका है, पूरा प्रोसेस फ्लो बार बार मुझे बताना पड़ता है. तो यहाँ पर आपके पास एक आइडिया आता है कि जितने भी एम्प्लॉयज, फॉर एग्जाम्पल 5 एम्प्लॉयज मेरे पास काम कर रहे हैं, एंड उन 5 एम्प्लॉयज का अपने स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर बना दिया. स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर इस तरीके से कि आपने एक प्रोसेस फ्लो डिफाइन कर दिया. अच्छा, यहाँ पर टू डू टास्क लिस्ट नहीं है एसओपी से, बिल्कुल मेरा इंटेंट ये नहीं है कि वो टू डू टास्क लिस्ट है. बेसिकली वो काम करने का तरीका क्या है, यानी अगर दिन का आगाज माना है तो आपने फॉर एग्जांपल ये चीज अगर रिकंसिलेशन परफॉर्म करनी है तो रिकंसिलेशन के लिए आपने क्या लेना है. फॉर एग्जांपल आपने बैंक का डेटा लिया, आपने अपने लेजर का डेटा लिया और दोनों को रिकंसाइल किया, तो आपने एक प्रोसेस फ्लो डिफाइन कर दिया कि भाई ये रिकंसिलेशन इस तरीके से होगी, तो आपने सबका बता दिया. तो अब यहाँ पर आप बाउंड नहीं हो फ्रॉम स्क्रैच कम्युनिकेशन करने के. यहाँ पर लेट से कोई नया एम्प्लॉय आपके पास आता है, वो एम्प्लॉय आपको लेट से ज्वाइन करता है, तो आपके पास क्योंकि आप इन रिटर्न आपके पास एक एसओपी तैयार है, तो आपने सिंपल वो एसओपी उस एम्प्लॉय का हैंड ओवर कर दिया. आप वो एम्प्लॉय आप यहाँ पर आप बाउंड नहीं हो उसको वापस बार बार समझाने के, बल्कि आपने सिंपल इसको बता दिया कि चूंकि काम करने का तरीका ये है तो आप इस एसओपी को फॉलो करते जाओ, लेट से अगर आपको कोई क्वेरी आती तो आप मेरे पास आइएगा. तो यहाँ पर मेरे पास फ्रस्ट्रेशन ओवरकम हो जाती है.
बिल्कुल इसी तरीके से आपके पास यहाँ पर कमांड एंड फंक्शन का डिफरेंस है. कमांड इज लाइक ओरल ओरल आप कम्युनिकेशन करते हो किसी चीज के बताने के लिए. तो वहां पर कमांड में आप बाउंड होके आपने फ्रॉम स्क्रैच एक कम्युनिकेशन प्रोवाइड करनी है सामने डेटा को. बट फंक्शन में क्योंकि आप वो एक कम्युनिकेशन इन रिटर्न लिख देते हो तो यहाँ पर आप बाउंड नहीं हो उसको फ्रॉम स्क्रैच कम्युनिकेशन देने के, बल्कि आपके पास जब वो चीज इन रिटर्न लिखी हुई है तो आप आने वाले डेटा पर वो चीज को अप्लाई करते हो. अच्छा, अब यहाँ पर मैं ये चूंकि मैंने बता तो दिया, बट यहाँ पर हम एक स्कोप के तहत इसको जानेंगे क्या है. इस स्कोप से रिलेटेड हमारे पास एक्सेल में कितने कमांड्स लेट से अवेलेबल है और कितनी लेट से हमारे पास फंक्शंस अवेलेबल है. ठीक है, तो स्कोप जो हम लेट से डिस्कस कर रहे होंगे वो स्प्लिटिंग है. अच्छा, स्प्लिटिंग से रिलेटेड हमारे पास जो तीन कॉमन कमांड है, हमारे पास स्प्लिटिंग से मुराद यह है कि फॉर एग्जाम्पल मेरे पास एक सेल में कोई वैल्यू है और मैंने एक्सट्रैक्ट करना है उस नरेशन में से, तो मैं यहाँ वैल्यू को यहाँ पर आपके पास एक इस तरीके से है कि आपके पास कोई ना कोई एक डिलिमिटर या एक सेपरेटर होता है जो कि एक अल्फाज को दूसरे अल्फाज से या एक वर्ड को दूसरे वर्ड से, जो कमांड लेट्स ये थ्रेड पॉइंट आपके पास अवेलेबल ना होता है. तो फ्लैश फिल में फाइल को, अच्छा यहाँ पर आपके पास फ्लैश फिल के लिए एक रिक्वायरमेंट ये है कि वो क्लोजनेस वाले फैक्टर को बहुत बहुत फील करता है. वो बोलता है कि भाई तुम जहाँ पर भी वो कैलकुलेशन कर रहे हो ये बाउंड ये है, यानी मेरे लिए जरूरी है कि तुम डेटा के पास करो, क्योंकि मुझे डेटा से जब तक क्लोजनेस फील नहीं होगी ना मुझे कोई फील नहीं आएगा. मुझे फील लेने के लिए मुझे डेटा के क्लोज होना चाहिए. तो आपने जो फ्लैश फिल लेट्स अप्लाई करना है तो वो डेटा के बिल्कुल वेरी क्लोज होना चाहिए. अच्छा, यहाँ पर एक पैटर्न का कॉन्सेप्ट आपने ऑटो फिल का कॉन्सेप्ट सुना होगा कि यहाँ पर हम एक्सेल को एक पैटर्न बताते हैं, उस पैटर्न को देखते हुए एक्सेल कमिंग वैल्यूज को लेट से डिटेक्ट करता है. उसी तरीके से आपके पास टेक्स्ट स्पेसिफिकली क्योंकि वो पैटर्न जान नहीं पाता, तो यहाँ पर आपने फ्लैश फिल के थ्रू एक पैटर्न बताना पड़ता है कि एक्सेल किस तरीके से इस पैटर्न यानी किस तरीके से बाकी आने वाली वैल्यूज को लेट से उसके मुताबिक फिल करे. तो यहाँ पर आपके पास फर्स्ट नरेशन है, उस फर्स्ट नरेशन में आप इसको लेट से एक तरीके का ये बताते हैं या एक वे ये बताते हैं कि आप ये मेरे पास नरेशन है, इस नरेशन में से जो फर्स्ट डिस्क्रिप्शन मेरे पास आ रही है फॉर एग्जांपल नाम की, वो मैंने लेट से एक्सट्रैक्ट करना है. तो मैंने यहाँ पर एक्सेल को बता दिया कि यार मुझे यहाँ पर जो चीज एक्सट्रैक्ट करनी है वो रहीम अब्दुल करीम, जो कि बेसिकली इस नरेशन की पहले आने वाली चीज है और जो कि नाम है, वो मैंने लेट से उसको एक्सट्रैक्ट या स्प्लिट करना है. अब यहाँ पर ऑटो फिल के लिए क्योंकि कमांड में आप बाउंड हो के आपने एक्सेल को बताना है कि किस तरीके, यानी मैंने कम्युनिकेशन बार बार देनी है कि क्योंकि मैंने तरीकेकार बता दिया, अब तरीकेकार के बाद मैंने एक्सेल को यही चीज बतानी है क्योंकि मैं यहाँ पे बाउंड हूँ. मैंने एक्सेल को एक बेसिस डिफाइन करनी है, बेसिस के बाद मैंने उसको वो एरिया डिफाइन करना है कि इसने ये बेसिस को लेट से अप्लाई करना है. देन फिर आपके पास फ्लैश फिल की कमांड वहां पर लेट से कैलकुलेट होके आती है. तो अगेन यहाँ पे मैंने एक्सेल को एक पैटर्न बता दिया कि मेरे पास नरेशन है, इस नरेशन में चूंकि मेरे पास फर्स्ट जो चीज आ रही है वो नाम है, तो तुमने इस चीज को इस तरीके से एक्सट्रैक्ट करना है. तो यहाँ पे मैंने बेसिस बता दी. इस बेसिस के बाद मैंने यानी बेसिस सेलेक्ट करना जरूरी इसलिए है क्योंकि जाहिर सी बात है एक्सेल क्योंकि बेसिस नहीं जानेगा तो वो इस चीज को अप्लाई नहीं कर सकता. तो मैंने एक बेसिस बता दी. बेसिस के बाद मैंने एक्सेल को लेट से वो एरिया बताया जहां तक मैंने लेट से ये सिंपल जो स्प्लिटिंग वाला कॉन्सेप्ट है बेसिस से मैंने अप्लाई करनी है. तो मेरे पास शू के आखिरी नाम अमानुल्लाह बेग नियाजी आ रहा था, तो वहां तक मैंने उस एरिया को सेलेक्ट करके बताया. देन आपके पास होम टैब में अंडर एडिटिंग ग्रुपिंग आपके पास यहाँ पर फिल से रिलेटेड एक कमांड होती है जिसमें आपके पास फ्लैश फिल आ रहा होता है. अच्छा, तो मैंने जब ये फ्लैश फिल किया तो आप नोटिस कर सकते हैं कि मैंने एक्सेल को एक कम्युनिकेशन दी. कम्युनिकेशन इस तरीके से दी कि भाई मैंने सबसे पहले तो उसको बताया कि आपके पास यानी एक्सट्रैक्ट करने के लिए आपके पास बेसिस ये है कि आपने रहीम अब्दुल करीम जो कि फर्स्ट चीज है वो आपने एक्सट्रैक्ट करना है. देन उसके बाद मैंने इसको उस बेसिस के साथ वो एरिया डिफाइन करके बताया जहां तक उसने लेट से उस बेसिस को अप्लाई करना है. देन फिर मैंने एडिटिंग ग्रुपिंग में जाके एडिटिंग की ग्रुपिंग में जाके यानी होम टैब में एडिटिंग में जाके मैंने फिल में से फ्लैश फिल सेलेक्ट किया. तो वहां पर मेरे पास उसकी रेलेवेंट जो एप्लीकेशन है वो होके आ गई. अच्छा, इसका दूसरा तरीका फॉर एग्जांपल शॉर्टकट की में आपके पास ये है कि आप ये कह रहे हैं कि मैंने एडिटिंग ग्रुपिंग में जाके अप्लाई नहीं करना, मेरे पास कोई इस तरह की शॉर्टकट की हो, तो अगेन आपने एक्सेल को बेसिस बतानी है. बेसिस के बाद आपने लेट से उसको वो एरिया बताना है जहां तक उसने वो बेसिस को लेट से अप्लाई करना है. देन आपके पास इस सिनेरियो में जो शॉर्टकट की आपके पास अवेलेबल होती है वो कंट्रोल ई. तो आपने कंट्रोल ई प्रेस किया तो आप नोटिस कर सकते हैं कि यहाँ पे एक्सेल को एक कम्युनिकेशन मिली अगेन एक शॉर्टकट की सूरत में कि आपने सिंपल ये बेसिस को यहाँ तक अप्लाई करना. तो फॉर एग्जाम्पल अब यहाँ पर मेरे पास कुछ नाम्स हैं. फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर
फॉर एग्जाम्पल हम अगेन एक सेम ये चीज कॉपी करते हैं, बट इसमें एक्सेल को बता देते हैं कि यहाँ पर अब मेरा नाम फॉर एग्जाम्पल रहीम नुमान करके कुछ हमारे पास नाम आ रहा है। तो अब यहाँ पर एक्सेल को मैंने कम्युनिकेशन वापसी देनी है, यानी यहाँ पर मेरे पास कमांड में फॉर एग्जाम्पल मैं बाउंड इस बात के हूँ कि मैंने वो कम्युनिकेशन उसको वापसी देनी है कि मैं अप्लाई करना क्या चाह रहा हूँ। अब यहाँ पर अगर लेट से मैं लास्ट वैल्यू को सिलेक्ट करते हुए एज एन बेसिस के मैं इतने लास्ट वैल्यू को सेलेक्ट करते हुए और बाकी जो मेरे पास वैल्यूज एड ऑन हुई है वहां तक मैं एक्सेल को कम्युनिकेशन प्रोवाइड करूँ कि लास्ट वैल्यू जो कि तुमने स्प्लिट करके बताई और जो डेटा मेरे पास लेट से एड हुआ है तुम उस पैटर्न को जानते हुए मुझे लेट से नेम एक्सट्रैक्ट आउट करके दो जो आपके पास आता है। तो अगेन यहाँ पर कम्युनिकेशन ये है कि मैंने इसको एज एन बेसिस प्रोवाइड करनी है, यानी मैंने इसको कम्युनिकेशन देनी है फ्रॉम स्क्रैच के मैंने किस तरीके से। तो आप देख रहे होगे कि मैंने यहाँ पर डेटा सेलेक्ट किया, यानी बेसिस एक बेसिस डिफाइन की, बेसिस के बाद वो एरिया डिफाइन किया, एरिया सेलेक्ट किया जहां तक वो मैंने लेट्स अप्लाई करना है। देन मैं फिल में गया और फिल में जाके लेट्स मैंने अप्लाई किया। तो आप देख रहे होगे कि वो प्रोसेस जो बेसिकली उस एप्लीकेशन को अचीव करने के लिए है वो मैं बार बार परफॉर्म कर रहा हूँ। और यहाँ पे मैं बाउंड के फॉर एग्जाम्पल मेरे पास जितनी वैल्यूज लेट्स से सो ऑन एड होती है तो मैं इसी प्रोसेस को बार बार परफॉर्म कर रहा हूँ। तो कमांड में आप एक एक लेट्स एक एक फ्रस्ट्रेशन ये है कि आपने फ्रॉम स्क्रैच एक कम्युनिकेशन प्रोवाइड करनी है। अच्छा ये तो थी फ्लैश फिल की, दूसरी कमांड्स आपके पास क्या अवेलेबल है? तो मोस्टली आप में से काफी लोग शायद टेक्स्ट टू फिल टेक्स्ट टू कॉलम से फेमिलियर हो गए। तो टेक्स्ट टू कॉलम बेसिकली करता ये है कि टेक्स्ट टू कॉलम में आपने एक्सेल को एक एक कमांड है जो कि आपके पास डाटा में अवेलेबल है। तो आप डाटा में जाएंगे और डाटा में आपके पास यहाँ पे टेक्स्ट टू कॉलम आ रहा है। अब ये टेक्स्ट टू कॉलम की जो विंडो है ये बेसिकली आपसे रिक्वायर्ड ये कर रही है, यानी ये डीलिमिटर फिक्स विड्थ की फॉर्म में ये बेसिकली आपसे पूछ रही है जो कि यूजुअली शायद सबको पता होगा बट एक काइंड ऑफ रिफ्रेशर के लिए, ये डीलिमिटर में ये आपसे बेसिकली पूछ रहा है कि आपके पास एज एन इस डेटा में या इस नरेशन में कौन सी ऐसी चीज है जो एक वर्ड को दूसरे वर्ड से सेपरेट करती है। तो अगर दूसरे टर्म्स में मैं डीलिमिटर को सेपरेटर कहूँ तो गलत नहीं होगा। तो सेपरेटर हमारे पास क्या है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास स्लैश का साइन है। तो जब मैंने डीलिमिटर मैंने एक्सेल को एक कम्युनिकेशन देके बताया कि मेरे पास यहाँ पर जो एक चीज दूसरे चीज के दूसरी चीज से अपने आपको अलग कर रही है वो फॉर एग्जांपल सेपरेटर की सूरत में, तो मैंने फॉर एग्जांपल डीलिमिटर सेलेक्ट कर लिया। डीलिमिटर सेलेक्ट करने के बाद आपसे यहाँ पर एक्सेल आपसे रिक्वायर ये कर रहा है कि आपके पास वो डीलिमिटर कौन सा है, यानी वो सेपरेटर कौन सा है जो कि एक वर्ड को दूसरे वर्ड से अपने आपसे अलग करता है। तो मैंने यहाँ पर जो प्री डिफाइंड एक्सेल के जो सेपरेटर्स हैं जिसमें आप देख सकते हैं एक्सेल टैब है, सेमी कोलन है, कॉमा है, स्पेस है, तो यहाँ पर हमारा जो सेपरेटर है वो बेसिकली अवेलेबल नहीं है। तो यहाँ पर आपके पास एक अदर्स का ऑप्शन है जो कि आपसे पूछता है कि यहाँ पे चूंकि हमारे प्री डिफाइंड आपके पास जो सेपरेटर्स आ रहे हैं वो उसमें से आपका यहाँ पे कोई भी क्वालिफाई नहीं करता तो आप अदर्स में क्वालिफाई करवा सकते हैं। अदर्स में मैंने एक्सेल को बता दिया कि मेरे पास जो बेसिकली आ रहा है वो लेट्स से स्लैश है। तो आप नोटिस कर सकते हैं कि यहाँ पर मेरे पास इसका एक विजुअल आ जाता है, सही है, जो कि एग्जैक्टली वही बता रहा है कि मेरे पास नाम यहाँ पर चीजें सेलेक्ट हो रही है। बट यहाँ पर आप नोटिस करिएगा कि यहाँ पर डाटा जो स्प्लिट होके आएगा वो जितने स्लैशेस से एक चीज अपने आप को दूसरी चीज से अलग करी होगी तो उस कॉलम्स के हिसाब से हमारे पास यहाँ पे फिल होके आएगा। तो फॉर एग्जाम्पल आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरे पास जो स्लैशेस बेसिकली आ रहे थे वो 1, 2, 3, 4, 5, 6 कॉलम्स में, तो ये वैल्यूज हमारे पास चूंकि हमें हमारा जो फोकस था या स्पेसिफिक यानी हमने जो लेट्स अचीव करनी थी वो सिर्फ नेम्स है, बट यहाँ पर हम बाउंड है कि हमें बाकी सारी चीजें भी मिलेंगी क्योंकि टेक्स्ट टू कॉलम कहता क्या है कि तुम्हारे पास मैं कॉलम्स यानी वो वैल्यू को स्प्लिट करूंगा इक्वल्स टू तुम्हारे पास उस नरेशन में जितने फॉर एग्जाम्पल सेपरेटर्स आ रहे हैं। तो क्योंकि मेरे पास यहाँ पे 6 सेपरेटर्स या 5 सेपरेटर्स थे तो 5 सेपरेटर्स के हिसाब से मेरे पास वो इंडिविजुअली कॉलम वाइज वैल्यू पॉपुलेट हो जाएगी। अब मैंने नेक्स्ट किया, नेक्स्ट के बाद ये मुझसे पूछ रहा है कि फॉर एग्जांपल आपने ये जो वैल्यू या ये जो कमांड आपने लगाई है उसका रिजल्ट आपने लेट से कहाँ अचीव करना है। तो मैंने इनको बता दिया कि मेरे पास इस जहाँ पे मेरे पास डाटा पॉपुलेट है उस डाटा पॉपुलेट के वेरी नेक्स्ट जो सेल है वहां पर लेट से मेरा रिजल्ट कैलकुलेट होके आ जाए। देन मैंने फिनिश किया के गया, तो आप नोटिस कर सकते हैं कि मैं बाउंड हूँ यहाँ पर। अब यहाँ पर क्योंकि मैंने कॉलम्स हाइड किए हैं, अगर इस कॉलम्स को मैं अनहाइड करूँ तो आप नोटिस कर सकते हैं कि मेरे पास डेटा, क्योंकि मैंने पहले ही बताया था कि मेरे पास यहाँ पर मैं बाउंड के सेपरेटर जितने होंगे उतने कॉलम्स में मेरे पास डेटा पॉपुलेट हो गया आएगा। तो यहाँ पर फर्स्ट नेम तो मुझे अचीव हो गया बट जो चीज मुझे चाहिए नहीं थी वहां पर मैं बाउंड के वो चीज भी मुझे मिलेगी सेपरेटर्स उसके हिसाब से अवेलेबल। अच्छा जी,
ये तो टेक्स्ट टू कॉलम था। अब यहाँ पर लेट से मेरे पास कोई अगेन जो हमने लास्ट ये वैल्यू अपडेट की थी, लेट से मेरे पास अगेन कुछ नाम्स आते हैं, कुछ नेम्स आते हैं, और लेट से यही वैल्यू मेरे पास अपडेट होती है, तो अगेन मैं यहाँ पर बाउंड हूँ एक्सेल को बताने के लिए कि मैंने वापसी जाना है, टू कॉलम में जाना है, टेक्स्ट टू कॉलम में जाने के लिए। फॉर एग्जाम्पल एक्सेल को मैंने बताना है कि यहाँ पर मेरे पास सेपरेटर्स है, सेपरेटर्स कौन से हैं, तो मैंने अदर्स में लेट से क्वालिफाई करवा दिया कि मेरे पास लेट से स्लैश अवेलेबल है, स्लैश में देन मैंने इसको डेस्टिनेशन, अगेन बाउंड होकर मैंने डेस्टिनेशन बतानी कि मैंने इसका स्पेसिफिक रिजल्ट मुझे कहाँ चाहिए, देन मैंने फिनिश किया। तो आप नोटिस कर सकते हैं कि मेरे पास जितनी वैल्यूज अपडेट होती रहेंगी, जितनी चीजें आती रहेंगी, तो वहां पर मैं बाउंड होकर मैंने फ्रॉम स्क्रैच कम्युनिकेशन देनी है। सही है, तो यहाँ पर क्योंकि कम्युनिकेशन आपके पास वर्बल थी, तो आपने एक्सेल को बार बार आप जाके बता रहे हो भाई, लेट से फॉर एग्जांपल आपके पास डाटा ऐड होता है, तो आपने फलाना या फॉर एग्जांपल कोई भी कमांड अचीव करने के लिए आपने इस स्टेप में जाना है, स्टेप में इस ग्रुपिंग में जाना है, इस ग्रुपिंग में इस कमांड में जाना है, इस कमांड के बाद ये कम्युनिकेशन होनी है। तो यहाँ पर एक फ्रस्ट्रेशन है कि जितनी दफा लेट से मेरे पास चीज अपडेट होकर आएगी, तो वहां पर मैं उतनी दफा उस कमांड को फ्रॉम स्क्रैच कम्युनिकेशन दे रहा हूँ। अच्छा, तीसरा तरीका हमारे पास जो फॉर एग्जाम्पल अवेलेबल है वो फाइंड एंड रिप्लेस की कमांड है, काफी ज्यादा लोग इससे फेमिलियर भी होंगे, बट अगेन यहाँ पर याद रहे कि फाइंड एंड रिप्लेस से मैं कैसे वो चीज अचीव कर सकता हूँ, यानी फाइंड एंड रिप्लेस से मैं कैसे ये अप्लाई कर सकता हूँ कि मेरे पास सिर्फ नाम रह जाए और बाकी की सारी चीजें रिप्लेस हो जाए। तो उसके लिए तरीका आपके पास ये है कि आप सबसे पहले तो आपके पास जो डेटा एज इट इज लिखा हुआ है, आप उसको उस बराबर वाले कॉलम में कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद आप, क्योंकि शॉर्टकट की हमारे पास फाइंड के लिए यूज की जाती है, वो कंट्रोल एफ है। अच्छा, कंट्रोल एफ में अगेन एक एक यहाँ पर मैं इन जनरल पॉइंट डिस्कस करना चाहूंगा, और जनरल पॉइंट ये है कि वी लुकअप या हमारे पास सर्च या इस तरह के कोई भी फंक्शंस होते हैं, या तो यहाँ पर आपके पास बाय डिफॉल्ट एक लिमिटेशन ये है कि जहां पर आपके पास वो चीज ज्यादा फ्रीक्वेंसी में आ रही होती, तो वो बाय डिफॉल्ट आपको फर्स्ट चीज लुकअप करके देती है, बाकी चीजों पर वो फोकस नहीं करती। तो यहाँ पर आप नोटिस कर सकते हैं कि मेरे पास फर्स्ट ब्रैकेट यानी फर्स्ट स्लैश आता है, मेरे पास ऑन लेट्स से एक्सेल को, यहाँ पर मेरे पास इस नरेशन में काफी ज्यादा स्लैशेस आ रहे हैं, बट एक्सेल को जो मैं बताऊंगा कि आप इस स्लैश को ढूंढें, तो वो बाय डिफॉल्ट फोकस करेगा फर्स्ट स्लैश पे, क्योंकि यहाँ पर आपके पास एक लिमिटेशन है वी लुकअप या इस तरह के जितने भी रेफरेंस फंक्शन में, कि वो जहां पर आपके पास कोई चीज ज्यादा फ्रीक्वेंसी मारी है, तो वहां पर वो चीज बाय डिफॉल्ट फर्स्ट चीज पे फोकस करता है। तो अब यहाँ पर हम उसी उसी लिमिटेशन को एक एडवांटेज के तौर पर हम यूज कर रहे होंगे, एडवांटेज के तौर पर इस तरीके से यूज कर रहे होंगे कि हम एक्सेल को बताएंगे कि आपके पास जो फर्स्ट स्लैश हो रहा है उस पर फोकस करें। सही है, फर्स्ट स्लैश यानी रहीम अब्दुल करीम के बाद जो फर्स्ट स्लैश आ रहा है उस पर फोकस करें। अब यहाँ पर आपके पास शायद इन टर्म्स आप फेमिलियर हो या ना हो कि वाइल्ड कार्ड एक कॉमन वर्ड, एक कॉमन करेक्टर्स यूज किया जाते हैं। वाइल्ड कार्ड ये होता है कि यहाँ पर आप एक्सेल को आप ये एक कम्युनिकेशन देते हैं, कम्युनिकेशन इन द सेंस कि आप एक्सेल को बताते हैं कि मेरे चूंकि मुझे इस पूरे डाटा में से स्पेसिफिक वैल्यू फॉर एग्जाम्पल पता है, बट उसके बाद की कुछ नरेशन है जो कि मुझे पता नहीं है। फॉर एग्जाम्पल आपके पास आप ये कह रहे हैं कि रहीम लेट से सो यस सो सो फ्रॉम व्हेन यू माय वॉइस हैज बीन डिसकनेक्टेड, शुड आई स्टार्ट माय एग्जाम्पल अगेन फ्रॉम स्टार्ट डिस्कसिंग वाइल्ड कार्ड? ओके, सो मोस्टली मोस्टली आर सेइंग दैट माय वॉइस एक्चुअली बीन डिसकनेक्टेड फ्रॉम द पॉइंट वेयर आई वाज डिस्कसिंग एन एग्जांपल ऑफ वाइल्ड कार्ड। सो प्रीवियसली आई हैव बीन मैंने आपको ये बताया है कि हमने जो प्रीवियसली कमांड हमने बेसिकली जैसे हम बस इन प्लेस की कुछ कमांड वाइल्ड कार्ड से रिलेटेड प्रोवाइड कर रहा था, वो ये था। अच्छा, उससे पहले करने से पहले हम सिंपल ये जो स्टेप मैंने आपको बताया था, वो स्टेप ये था कि हमने सेम ये चीज को कॉपी कर देना है सेम नेम के कॉलम में। अब इस नेम के कॉलम में हमने करना ये है कि हम यहाँ पर एक्सेल को एक गाइडेंस या एक प्रोवाइड करेंगे कि आपने कहाँ से बेसिकली कंडीशंस होती है जो कि हमें पता नहीं होती। अच्छा, जो काफी काफी करेक्ट, यानी द रिमेनिंग ऑफ द पार्टिसिपेंट्स को
Can participants could let me know in chat that is my voice clear now? Yes. Requesting to the participants, can you please let me know in chat that my voice is clear now? Clear now. Yeah, so besides remaining participants who are available in webinar, can I'm requesting to them again that can you please let me know that my voice is clear or not? Yes, here now. Voice is clear now. Yeah. So started it again from the moment when it has been disconnected. I will request you that when my voice again be disconnected, please let me know so that I could fix it. There might be an issue, something which I'm trying to chase it and fix it. So yeah, started again. I was discussing the wildcard characters, and the character which I was discussing was the question mark. अच्छा क्वेश्चन मार्क से हम यहाँ पर एक कम्युनिकेशन एक्सेल को ये देते हैं कि यहाँ पर आप एक्सेल को बता रहे हैं कि इस वर्ड के साथ कोई एक ऐसा करेक्टर है जो कि मुझे बेसिकली पता नहीं है. आपके पास वाइल्ड कार्ड जो बेसिकली अवेलेबल होते हैं वो थ्री नेता यानी थ्री टाइप्स होते हैं, जिसमें से आपके पास एक होता है टाइल्ड, एक होता है क्वेश्चन मार्क और एक होता है आपके पास फॉर एग्जाम्पल स्टेरिक. अच्छा क्वेश्चन मार्क का मतलब यह है कि कोई ऐसा करेक्टर जो कि आपको उस पूरे वर्ड में आइदर फ्रॉम स्टार्ट, फ्रॉम एंड, फ्रॉम मिडल साइड, आपको कोई ऐसा करेक्टर है जो कि पता नहीं है. ठीक है. स्टेरिक का मतलब यह है कि बहुत सारे ऐसे करेक्टर्स हैं जो कि इस वर्ड्स के साथ है, क्योंकि आपको सिर्फ उस लॉन्ग नरेशन में से सिर्फ आपको सिर्फ एक स्पेसिफिक वर्ड पता है, तो आप स्टेरिक एक्सेल को ये बताते हो कि इस वर्ड के साथ काफी ऐसे करेक्टर्स हैं जो कि मुझे पता नहीं है. ठीक है. देन फिर आपके पास एक टाइल्ड का करेक्टर है जो बेसिकली तब इन कॉमनली यूज नहीं होता, बट जो कॉमनली आपके पास करेक्टर्स यूज होते हैं वो आपके पास है क्वेश्चन मार्क एंड लेट्स से स्टेरिक. अच्छा यहाँ पर मैंने कम्युनिकेशन इस तरीके से देनी है. यहाँ पर मैं एक्सेल को अब एक कम्युनिकेशन इस तरीके से दे रहा हूँ कि मैंने एक्सेल को यहाँ पर अब यहाँ पर क्योंकि अगेन कमांड है, तो मैंने एक्सेल को सबसे पहले तो अब कमांड में अब अगेन यहाँ पर आप बाउंड हो कि आपने सबसे पहले तो एक्सेल को डेटा सिलेक्ट करके बताना है कि वो डेटा कहाँ यानी वो कौन सा एरिया है या वो कौन सा डेटा है जहाँ पे वो बेसिकली आपने कमांड यूज करनी है. देन मैंने कंट्रोल एफ प्रेस किया. कंट्रोल एफ प्रेस करने के बाद क्योंकि मैंने आपको बोला कि एक्सेल में बाय डिफॉल्ट एक लिमिटेशन ये है कि जहाँ पर आपके पास किसी एक नरेशन में या किसी एक डेटा में सेम नेचर की चीज इन ज्यादा फ्रीक्वेंसी में आ रही है, तो वहां पर आपके पास लिमिटेशन ये है कि वो फर्स्ट वैल्यू को लुकअप करता है. ठीक है. अब यहाँ पर क्योंकि इसी लिमिटेशन को हमने एक एडवांटेज की तौर पे यूज किया है कि क्योंकि हमें चाहिए नंबर्स, तो हमें क्योंकि फर्स्ट नरेशन जो हमारे पास बेसिकली आ रही है रहीम अब्दुल करीम के नाम से, तो हमने एक्सेल को यहाँ पर एक गाइड किया कि यहाँ पर हमारे पास जो फर्स्ट आपके पास ये डिलिमिटर या सेपरेटर आ रहा है स्लैश, उस स्लैश के बाद हमने कम्युनिकेट ये किया कि स्लैश के बाद वाली नरेशन जो है बेसिकली वो हमें नहीं चाहिए. यानी यहाँ पर मैं कम्युनिकेशन ये दे रहा हूँ कि आपने फर्स्ट स्लैश को देखना है. स्टैटिक से मैं ये डिनोट कर रहा हूँ कि फर्स्ट स्लैश के बाद आने वाले कितने करेक्टर्स हैं जो कि आपको पता नहीं है, बट एक्सेल को बता रहे हैं कि कुछ करेक्टर्स आ रहे हैं जो कि आपने बेसिकली देखना है. यहाँ आप रिप्लेस पे जाते हो. रिप्लेस में आप ये कहते हैं कि ये जितने करेक्टर्स मैं आपको बता रहा हूँ ना, यानी फर्स्ट स्लैश के बाद या फर्स्ट डिलिमिटर के बाद, यहाँ पर जितने भी करेक्टर्स हैं जो बेसिकली आपके पास आ रहे हैं, मैंने उसको रिप्लेस करना है विद यानी ब्लैंक डेटा से. तो यहाँ पर आपके पास एक्सेल बाय डिफॉल्ट जाएगा फर्स्ट डिलिमिटर जो कि सूरत इस सिनेरियो में स्लैश है. स्टेरिक्स आपने अगेन यहाँ पे कम्युनिकेट ये किया हुआ है कि काफी ऐसे करेक्टर्स है जो आपको पता नहीं है, और आपने रिप्लेस विद में आपने एक्सेल को गाइड किया है कि उनको आप रिप्लेस करते हैं ब्लैंक से. तो आप नोटिस कर सकते हैं कि सिर्फ मेरे पास यहाँ पर अगेन जो मेरे पास डेटा रिमेन जो बेसिकली मेरा ऑब्जेक्टिव था जिसको मैंने अचीव करना था, वो बेसिकली मेरे पास ये है कि मेरे पास नेम्स एक्सट्रैक्ट आउट हो गया. अगेन अब यहाँ पर लेट से कोई नई चीज मेरे पास ऐड होती है, अगेन वही जो प्रीवियस सिनेरियोस में मैंने आपको डिस्कस किया कि मेरे पास एक और नाम ऐड होता है. ठीक है. सी मेरा प्रोसेस फ्लो अब यहाँ पे देखिएगा. मैं बाउंड हूँ कि मैंने फ्रॉम स्क्रैच कम्युनिकेशन देनी है, तो मैंने एक्सेल को फाइंड एंड रिप्लेस क्योंकि कमांड है, तो मैंने इसको बताया कि मेरे पास वर्ड है.
इस वर्ड को तुमने कैसे यानी फाइंड में, मैंने इसको जाके बताना जरूरी है कि फाइंड में मेरे पास ये कैरेक्टर्स है, यानी फर्स्ट डिलिमिटर जो तुम्हारे पास आ रहा है, फर्स्ट डिलिमिटर के बाद आपके पास जितने भी कैरेक्टर्स आ रहे हैं जो कि मैंने स्टैटिक से इसको डिनोट किया है, उसको तुम रिप्लेस कर दो, रिप्लेस विथ में यहाँ पर मैंने ब्लैंक बताया है, तो आप नोटिस कर सकते हैं कि यहाँ पर मेरे पास बाकी का जो डाटा है वो रिप्लेस हो जाता है। तो अगेन यहाँ पर आप एक बाउंड हो एक कमांड में आप यहाँ पर एक बाउंड हो कि आपने कम्युनिकेशन यानी आपने एक्सेल को लेट से कोई ऑब्जेक्टिव बताना है कि आपने स्प्लिटिंग लेट से अचीव करनी है और रेलेवेंट टेक्स्ट आपने लेट से उस पूरी नरेशन में से एक्सट्रैक्ट करना है, तो यहाँ पर आप बाउंड हो अगेन बताने के लिए कि इसका पूरा प्रोसेस फ्लो क्या है। तो कमांड में आपने वो कम्युनिकेशन बार बार देनी है, तो एक फ्रस्ट्रेशन है कि मेरे पास डाटा लेट से अब यहाँ पर ये वहां पर फ्रस्ट्रेशन इस तरीके से बनती है कि जहां पर आपके पास डाटा लाइव बेसिस पे फॉर एग्जांपल आपके पास आ रहा है या फॉर एग्जांपल अपडेट होता जा रहा है, तो वहां पर आप कमांड को क्योंकि वो डाटा लाइव बेसिस पर अपडेट हो रहा है तो उसकी फ्रीक्वेंसी उतनी दफा आप कमांड को यूज कर लोगे जितनी दफा फॉर एग्जांपल वो डाटा आपके पास ऐड हो रहा है, तो एक फ्रस्ट्रेशन है कि आपने किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे आपने वो चीज सेम फंक्शन परफॉर्म करते रहना है, तो यहाँ पर उस चीज को ओवरकम करने के लिए आपके पास फंक्शन आते हैं। फंक्शंस क्या कहते हैं कि आप वो बोलते हैं कि आप हमें एक इन रिटर्न एक तरीकेकार बता दें, वो तरीकेकार इस तरीके से हो कि हमारे पास फॉर एग्जांपल अगेन एग्जांपल यही रखते हैं, अगेन एग्जांपल हम यही रखते हैं, एग्जांपल में हम इसको ये बताते हैं कि हमारे पास फॉर एग्जांपल डेटा है जो कि बेसिकली यहाँ तक है, हमने एक्सेल को गाइड किया, एक्सेल को गाइड करने के बाद हमने एक्सेल को ये बता, अब यहाँ पर फंक्शन में मैंने आपको बताया कि यहाँ पर जो फंक्शन आप कमांड में जो प्रोसेस फ्लो वर्बली डिफाइन कर देते हैं, अब यहाँ पर वो चीज इन रिटर्न कर देते हैं, तो आपको एक फायदा या एक फ्रस्ट्रेशन से आप यहाँ पे बच जाते हैं कि आपने वो कम्युनिकेशन जो फ्रॉम स्क्रैच आप बार बार दे रहे हैं वो नहीं देनी पड़ती। तो यहाँ पर आप नोटिस करिएगा कि मैं चूंकि मैंने रहीम अब्दुल करीम लेट से अचीव करना था, तो मैंने एक्सेल को बताया कि मैंने अब यहाँ पर जो नॉर्मली क्योंकि टेक्स्ट फंक्शन में आगे डिस्कस कर रहा हूँ, बट यहाँ पर एक सिंपल बता दूं, जो टेक्स्ट फंक्शन में हम नॉर्मली जो फंक्शन यूज करते हैं वो तो या तो लेफ्ट का होता है या तो मिडल का होता है या राइट का होता है, क्योंकि अच्छा ये तीन फंक्शन भी आपके स्प्लिटिंग के लिए कॉमनली यूज होते हैं, तो आपने एक्सेल को बता दिया कि मैंने लेफ्ट से क्योंकि मेरे पास नाम लेफ्ट साइड आ रहा है तो मैंने लेफ्ट से एक्सेल को डिनोट किया, मैंने इसको बताया ये मेरे पास टेक्स्ट है, अब इस टेक्स्ट में जो मेरे पास क्योंकि इस नाम को जो बाकी डिस्क्रिप्शन से जो ये चीज अलग कर रही है वो आपके पास सेपरेटर है स्लैश, तो यहाँ पर मैंने एक्सेल को बता दिया कि मैंने जो बेसिकली स्प्लिट करना है, स्प्लिट करने के लिए तुम फर्स्ट स्लैश पोजिशन पे जाओ, सही है, फर्स्ट स्लैश पोजिशन पे जाओ और यहाँ से इसकी पोजिशन डिटरमिन करो, उस फर्स्ट स्लैश पोजिशन से पहले के जितने भी करेक्टर्स हैं जो कि मैं लेफ्ट से कम्युनिकेट कर रहा हूँ वहां पर तुम इसको अप्लाई कर दो। तो आप नोटिस कर सकते हो कि क्योंकि मैंने फॉर एग्जांपल स्लैश भी नहीं चाहिए था तो मैंने माइनस वन कर दिया, तो यहाँ पर मेरे पास वो सेम चीज अप्लाई होके आ जाती है। अब फॉर एग्जांपल यहाँ पर कोई नई चीज मेरे पास ऐड होती है ना, तो मैंने कम्युनिकेशन दोबारा नहीं देनी, यानी यहाँ पे आप नोटिस करिएगा कम्युनिकेशन मैंने दोबारा नहीं देनी, सिंपल मैंने यहाँ पे जो टाइप करके यानी एक प्रोसेस जो कि मैंने इन रिटर्न लेट से एक्सेल को बता दिया है, तो आप यहाँ पे नोटिस कर सकते हो कि मैंने सिंपल क्योंकि वो चीज मेरे पास इन रिटर्न थी तो मैंने स्क्रैच से नहीं बताना, मैंने सिंपल उसको वो जो इन रिटर्न मेरे पास फंक्शन अवेलेबल था या फॉर्मूला या फंक्शन मैंने जो डिराइव किया हुआ था वो मैंने एक्सेल को बता दिया, तो यहाँ पर मेरे पास एक फ्रस्ट्रेशन लेट से ओवरकम हो जाती है कि मैंने वो कम्युनिकेशन बार बार नहीं दे दी। अच्छा इसकी एक एग्जांपल है, अब यहाँ पर मैं जो बेसिकली फंक्शन यूज कर रहा हूँगा वो फंक्शन, अब यहाँ पर अगेन फिल्टर वर्सेस कमांड है, एक फंक्शन वर्सेस कमांड है, और जो स्कोप मैं आपको बेसिकली डिफाइन कर रहा हूँ वो यहाँ पर ये है कि हम फिल्टर स्पेसिफिकली देख रहे हूँ कि फिल्टर स्पेसिफिकली हमारे पास सेम ये चीज किस तरीके से आती है। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं एक्सेल को कहता हूँ, अच्छा अब यहाँ पर नोटिस करिएगा कि फॉर एग्जांपल मैं एक्सेल को कह रहा हूँ कि यार मैंने फिल्टर करना है डाटा, सही है, फिल्टर करना नेक्स्ट किसी एक स्पेसिफिक एरिया में मैंने इसको फॉर एग्जाम्पल पेज करना है, तो यहाँ पर आप बाउंड इस तरीके से हो कि यहाँ पर आपके पास एक कमांड यूज होती है एडवांस फिल्टर के नाम से, एडवांस फिल्टर आपसे ये रिक्वायर करता है कि जो आप मुझे क्राइटेरिया बता रहे हो उस क्राइटेरिया के साथ साथ आपने मुझे जैसा
अगर आपके नाम के साथ जाहिर सी बात आपके फोर फादर्स या फॉर एग्जांपल एक सरनेम है जो बेसिकली आपकी आइडेंटिफिकेशन बताता है, उसी तरीके से यहाँ पर जो क्राइटेरिया बता रहे हैं उस क्राइटेरिया की आइडेंटिफिकेशन भी बताना जरूरी है कि वो क्राइटेरिया किस कॉलम में प्रिवेल करता है, ताकि एक्सेल उसको स्पेसिफिकली जाके देख सके। तो इट सेम लाइक जो हमारे पास डेटाबेस फंक्शंस है, डेटाबेस फंक्शंस जो डी गेट या इस तरह के नाम के साथ अवेलेबल होते हैं, तो उसी तरीके से कमांड में आप बाउंड हो कि जो क्राइटेरिया आप बता रहे हो उस क्राइटेरिया के साथ साथ उसकी आइडेंटिफिकेशन यानी किस कॉलम में वो प्रिवेल करता है वो भी आपके साथ बताना जरूरी है, तो जिसको मैंने अलग एक एरिया में कॉपी कर लिया। अब यहाँ पर मैं कहता हूँ कि मैंने बेसिकली फिल्टर ये करना है कि यहाँ पर आइटम कोड यानी ट्रिपल ए के नाम से जो आइटम कोड मेरे पास आ रहे हैं वो मेरे पास फिल्टर आउट होकर उसकी रेलेवेंट ट्रांजेक्शन मेरे पास आ जाए। तो मैंने यहाँ पर एक्सेल को आइटम कोड में बता दिया कि ट्रिपल ए के नाम से तुम्हारे पास जो भी लेट्स से डेटा में चीज अवेलेबल है वो मुझे एक रिपोर्ट सूरत में प्रेजेंट करो। अब यहाँ पर आप एडवांस यानी आप इस फिल्टर यानी आप यहाँ पे कमांड यूज कर रहे हैं वो फिल्टर है और फिल्टर में एडवांस फिल्टर है। अच्छा, एडवांस फिल्टर में आप सबसे पहले तो एक्सेल को डेटा बताते हो कि यार इस कॉलम हेडर से लेके यानी ये डेटा जहाँ पर आपके पास कॉलम हेडर से लेके सो ऑन आपके पास जो डेटा आ रहा है। अच्छा, इसमें मैं मजीद ब्लैंक क्रॉस इसलिए सिलेक्ट कर रहा हूँ कि यहाँ पर मैं आपको एक विजुअल दिखा सकूँ कि फॉर एग्जांपल अगर हमारे पास मजीद कोई और डेटा ऐड होता है तो उस सूरत में हमारे पास अगले जो मैंने फ्रस्ट्रेशन आपको बताई है वो क्या होगी। तो सबसे पहले तो मैंने डेटा सिलेक्ट कर लिया, डेटा सिलेक्ट करने के बाद क्राइटेरिया रेंज में मैं यहाँ पर अगेन मैंने बताया कि क्राइटेरिया क्योंकि एक्सेल रीड नहीं कर पाता क्योंकि एक्सेल को उस क्राइटेरिया के साथ उसकी आइडेंटिफिकेशन भी बताना जरूरी है कि वो क्राइटेरिया किस कॉलम में प्रिवेल करता है। तो मैंने उस कॉलम हेडर्स के साथ साथ उसके नीचे वाली जो रॉ है जहाँ पे मैंने क्राइटेरिया फॉर एग्जांपल मेंशन करके रखे हुए हैं वो मैंने एक्सेल को सिलेक्ट करके बताया। देन जब मैं एक्सेल को कह रहा हूँ कि मेरे पास रिजल्टेंट वैल्यू फॉर एग्जांपल इसकी लेट्स से तब मैंने क्राइटेरिया भी बता दिया फॉर एग्जांपल इसका रिजल्ट मेरे पास इन रिपोर्ट फॉर्म कहाँ पर आना चाहिए, तो मैंने इसको एक एक्सेल की कॉपी टू की लोकेशन या डेस्टिनेशन बता दी कि यहाँ पर मुझे इसका रिजल्ट शो कर दो। तो आप नोटिस कर सकते हो कि मैंने यहाँ पर जो एक्सेल को एक कम्युनिकेशन दी तो उसने खुद ने जाके देखा क्राइटेरिया के हिसाब से मुझे इन लिस्ट फॉर्म बता दिया कि अच्छा आपके पास जो ट्रिपल ई यानी जो क्राइटेरिया आपने मेंशन किया उसके हिसाब से आपके पास डाटा यहाँ पर इस तरीके से अवेलेबल होता है। अब फॉर एग्जांपल इस तरीके से कि यहाँ पर मेरे पास ट्रिपल ई से रिलेटेड एक और ट्रांजेक्शन आती है। अच्छा, ट्रांजेक्शन को मैं इस तरीके से कहता हूँ कि मेरे पास ट्रिपल ई की ट्रांजेक्शन आती है सेम फॉर एग्जाम्पल सेम डेट में, लेकिन यहाँ पर मैं परचेस फॉर एग्जाम्पल करता हूँ। परचेस मेरे पास आइटम कोड होते हैं फॉर एग्जाम्पल आर्ट, और यहाँ पर हमारे पास जो रेट डिफाइन है फॉर एग्जाम्पल सेम टू उसकी हमारे पास कैलकुलेशन आ गई, सेम हमारे पास कम्युलेटिव बैलेंस आ गया एंड सो ऑन। हमारे पास यहाँ पर इसकी रेलेवेंट कैलकुलेशन हमारे पास आ जाती है कि अच्छा हमारे पास आइटम्स होल्ड कितने थे और इसके हिसाब से तब कैलकुलेशन आ गई। अब यहाँ पर आप नोटिस करिएगा कि जो मेरे पास लास्ट ट्रिपल ए से रिलेटेड जो जो ट्रांजेक्शन आ रही है वो -7 है, यानी मैंने 7 यूनिट्स होते हैं जो कि सोल्ड किए हैं। बट अगेन यहाँ पर मेरे पास सिनेरियो इस तरीके से है कि मेरे पास एक और लेट्स से ट्रांजेक्शन ऐड हुई है, तो उस सिनेरियो में मैं फॉर एग्जांपल अगेन यहाँ पर मैं बाउंड हूँ। जब मैं कमांड यूज कर रहा हूँ तो मैंने एक्सेल को वापसी बताना है कि वो कम्युनिकेशन फॉर एग्जांपल इस फॉर्म में तो एक थी, तो मोस्टली काफी लोगों का कंसर्न ये हो सकता है कि हम सिंपल उस नरेशन को यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर दें। तो अब यहाँ पर आपके पास नरेशन इन 10, 20, 30, 40 यानी अब जहाँ पर डाटा आपके पास लाइव बेसिस पे इंटीग्रेटेड फॉर्म में आपके पास एक्सेल में फॉर एग्जांपल ऐड ऑन होते जा रहा है, तो यहाँ पे कोई भी कट ऑफ यानी आपके पास कोई पोजिशन डिफाइन नहीं है कि कहाँ से आपके पास फॉर एग्जाम्पल वो डाटा लेट्स अपडेट होना स्टार्ट हुआ है। तो यहाँ पर आपने एक्सेल को वापसी बता रहा है, वापसी इस तरीके से बनाना है कि मैंने फॉर एग्जाम्पल ये रिजल्ट मैं डिलीट करता हूँ और यहाँ पर मैं एक्सेल को बताने के लिए बाउंड हूँ कि मैंने एक्सेल को बताना है कि अगेन आपने फिल्टर में जाना है, फिल्टर में जाने के बाद आपने फॉर एग्जांपल क्राइटेरिया डिफाइन कर दिया कि मेरा क्राइटेरिया फॉर एग्जांपल मेरा क्राइटेरिया ये है कि मैंने जो क्राइटेरिया के साथ जो इसकी आइडेंटिफिकेशन है यानी कॉलम हेडर्स फॉर एग्जाम्पल वो मैंने एक्सेल को बताया, और वो बताने के बाद एक्सेल को मैंने कॉपी टू लोकेशन बता दी कि कहाँ से उसकी जो लेट्स से हमारे पास इसका जो रेलेवेंट रिजल्ट है वो हमारे पास आना स्टार्ट हो। तो अगेन मैंने एक्सेल को डिनोट कर दिया कि इस क्राइटेरिया से रिलेटेड तुम्हारे पास जितनी भी लेट्स से लिस्ट फॉर्म में तुम्हारे पास चीज़ें आती हैं वो मुझे बता दो। अच्छा, यहाँ पर अगेन मैंने एक्सेल को डेटा बेस बता दिया कि यहाँ से लेके फॉर एग्जाम्पल यहाँ तक मेरे पास डेटा बेस है,
अच्छा क्राइटेरिया के लिए मैंने एक्सेल को बताया कि आपने जाना ये है कि ये क्यू से लेके फॉर एग्जांपल आपके पास, या फॉर एग्जांपल हम ये कॉलम सेलेक्ट कर लेते हैं और एक्सेल को बताते हैं आप इस क्राइटेरिया में जाएं और इस क्राइटेरिया से रिलेटेड आपके पास फॉर एग्जाम्पल जो भी लिस्ट है वो आप मुझे बता दें। तो हमने सिंपल इसको एक्सेल बता दिया, ओके किया। अच्छा यहाँ पर एक इशू मेरे पास ये आ रहा है, अगेन एक काम ही करते हैं क्योंकि मेरे पास ये चीज़ इसलिए नहीं आ रही क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी मेरे पास डाटा है। तो सबसे पहले जो जो लास्ट रिपोर्ट के थ्रू जो मैंने चीज़ें कॉल की थी वहाँ पर मैं थोड़ा लेस से वो डाटा को रिमूव करता हूँ, और वो डाटा को रिमूव करने के बाद अगेन हम एक्सेल को बताते हैं। यहाँ पर हमने एक्सेल को डेटा बता दिया कि ये हमारे पास फॉर एग्जाम्पल डेटा है, इस डेटा को आप जाके देखें और इस डेटा के लिए जो हमारे पास क्राइटेरिया फॉर एग्जाम्पल हमने डिफाइन किया हुआ है, फॉर एग्जाम्पल ये है, तो हमने एक्सेल को एक क्राइटेरिया डिफाइन कर दिया। उस क्राइटेरिया से रिलेटेड हमने एक्सेल को बताया कि जो आप हम लोकेशन बेसिकली देखना चाह रहे हैं वो आप पेश करें यहाँ से, और लेट से मैंने ओके किया। तो आप देख सकते हैं कि मेरे पास जो प्रीवियसली मेरे पास जो रिजल्ट आ रहा था -7, यानी जो लास्ट ट्रांजेक्शन मेरे पास -7 थी, हम यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरे पास जो ट्रांजेक्शन बेसिकली आ रही है अब वो लास्ट ट्रांजेक्शन मेरे पास 8 है। तो यहाँ पर अगेन एक फ्रस्ट्रेशन ये है कि आपने बार बार अगेन एंड अगेन जहाँ पर मेरे पास जिस फ्रीक्वेंसी के तहत मेरे पास डाटा ऐड हो रहा है उसके हिसाब से। इज माय वॉइस क्लियर नाउ? यस सो प्रवीण आर यू गेटिंग माय वॉइस और नॉट? Yeah. So again, I was discussing right के previously the command में मैं bound हूँ कि यहाँ पर मेरे पास data जिस तरीके से या जिस frequency में मेरे पास add हो रहा है उसी frequency में मैंने command की communication देनी है। तो यहाँ पर मेरे पास एक frustration है। अब इस frustration को overcome करने के लिए आपके पास even though यहाँ पर multiple matches है तो यहाँ पर आपके पास जो कॉन्सेप्ट आता है वो एरे फॉर्मूला का है या एक हेल्पिंग कॉलम, लेकिन उसको क्यों मैं लेटर ऑन डिस्कस करूंगा। तो यहाँ पर हमारे पास एक डायनामिक फंक्शन है, वो डायनामिक फंक्शन इस तरीके से है कि आपके पास एक फिल्टर के नाम से एक फंक्शन आया जो कि बेसिकली रिसेंटली अवेलेबल हुआ है वो माइक्रोसॉफ्ट 365 में। तो अब उसको मैं आपको बताऊंगा कि उसको आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर अगेन जो प्रोसेस फ्लो मेरा ये था कि मैं कमांड फंक्शन में लेट्स से एडवांस में जाता था, एडवांस में जाने के बाद मैं सबसे पहले उसको डेटाबेस बताता था। डेटाबेस के साथ साथ क्योंकि हम जब फिल्टर लगाते हैं, अगर मैं आपको इस फिल्टर डायनामिक फंक्शन को अप्लाई करने का एक कॉन्सेप्ट बताऊँ तो कॉन्सेप्ट इस तरीके से है कि जब हम फिल्टर लगाते हैं तो हम फिल्टर कैसे लगाते हैं, हम डेटा में गए फिल्टर में गए, ठीक है। अब जहाँ पर हमारे पास लेट्स से वो क्राइटेरिया प्रिवेल कर रहा है कि फॉर एग्जांपल मैंने ट्रिपल ए से रिलेटेड वो आइटम्स लेट्स से डिराइव करने हैं, तो मैं यहाँ पर जिस कॉलम में मेरे पास वो क्राइटेरिया लेट्स से प्रिवेल कर रहा है तो मैं उसके रेलेवेंट कॉलम में जाता हूँ और उसके ड्रॉपडाउन लिस्ट में जाता हूँ। उसके ड्रॉपडाउन लिस्ट में जाने के बाद मैं एक्सेल को बताता हूँ यहाँ पे कि मैंने चूंकि ट्रिपल ए आइटम कोड से रिलेटेड मेरे पास एक फॉर एग्जाम्पल एक लिस्ट प्रिपेयर हो जाए कि वो है क्या, तो मैंने यहाँ पर ट्रिपल ए सेलेक्ट किया। तो आप देख रहे हो कि ट्रिपल ए से रिलेटेड मेरे पास यहाँ पे चीज आ जाती है। सेम यही चीज आपने फंक्शन जब आप इसका फंक्शन लगा रहे होते तो सेम यही तरीका आप फंक्शन में अप्लाई करते हो। फंक्शन में कैसे अप्लाई करते हो, आप फिल्टर का फंक्शन लेट से आपने टाइप किया, फिल्टर के फंक्शन के बाद आप सबसे पहले तो इसको डेटाबेस बताते हो कि आपने किस डेटाबेस के तहत, यानी मेरे पास डेटाबेस आ रहा है वो डेटाबेस यहाँ पर है, तो डेटाबेस मैंने डिफाइन कर दिया। डेटाबेस डिफाइन करने के बाद आपसे जो दूसरी चीज ये पूछता है वो दूसरी चीज आपके पास ये है कि इंक्लूड, यानी मैंने जब फिल्टर लगाया था तो फिल्टर लगाने के बाद मैं गया था आइटम कोड वाले कॉलम में, उस आइटम कोड में मैंने एक्सेल को बताया था कि मैंने जो रिपोर्ट चाहिए वो इक्वल्स यानी वो इक्वल्स टू होनी चाहिए ट्रिपल ए के। सेम यही चीज आपने यहाँ पे करनी है, आपने एक्सेल को बताया कि ये मेरे पास फॉर एग्जाम्पल ये है, ये आइटम कोड है, इस आइटम कोड वाले कॉलम में से जो चीज मैंने देखनी है वो ट्रिपल ए, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ी रेंज बता देते हैं ताकि हमारे पास रिजल्ट इसका कॉर्स correspondingly show हो, simultaneously show हो, तो मैं इसमें 25 से लेकर 25 के बजाय replace कर देता हूँ इसको 30th row से। For example अगर मेरे पास कुछ भी नहीं आता तो if empty में आपसे optional क्योंकि optional argument है, या तो अच्छा optional पहचानने का तरीका यह है कि जब आपके पास syntax होता है तो syntax में इस तरह के bracket में कोई चीज लिखी हुई होती है तो वो आपको optional as in denote कर दिए कि वो चीज optional है, यानी वो बताना आपके लिए mandatory नहीं है। तो आपने bracket में if empty में for example मैं बता देता हूँ कि no data मुझे define
that they can for example, यहाँ पर अगेन मेरे पास कोई चीज और मजीद ऐड होती है तो कमांड एंड फंक्शन में मैं क्यू के बाउंड था, मैंने वो कम्युनिकेशन बार बार दी है, लेकिन यहाँ पर मैं बाउंड नहीं हूँ। यहाँ पर आप नोटिस कर सकते हैं कि मैंने जब एक्स को बताया 9, तो आप देख रहे होंगे कि मेरे पास यहाँ पर ये देख रहे हैं, यहाँ पर मेरे पास वो चीज ऐड होते जा रही है। तो फंक्शन में क्योंकि मेरे पास वो प्रोसेस फ्लो इन रिटर्न आ जाता है, तो यहाँ पर एक फ्रस्ट्रेशन ये कि आपने फ्रॉम स्क्रैच बार बार चीजें बता रही है। तो ये सिंपल एक कॉम्बिनेशन या कॉन्सेप्ट डिलीवर करना था कि हमारे पास बेसिक कमांड्स एंड फंक्शंस से रिलेटेड लेट्स से वो चीज क्या अवेलेबल है, ठीक है। तो यहाँ पर उम्मीद करता हूँ या फॉर एग्जाम्पल एक्सपेक्ट करता हूँ कि यहाँ तक आपको एक कॉन्सेप्ट डिलीवर हो गया होगा। तो यहाँ तक मुझे कोई फॉर एग्जाम्पल बता सकता है या डस एनीवन फ्रॉम ऑफ यू has an query regarding the concept which we discussed, like the comparison between the commands and function. So do anyone from you have a query regarding it? Can anyone from you no queries. Okay, so I am moving forward, and the next topic I would be discussing here is the concept of array formulas. The by default definition which we have which we found in Google or something, it's basically say that an array formula performs an operation on multiple values instead of a single value. The final result of an array formula could be a single value or a multiple values. ये नरेशन तो काफी कॉम्प्लिकेटेड लग रही है, तो बेसिकली मतलब है क्या? तो मतलब ये है कि वो फंक्शंस एक्सेल में, वो फंक्शंस जो कि अपने आप में एक काम करते हैं या एक फंक्शन परफॉर्म करते हैं, इसकी बहुत डिफरेंट। अच्छा, समवन इज आस्किंग इफ व्हाट इफ देयर आर मोर देन वन क्राइटेरिया इन एक्सेल। सो यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट हमारे पास यूज होता है मल्टीप्लीकेशन और प्लस का, यानी अगर फॉर एग्जाम्पल एक्सेल को जब फंक्शन में मैंने ये कम्युनिकेट करना है कि मैंने रिपोर्ट एक्सट्रैक्ट करनी है, बट उस रिपोर्ट एक्सट्रैक्ट करने से पहले आप ये लुक आफ्टर करें कि यहाँ पर हमारे पास एक या एक से ज्यादा फॉर एग्जाम्पल क्राइटेरिया है, तो उस समय पर क्या हो सकता है, तो वो चीज मैं लेटर ऑन डिस्कस करूंगा ताकि आपको एक आइडिया हो सके। नहीं है, तो अभी फिलहाल क्योंकि स्टेप बाय स्टेप में लेके चल रहा हूँ कि हमारे पास एरे के कॉन्सेप्ट में जो मल्टीप्लीकेशन इस तरह के जो कॉन्सेप्ट आते हैं, वो उस कॉन्सेप्ट का मतलब क्या है, देन फिर मैं आपको वो एग्जाम्पल के तहत जो मैंने फिल्टर वाली लेट्स से एग्जांपल डिस्कस किया, देन मैं उस पर आके आपको एक क्लियर करूंगा कि अच्छा इस सिनेरियो में जहां पर मेरे पास एक से ज्यादा लेट्स से क्राइटेरियाज हैं, कमांड्स में तो इजीली मेरे पास अवेलेबल हो जाते हैं कि मैंने उन दोनों चीजों को सिलेक्ट कर लिया, बट फंक्शंस में मैं कैसे कर सकता हूं, तो वो चीज मैं आपसे डिस्कस करूंगा। अच्छा, अगेन कंटिन्यू करते हैं एरे फार्मूलाज से। एरे फार्मूलाज में हमारे पास, अगर इसको इन सिंपल इसकी डिस्क्रिप्शन बताऊं, तो ये वो पावर है जिस तरह सुपर पावर्स होती है ना, जितने भी सुपर हीरोज हैं तो उनके पास एक से ज्यादा यानी वो पावर्स हैं। तो यहाँ पर आपको जब उन फंक्शंस के साथ एक पावर अटैच हो जाती है, पावर इन द सेंस के इस तरीके से कि वो फंक्शंस जो कि अपने आप में एक एक ही काम करते हैं या एक ही फंक्शन लेट से परफॉर्म करते हैं। इसकी बहुत ही बेसिक मिसाल बताऊं तो सम का फंक्शन है। अच्छा, इसका सम का क्योंकि वेरियंट लेट से अवेलेबल है, बट इसको डिस्क्रिप्टिवली मैं आपको बताऊंगा कि उसका मकसद है क्या, मतलब है क्या। अच्छा, यहाँ पर आपके पास मैं लेट से कहता हूँ सम का फंक्शन है। सम का फंक्शन सिंपली आपसे रिक्वायर क्या करता है कि आप मुझे एक डाटा बता दो, उस डाटा से रिलेटेड मेरे पास जितनी भी लेट से उस डाटा से रिलेटेड तुम्हारे पास जितनी भी वैल्यूज होगी मैं उसको सम कर दूंगा। सही है, तो फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर एक डाटा लेट से प्रिपेयर करता हूँ। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैं कहता हूँ ABC कंपनी, CDC, फॉर एग्जाम्पल ABC एंड LKI, फॉर एग्जाम्पल ये कंपनीज है, और यहाँ पर फॉर एग्जाम्पल 90, 80, 70, 60, ठीक है, ये मेरे पास वैल्यूज है, फॉर एग्जाम्पल स्कोर्स है। अब मैंने ये पता करना है कि यार अच्छा यहाँ पर बाय डिफॉल्ट अगर आप सम लगाएंगे ना, तो सम में आपको यहाँ पर सम क्योंकि अपने आप में एक ही फंक्शन सॉल्व करता है कि वो आपसे रिक्वायर करता है कि भाई आप मुझे टोटल एक रेंज बता दे जिस रेंज के हिसाब से फॉर एग्जांपल मैंने नंबर्स को सम करना है, तो मैंने यहाँ पर नंबर्स बता दिए। अब आप देख रहे हो कि यहाँ पर मेरे पास जो फंक्शन मैं यानी सिंपली अप्लाई कर सकता हूँ वो सम का फंक्शन है, यहाँ पे एक से ज्यादा फंक्शन मेरा अप्लाई नहीं हो रहा, तो यहाँ पे मेरे पास आ गया। व्हाट इफ के मेरे पास अगर मैंने लेट्स से डेटा को सम करना होता, बट डेटा को सम करना होता उसकी वैल्यू के हिसाब से, फॉर एग्जांपल मैं सिंपल देखना चाह रहा हूँ कि मैंने टोटल नहीं देखना, मैंने टोटलिटी में नहीं देखना कि टोटल स्कोर क्या हुआ है, मैंने सिर्फ देखना है
कि एबीसी ने क्या स्कोर किया, सही है। तो यहाँ पर आप देख लोगे कि मैंने जो सम का फंक्शन अप्लाई करना है, लेकिन इन सम के फंक्शन से पहले मैंने क्लियर ऐड कर दी कि सम से पहले वो जाके ये चेक करे कि मेरे पास एबीसी पूरे डेटा में कहाँ आ रहा है, क्योंकि उस एबीसी से अटैच जो स्कोर होगा वही सम हो सकता है, उसके अलावा नहीं हो सकता। यानी अब यहाँ पर सम से सम के साथ एक और फंक्शन अटैच हो गया जो कि एफ का है, सही है। एफ से रिलेटेड मेरे पास क्या है कि मैं क्राइटेरिया कह देता हूँ कि मेरे पास जो डाटा बेसिकली सम होकर आएगा वो एबीसी का होगा। तो यहाँ पर मैं क्राइटेरिया डेट से डिफाइन कर देता हूँ एबीसी का, ठीक है। यहाँ पर मैं सबसे पहले तो कैलकुलेशन इस तरीके से परफॉर्म करता हूँ कि मैं एक्सेल को एक बता, यानी मैं आपको एक विजुअलाइज के तौर पे एक बताना चाह रहा हूँ कि मेरे पास जो सम बेसिकली अप्लाई होगा वो कैसे होगा। तो मैंने यहाँ पर सबसे पहले तो क्राइटेरिया डिफाइन करना है, क्योंकि मेरा सम डिपेंड करता है मेरे क्राइटेरिया पे। यानी सम लगेगा तब जहाँ जब मेरे पास एबीसी से रिलेटेड जो स्कोर है वो मुझे पता चलेंगे कि वो है क्या। तो यहाँ पर मैंने एक्सेल को यहाँ पर एक बताया कि यहाँ पर जो मेरे पास टीम आ रही है, टीम को जो हम जाके चेक करो कि फाइनल सिंपली मैंने इस टीम को बोला, इस टीम को आप जाके चेक करो कि क्या ये टीम बराबर है मेरे क्राइटेरिया के हिसाब से। फॉर एग्जांपल अगर ऐसा है तो मुझे ट्रू फॉल्स की सूरत में बता। तो आप नोटिस कर सकते हैं कि यहाँ पर मेरे पास रेलिवेंट ट्रू फॉल्स की सूरत में मेरे पास एक लेट्स से एक वर्डिक आ जाता है कि आपके पास जो चीज या जो वैल्यू सम हो सकती है वो सिंपल आपके पास फर्स्ट एबीसी ये वैल्यू है, देन ये थर्ड एबीसी ये वैल्यू है। यानी यहाँ पर सम लगाने से पहले मैंने एक अपनी एक रेंज डिफाइन कर ली कि उस रेंज यानी सम में जो मेरे पास जो नंबर्स क्वालिफाई करेंगे वो 70 एंड 90 होगा, और 70 और 90 से मेरे पास जो बेसिकली जो सम आएगा वो सम मेरे पास हो के आएगा 160 का। तो यहाँ पर आपके पास पहले अब क्योंकि अभी आपके पास सम एफ का फंक्शन अवेलेबल है तो सम एफ के फंक्शन में आप इजीली वो डिटरमिन कर लेते हो, लेकिन आपके पास जब आपके पास सम एफ का फंक्शन नहीं अवेलेबल था तो यहाँ पर जो फॉर्मूला हम लेट से अप्लाई करते थे वो इस तरीके से करते थे, एक्सेल को बोलते थे कि हमने सम करना है, ठीक है। और सम करने से पहले हम एक्सेल को बताते थे, लेकिन सम करने से पहले ख्याल ये रहे कि यहाँ पर जो क्राइटेरिया है ना, यानी ये जो लिस्ट ऑफ टीम्स आ रही है, लिस्ट ऑफ टीम में से सिर्फ यही टीम्स क्वालिफाई करेंगी सम में, और क्वालिफाई करने के बाद जो उसकी वैल्यूज मेरे पास लेट से सिलेक्ट होकर आएंगी ना वो ये वाली होगी। एंटर किया तो आप नोटिस कर सकते हैं मेरे पास आंसर 160 आ गया। तो यानी एरे का कॉन्सेप्ट यहाँ पर मेरे पास इस तरीके से अप्लाई होता है कि एरे का कॉन्सेप्ट सिंपल ये है कि वो फंक्शंस जो कि अपने आप में एक ही नेचर का काम करते हैं, सही है। तो आप ये कह रहे हैं कि वो जहाँ पर एक मल्टीटास्किंग का एक कॉन्सेप्ट आता है ना कि हम डिफरेंट कंपनीज में काम कर रहे हैं और हमारे पास एक रिक्वायर्ड होता है कि वो जो कैंडिडेट हम हायर करेंगे वो एक से ज्यादा काम कर सके, तो सेम लाइक हमारे पास यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट आ जाए है कि हम यहाँ पर ये सिंपल ये कह रहे हैं कि वो फंक्शन अपने आप में सिर्फ एक काम कर सकता है, लेकिन हम ये कह रहे हैं कि वो फंक्शन अपने काम में अपने काम के साथ साथ ये भी चीज चेक करे। तो जहाँ मल्टी टास्किंग लगाते हैं ना तो हम एक वर्ड यूज करते हैं मल्टी टास्किंग, तो मल्टी टास्किंग का कॉन्सेप्ट अगर मैं एक्सेल के टर्म में कहूँ तो उसको एरे कहते हैं, सही है। तो यहाँ पर मैंने सिंपल इसको बता दिया कि आप सम का फंक्शन अप्लाई करने से पहले आप इस क्राइटेरिया को जाकर देखें, उस क्राइटेरिया से रिलेटेड उसके साइमल्टेनियसली कॉरेस्पॉन्डिंग जो स्कोर है वो कंसिडर करें, उस कंसिडर करने के बाद फिर सम लगाएं, सही है। तो यहाँ पर मैंने बेसिकली बता दिया। तो इन शॉर्ट वो फंक्शंस जो अपने आप में सिर्फ एक कैपेसिटी रखते हैं कि वो एक नेचर का काम कर सकते हैं, और आप उनसे एक्सपेक्ट या आप उनको लेट्स से एक पावर लेट्स से देना चाह रहे हो कि भाई तुम अपने फंक्शन के साथ साथ ये चीज़ भी अप्लाई करो। तो वहां पर वो फंक्शन के साथ साथ वो चीज अप्लाई करने के लिए, क्योंकि मेरे पास 365 वर्जन है तो मैंने एंटर किया तो मेरे पास रिजल्ट आ गया, बट उस चीज को हासिल करने के लिए यानी जहां पर आपने एक्सेल को उस फंक्शन के साथ साथ एक और मजीद चीज कैलकुलेट करने के लिए की और आपने लेट से रिजल्ट अचीव करना है, तो यहाँ पर जिस तरीके से मेरे पास एक पावर होती है, जैसे गाड़ी में हमारे पास टर्बो का बटन होता है कि हम टर्बो, काफी लोगों ने यहाँ पर फास्ट एंड फ्यूरियस देखी होगी, तो हमारे पास गाड़ी की स्पीड तब बढ़ती है जब हमारे पास टर्बो का बटन लेट से हम प्रेस करते हैं। तो उसी तरीके से हमारे पास यहाँ पर ये इस तरह की जो फंक्शनैलिटी है या इस तरह की पावर हमारे पास तब अचीव होती है जब हम कंट्रोल शिफ्ट एंटर करते हैं, सही है। तो यहाँ पर आपने जब ये फंक्शन लगाया तो फंक्शन के बाद आपने कंट्रोल, जिसको एरे फॉर्मूला को बाय द वे सीएसई फॉर्मूलाज भी कहते हैं, कंट्रोल शिफ्ट एंटर फॉर्मूलाज, तो मैंने कंट्रोल शिफ्ट एंटर साइमल्टेनियसली प्रेस करना है, तो आप देख सकते हैं कि मेरे पास वो फंक्शन गैप हो जाता है कर्ली ब्रैकेट से, ठीक है। अगेन दूसरा जो मेरे पास बाय डिफॉल्ट एक एग्जांपल मैं लेट्स से आपसे डिस्कस करता हूँ वो ये है कि यहाँ पर मेरे पास चार साल के फोर इयर्स के परफॉर्मेंस स्कोर्स आ रहे हैं, उसके टारगेट्स आ रहे हैं। अच्छा, अब यहाँ पर अगेन
एरे फंक्शन का दूसरा कॉन्सेप्ट देने लगा हूँ कि यार वो भी फंक्शन जो कि इंडिविजुअली यानी जो सेल स्पेसिफिक लगते हैं जिनकी जिनमें ये सलाहियत या ये कैपेसिटी अवेलेबल नहीं है कि वो किसी रेंज पे लग सके। यानी आप सिंपल एरे को समझ लो कि जिन जिन फंक्शन में लिमिटेशन है ना उन लिमिटेशन को ओवरकम करा रहे हो, सही है। तो कुछ फंक्शन है जिसमें लिमिटेशन ये है कि वो अपने अंदर ही एक नेचर का काम कर सकते हैं, उसी तरीके से वो फंक्शन जो कि सिर्फ सेल स्पेसिफिक लगते हैं आप उनको फॉर एग्जाम्पल रेंज स्पेसिफिक लगाए तो वहां पर भी आपके पास एरे का यानी ये कंट्रोल शिफ्ट एंटर आपको ये पावर आता फॉर एग्जाम्पल प्रोवाइड करते हैं कि आप उसको पूरी रेंज पर अप्लाई लगाता फॉर एग्जाम्पल यूज कर सकें। अच्छा, इसकी मिसाल क्या है? इसकी मिसाल इस तरीके से है कि यहाँ पर मेरे पास एक फॉर एग्जाम्पल परफॉर्मेंस स्कोर है और टारगेट है। अच्छा, आपके पास एक क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन इस तरीके से आता है कि आपके बॉस आपसे रिक्वायर करते हैं कि यार ये मेरे पास 4 साल के स्कोर है और ये 4 साल के टारगेट्स हैं, इन 4 साल के स्कोर्स को टारगेट से कंपेयर करके बताओ कि हमने इन 4 साल में, अब टारगेट मेरे पास रिक्वायरमेंट क्या है कि मैंने इन 4 साल यानी इन ऑल 4 ईयर्स मेरे पास रिक्वायरमेंट ये है कि मैंने टारगेट अचीव किया होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर मेरे पास नॉर्मल तरीका क्या होगा कि मैं एक्सेल को बताऊंगा कि यार जहाँ पे आप जाके देखें। अब यहाँ पर आप नोटिस करिएगा मेरे पास एक प्रोसेस फ्लो क्या होता है, प्रोसेस फ्लो क्या है कि यहाँ पर मेरे पास अब ये वो फॉर्मूलाज हैं जो कि सेल स्पेसिफिक लगते हैं, ठीक है। मेरे पास लेट्स से प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम इस तरीके से है कि मेरे पास परफॉर्मेंस स्कोर है और मेरे पास टारगेट है। अब मैंने ये चेक करना है कि मेरा परफॉर्मेंस स्कोर टारगेट से अबव होना चाहिए क्योंकि मेरे पास क्राइटेरिया यानी मेरे पास वर्डिक्ट क्या देना है कि मैंने इन 4 सालों में अपनी परफॉर्मेंस लेट्स से टारगेट से अपर रखी है। तो मैंने कंपैरिजन डिफाइन कर दिया कि माय परफॉर्मेंस स्कोर शुड बी ग्रेटर देन द टारगेट डिफाइंड, नोटिस किया। अब यहाँ पर आप नोटिस कर सकते हैं कि यहाँ पर मेरे पास ट्रू और फॉल्स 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 आ रहा है। तो आप यहाँ पर लेट्स से 5 साल है 10 साल है तो आप बाउंड होंगे सबसे पहले तो इंडिविजुअली सेल वाइज कंपैरिजन करने के लिए ताकि आप इन सेल वाइज सेल टू सेल बेसिकली कंपैरिजन जान सके और यहाँ एक कंपैरिजन जान सके सबसे पहले। तो अब कंपैरिजन देखने के बाद मैं रिव्यू कर रहा हूँ तो मुझे पता ये चलता है कि 2 साल ऐसे हैं जिसमें तो मैंने परफॉर्मेंस अचीव नहीं किया। यानी यहाँ पर मेरा प्रोसेस जो डिफर यानी अब अगेन ये चीज़ आप नोटिस करिएगा, यहाँ पर बाउंड में इस बात से था कि मैंने इंडिविजुअल सेल्स कैलकुलेशन कर लिया। इंडिविजुअल सेल्स कैलकुलेशन करने के बाद मैंने रिव्यू करना है, रिव्यू करने के बाद मैंने बाउंड लेट्स से एक्सेल को ये बताना है या मैंने एक वर्डिक्ट देना है कि भाई मैंने परफॉर्मेंस अचीव किया नहीं की। तो यहाँ पर जितनी सेल्स या जितनी लॉस में मेरे पास डेटा हो रहा होगा वहाँ पे मैं बाउंड हूँ कि मैंने वो चीज सबसे पहले तो इंडिविजुअल सेल्स में जाके कंपेयर करनी है, देन चेक करना है कि आइदर मैंने अपने 6 सालों में लेट्स से अचीव किया नहीं किया। अब इन शॉर्ट जहाँ पर आपके पास क्योंकि अगर आप नोटिस करें ना ये वर्ल्ड या जिस सेंचुरी में हम रह रहे हैं वहां पर आपके पास एक कॉन्सेप्ट माना जाता है एफिशिएंसी का। और यहाँ पर अगेन वो बंदा उतना ही कामयाब है वो फ्लैट से कोई भी उतना कामयाब है जितना ज्यादा वो एफिशिएंट है, सही है। तो यहाँ पर जितनी लॉस में मेरे पास डेटा आ रहा होगा तो उसकी वजह से मेरी टाइम कंजम्पशन बढ़ती जा रही होगी, जहाँ पर मैंने फॉरन के फॉरन वो कैलकुलेशन देनी है तो यहाँ पर मैं बाउंड हूँ कि मैंने इंडिविजुअल सेल वाइज जाना है वो करना है तो उसकी वजह से टाइम कंजम्पशन मेरी बढ़ती जा रही है। सिंपल आपके पास एक तरीका ये है कि आपने सिंपल एक्सेल को बताया इस तरीके से कि मैंने एक्सेल को बोला यार ये मेरे पास, अब एंड में ख्याल रहे कि एंड भी आपके पास लेट्स से सेल वाइज लगता है। यहाँ पर मैंने एक्सेल को रेंज बता दी कि यहाँ पर ये मेरे पास परफॉर्मेंस स्कोर है, ये मेरे पास टारगेट है और यहाँ पर मैंने एक्सेल को इन रेंज, अब यहाँ पर सेल नहीं, इन रेंज मैंने एक्सेल को बता दिया कि मुझे सिंपली बता दो कि मैंने वो चीज अचीव की है या नहीं की है। अच्छा, एंड क्यों है, एंड में एंड लेट्स से मैंने अप्लाई क्यों किया है, क्योंकि एंड मेरे पास कॉन्सेप्ट क्या है कि इन 4 सालों में मेरा परफॉर्मेंस स्कोर टारगेट से ज्यादा होना चाहिए। तो एंड जो बेसिकली डिनोट होता है, एंड आपसे क्या रिक्वायर करता है, एंड इज लाइक अ स्टबर्न चाइल्ड जो कि बेसिकली जिद्दी, अगर इसको इन स्लैंग वर्ड में कहें तो वो बेसिकली जिद्दी से डिनोट होता है। तो वो बेसिकली ये है कि अगर आप आपका कोई लेट्स से इन्फेंट कोई बच्चा है और आप उसको लेट्स से कोई चीज लेके नहीं देते तो फॉर एग्जांपल वो रोना धोना बचा देता है, फॉर एग्जांपल यार मुझे ये चीज चाहिए मुझे ये चीज नहीं मिली तो मैं फुल मतलब मैं सुकून से रहने नहीं दूंगा मुझे वो चीज चाहिए। तो एंड का नेचर बिल्कुल इसी तरीके से, एंड ये कह रहा है कि तुम मुझे जितने भी क्राइटेरिया बता रहे हो भाई मैं जवाब तभी दूंगा जब सबका क्राइटेरिया ट्रू होगा। तो यहाँ पर अब एंड को यूज करने का मकसद सिंपल ये है कि मैंने एंड को यूज इसलिए किया क्योंकि मेरे पास नेचर इस तरीके से थी कि इन 4 साल में मेरे पास परफॉर्मेंस को सबका अचीव होना चाहिए।
तो अगेन इन फंक्शंस को जो हम सीखते हैं या कमांड्स को हम सीखते हैं, तो या कमांड्स को कंसेप्चुअली जानने का मकसद सिंपल ये है कि जब आपके पास फॉर एग्जांपल इस तरह की कोई रिक्वायरमेंट आती है तो आप ये जान सके कि मैंने इसमें कौन सी चीज अप्लाई करनी है। इसकी बहुत बेसिक मिसाल दूं कि फॉर एग्जांपल आपके पास कोई न्यूक्लियर वॉर लेट से चल रही है और वहां पर आप माशाल्लाह से इतने ट्रेंड है कि वहां पर आप लेके जा रहे हैं नाइफ, अब वो उन सबके पास मिसाइल AK-47 सबको जाए और आप लेके जा रहे हैं नाइफ, बोले नहीं मैं जीत के आऊंगा, वहां पर तो जाहिर सी बात है मर के आएंगे। तो जाहिर सी बात है चीजों को इवेल्युएट करना चाहिए ताकि आपके पास एक्सेल में जितने भी अवेलेबल वेपन्स है आप उसको यूज कर सके। तो मैंने एक्सेल को यहाँ पर एक लिस्ट प्रोवाइड कर दी कि वहां पर जहाँ पर मेरे पास फॉर एग्जांपल रिजल्ट्स आ रहे हैं और एक एरिया मैंने प्रोवाइड कर दिया जहाँ पर मेरे पास लेट्स से क्राइटेरियाज आ रहे हैं। देन कंट्रोल शिफ्ट एंटर मैंने लेट्स से प्रेस किया तो इसने मुझे फॉल्स से डिनोट कर दिया कि भाई तुम्हारे पास क्राइटेरिया यानी तुम्हारी जो परफॉर्मेंस स्कोर्स है वो चारों के चार साल में जब मैं कंपेयर करता हूँ तो वो हर साल में लेट्स से टारगेट्स ऊपर नहीं है। अब फॉर एग्जाम्पल मैं टारगेट्स ऊपर करने की कोशिश करता हूँ, मैं कहता हूँ 4.6 और ये कहता हूँ 4.9, तो आप नोटिस कर सकते हैं कि अब मेरे पास यहाँ पर ट्रू की ट्रू से बेसिकली डिनोट ये हो क्या आ रहा है कि आपने जो आपके जो परफॉर्मेंस स्कोर है और आपके जो टारगेट है वो बेसिकली चारों साल में कंसिस्टेंट है और टारगेट्स ऊपर है। तो यहाँ पर आप नोटिस कर सकते हैं कि मैं इन फंक्शंस को जो कि सेल टू सेल अप्लाई होते हैं मैं इसको जब रेंज पर अप्लाई करूंगा तो कंट्रोल शिफ्ट एंटर बेसिकली आपको एक सुपर पावर प्रोवाइड करती है कि वो आपको आसमान से फॉर एग्जांपल सुपर पावर आपके जिस तरह कोई मिल गया मैं जादू की तरह उसको फॉर एग्जाम्पल एक सनशाइन मिलता था जिसके पास वो फिर सुपर पावर्स आते थे, उसी तरीके से कंट्रोल शिफ्ट एंटर से आपको उस फंक्शन में एक सुपर पावर अचीव हो रही है कि आप उसको ओवर द एक्सटेंड जाके अप्लाई कर सकते हो। सही है, तो यहाँ पर हमारे पास एक बेसिक लाइक एक कंपैरिजन था जो कि हमने जाना। अब इसमें एक और लेट्स सी जो लास्ट एग्जांपल जो बहुत ही बेसिक लेवल पे हमारे पास है वो ये है कि यहाँ पर हमारे पास फॉर एग्जांपल इस तरीके से है कि यहाँ पर नेम्स हमारे पास आ रहे हैं, हम नेम के करेक्टर्स हमने लेट्स से कैलकुलेट करने हैं कि वो नेम के करेक्टर्स कितने हैं। तो यहाँ पर हमारे पास करेक्टर्स काउंट करने के लिए जो वर्ड फंक्शन यूज होता है वो लेंथ का होता है, यानी लेंथ कहता है कि आप मुझे टेक्स्ट बता दो उसमें जितने करेक्टर्स आ रहे हैं वो मैं आपको बता दूंगा। अब मेरा क्राइटेरिया क्या है कि मेरे पास जितने भी नेम्स आ रहे हैं मैंने सबके नेम्स के करेक्टर्स को सब सम अप करके देखना है कि मेरे पास जहाँ पे डाटा फॉर एग्जांपल जितना एंटर्ड हुआ है वो कितने करेक्टर्स पे बेस करता है। मैंने लाइन बता दिया, लाइन से मेरे पास लेट्स से हर करेक्टर्स के हिसाब से कैलकुलेशन हो के आ गई। अब यहाँ पर मेरा दूसरा फिर क्या तरीका होगा कि मैं यहाँ पर इन सारे करेक्टर्स को सम करूंगा। तो आप यहाँ पे नोटिस करना कि जब मैं नॉर्मल तरीके से जाता हूँ या स्टैंडर्ड तरीके से जाता हूँ तो यहाँ पे मैं बाउंड हूँ कि मैंने इंडिविजुअल रॉ वाइज कैलकुलेशन करनी है, रॉ वाइज कैलकुलेशन करने के बाद टोटल निकालना है, देन मैंने वर्डिक देना है कि अच्छा यार यहाँ पे इतने कैरेक्टर्स आ रहे हैं। अब मैं कह रहा हूँ कि मैंने वो प्रोसेस यानी हमारे पास जो बिजनेस प्रोसेस यानी हम जब अपने बिजनेस या प्रोसेस को रीमॉडिफाई करके हम सिंपल इसमें से वो प्रोसेस जो कि जरूरत नहीं रखते या वो नहीं होने चाहिए क्योंकि अब जो चीज़ एक में परफॉर्म हो सकती है वहां पर हम तीन चार लोगों को या तीन चार प्रोसेसेस में क्यों रखें, तो वहां पर एरे आपको एक वैल्यू एडेड एडवांटेज प्रोवाइड करता है। तो यहां पर दूसरा तरीका मेरे पास इस तरीके से है कि मैंने एक्सेल को बोला सम करो, लेकिन सम से पहले तुम ये करो कि तुमने करना है लैन, सही है, और लैन करना है कि ये जितने भी करेक्टर्स है ना उसको तुमने काउंट करना है। तो आप देख सकते हो कि मेरे पास लैन के तरीके यानी सम से पहले मैंने एक्सेल को ये बता दिया कि भाई तुमने एक्सेल में सम से पहले तुमने करना ये है कि तुमने सबसे पहले तो जितने भी करेक्टर्स आ रहे हैं उसके लेंथ कैलकुलेट करनी है, उस लेंथ को कैलकुलेट करने के बाद तुमने सम का फंक्शन अप्लाई करना है। तो अगेन कॉन्सेप्ट क्या है कि वो फंक्शन जो कि अपने आप में एक ही नेचर का काम करते हो पहली चीज, और वो फंक्शन जो कि सेल वाइज अप्लाई होते हो, सही है। उन फंक्शंस को अगर आप लोग अगर आप सुपर पावर देना चाह रहे हैं और आप ये कहना चाह रहे हैं कि यार ये मल्टीटास्कर होना चाहिए, फॉर एग्जांपल ये एक्सेल पे नहीं है रेंज पर अप्लाई होना चाहिए, वहां पर आपको एरे अलाउ करता है कि आप उस वैल्यू को अचीव कर सके। आई होप यहां तक आपको इनिशियल कॉन्सेप्ट एक मिल गया होगा। सबसे पहले मुझे इन चैट बता सकते हैं कि ये चीजें क्लियर है, एरे जी, बाकी लोग भी बता सकते हैं ताकि मैं देन अगेन जो कॉन्सेप्ट हमारा यूज होता है मल्टीप्लिकेशन का, यस बट इन लास्ट एग्जांपल एरे हैज नॉट बीन अप्लाइड,
लास्ट एग्जांपल मैंने जो यहाँ पर यूज की थी वो ये थी. अच्छा एंड लास्ट एग्जांपल सबसे पहले तो मैंने इससे पहले यूज की थी वो एंड का फंक्शन था. उस एंड के फंक्शन में अगर हमारे पास इन जनरल ये बेसिकली मैं स्पेसिफिक टू प्रवीण से बात कर रहा हूँ, वो फंक्शन जो बेसिकली सेल वाइज, यानी एफ अगर आप कंपेयर करोगे ना तो एफ जो आपके पास जनरली होता है वो आपके पास सेल टू सेल कंपैरिजन के लिए यूज होता है. सही है. अब वहां पर आप उसको रेंज वाइज एक एरे का कॉन्सेप्ट जो बेसिकली मैंने जाना है शायद मैं सही हूँ या फॉर एग्जाम्पल वो बट यहाँ पर वो एरे का कॉन्सेप्ट बेसिकली सिंपली ये है कि वो फंक्शंस जो कि अपने आप में एक सेम नेचर का काम करते हैं या वो फंक्शंस जो कि एक से ज्यादा रेंज पे या एक से ज्यादा सेल्स पे अप्लाई नहीं हो सकते हैं. तो वहां पर आप एरे को यूज करते हुए या कंट्रोल शिफ्ट एंटर को यूज करते हुए आप बेसिकली उसको अप्लाई करवाते हो. सही है. यहाँ तक क्लियर है सबको? अच्छा अब मैं यहाँ पर जो चीज डिस्कस करने लगा हूँ वो कौन सा. अब यहाँ पर हम फॉर एग्जांपल यहाँ नोटिस, यहाँ पर अब हमारे पास एक से ज्यादा क्राइटेरिया आ जाए तो हम क्या करेंगे. सही है. फॉर एग्जांपल मैंने मैक्सिमम कैलकुलेट करना है क्योंकि 365 वर्जन में आपके पास मैक्सिफ और मैक्सिफ भी अवेलेबल है, बट नॉर्मली जिनके पास नहीं है वो क्या कैसे उनमें फॉर एग्जाम्पल आप यूजली कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं. तो यहाँ पर मैं आपको एक कॉन्सेप्ट दूंगा कि जहाँ पर आपके पास मल्टीपल क्राइटेरियाज है उस फंक्शन को लगाने के लिए. पहले मेरे पास क्राइटेरिया क्या था कि मैंने उस फंक्शन को अचीव करने के लिए पहले तो क्वालिफाई करवाना था एक क्राइटेरिया के हिसाब से. अब मैं कह रहा हूँ उस फंक्शन को क्वालिफाई यानी उस फंक्शन को अप्लाई करने से पहले मेरे पास वो लेयर में दो कंडीशन एड हो जाए तो मैं क्या करूँगा. अब आपने नोटिस किया कि यहाँ पर आप एक्सेल को ये कह रहे हैं, नॉर्मली हम जब लॉजिकल फंक्शंस पढ़ते हैं तो हमने ये जाना है कि जब आपके पास एक से ज्यादा कंडीशंस यानी एक से ज्यादा कंडीशंस ऐड हो जाती हैं तो आप उस कंडीशंस को अप्लाई करने के लिए एंड और की मदद लेते हैं. अब एंड का जो मैंने नेचर बताया, एंड का नेचर बिल्कुल इसी तरीके से एक स्टबर्न चाइल्ड की तरह कि भाई मुझे सारी की सारी चीजें चाहिए, अगर वो सारी की सारी चीजें नहीं मिलेगी तो फॉर एग्जाम्पल मैं अप्लाई यानी वो मैं नहीं कर सकता या फॉर एग्जाम्पल वो चीज मैं जो तुम चाह रहे हो मैं नहीं दूंगा. इसकी मिसाल इस तरीके से ले लो कि कंपनी में फॉर एग्जांपल कैंडिडेट है और कैंडिडेट उसके लिए बात जरूरी है कि उसकी क्वालिफिकेशन फॉर एग्जांपल चार्टर्ड अकाउंटेंट होना चाहिए और उसका एक्सपीरियंस लेट्स से 4 साल से ज्यादा होना चाहिए. अब आपने जो एक फिल्ट्रेशन प्रोसेस होता है ना, उस फिल्ट्रेशन प्रोसेस में आपने क्लियर डिफाइन कर दी कि यार ये अगर चार्टर्ड अकाउंटेंट होगा या फॉर एग्जाम्पल उसका एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड एक्सपीरियंस से ज्यादा होगा तो वो बंदा क्वालिफाई कर सकता है मजीद जो बाकी का प्रोसेस है इंडक्शन का या इंटरव्यू का प्रोसेस में. तो यहाँ पर नेचर क्या है कि सारी कंडीशंस का पूरा होना लाजमी है. फॉर एग्जांपल दूसरी नेचर जो मेरे पास आती है वो ये है कि फॉर एग्जांपल बताई हुई सारी नेचर्स में से यानी सारी कंडीशंस में एटलीस्ट कोई एक भी फॉर एग्जांपल अप्लाई हो जाए या फॉर एग्जांपल कोई एक भी एटलीस्ट वन, यहाँ पे कॉन्सेप्ट होता है एटलीस्ट वन कंडीशन हैज टू बी थ्रू. सही है. वहां पर आपके पास और का फंक्शन अप्लाई होता है. और का फंक्शन बिल्कुल इस तरीके से है कि वो लेवरेज देता है, वो बोलता है तुमने जितनी भी कंडीशंस बताई है ना उसमें से अगर एक भी पूरी हो जाती है ना मेरे लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं उसको फॉर एग्जांपल तुम जो चाहते हो मैं कर दूंगा. यानी वो सिंपल वो कूल माइंडेड और वो डेमोक्रेटिक बंदा है कि जो बोल रहा है कि आपको फॉर एग्जाम्पल अगर तुम मुझे एक भी चीज कर दो ना मेरे लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, तुम मतलब मैं तुम जो चाह रहे हो मैं दे दूंगा. अब यहाँ पर याद रहे, अब यहाँ पर ये तो चीज ये है कि सेल वाइज जब मेरे पास क्राइटेरिया होती है तो मैं तो उसको अप्लाई कर सकता हूँ. जब मैं इसको रेंज में अप्लाई करता हूँ तो रेंज में अगर मैं एंड को यूज करूँ तो क्या कॉन्सेप्ट आता है. कॉन्सेप्ट ये समझिएगा कि मैंने मैक्सिमम लगाना है, मैक्सिमम के लिए मेरे पास डाटा ये है कि मेरे पास स्कोर्स आ रहे हैं. ठीक है. अगर मैं सिंपल मैक्सिमम कैलकुलेट करूँ तो मेरे पास यहाँ पर सिंपल एक रिजल्टेंट वैल्यू मेरे पास इस तरीके से आती है कि फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैंने मैक्स में इसको रेंज बता दी कि रेंज मेरे पास ये रेंज ऑफ नंबर्स है, इस रेंज ऑफ नंबर्स में आप मुझे बता दें कि फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैक्सिमम वैल्यू कौन सी है. तो यहाँ पर स्ट्रेट 45 आ गया. मैं कह रहा हूँ कि मैंने मैक्सिमम बाद में अप्लाई लगाना है लेकिन मैक्सिमम से पहले सबसे पहले तो मैंने फिल्टर आउट करना है कि मेरे पास वो वैल्यूज जो कि मैक्सिमम फंक्शन में क्वालिफाई करेंगी वो क्या होगी. यानी मैंने वो वैल्यूज एक्सट्रैक्ट करनी है जिसके बाद मैंने एक्सेल को बताना है कि ये वो वैल्यूज है जिस पर तुमने मैक्सिमम अप्लाई करना है. तो यहाँ पर मेरे पास रिक्वायरमेंट इस तरीके से है कि मेरे पास स्ट्रेस कॉलम में जितने भी क्रेडिट फॉर एग्जांपल वैल्यूज आ रही है उसका हाई होना लाजमी है और मेरे पास इनकम में वैल्यूज आ रही है उसका भी फॉर्मूला लेते हैं. फॉर्मूला इस तरीके से है, अगेन इसको फिर मैं एक कंपेरिजन से मैच करूंगा. अच्छा मैंने इसको बताया एंड. सही है.
एंड के लिए मैंने एक्सेल के बोला कि यार मेरी जो रिस्क है वो रिस्क होना चाहिए हाई, ठीक है। मेरे पास जो इनकम है वो इनकम भी होनी चाहिए हाई। अगर ऐसा है तो भाई ट्रू बताओ, वरना फिर फॉल्स बताओ, क्योंकि ये दो क्राइटेरिया। अब यहाँ पे और क्यों नहीं लगाया, क्योंकि मैंने एक्सेल को ये बताना चाह रहा हूँ कि यार मेरे पास रिस्क हाई होना चाहिए और इनकम हाई होनी चाहिए, यानी आइदर ऑफ वाला सिनेरियो नहीं है, ये दोनों चीजें हाई होंगी तो चीजें क्वालिफाई करेंगे। बट इसको मैं एंड से अप्लाई करूंगा, तो एंड से अगर अप्लाई कर रहा हूँ तो एंड से लिमिटेशन क्या है, तो हम नोटिस कर सकते हैं कि पहली पहली जो मेरे पास वैल्यू आ रही है, यानी रिस्क हाई है इनकम हाई है, तो वो मेरी बताई हुई रिक्वायरमेंट से क्वालिफाई कर जाता है। बट सेम सो ऑन जो मैं बाकी वैल्यूज पे जब इसको अप्लाई करता हूँ, तो आप नोटिस करिएगा कि इसमें से कुछ वैल्यूज ऐसी हैं जो कि क्वालिफाई नहीं करती। तो अगेन याद रखिएगा कि एंड को जब आप सेल बाय सेल अप्लाई कर रहे थे, तो वो सेल बाय सेल ये चेक कर रहा था कि वो सेल बाय सेल का क्राइटेरिया का पूरा होना लाजमी है। जब एरे को दूसरे टर्म से रेंज भी कहते हैं, जब इस एंड को मैं रेंज पे लगा रहा हूँ, तो ये रेंज को यानी आप स्कोप डिफाइन कर रहे हो ना। स्कोप में क्या, पहले आपने स्कोप डिफाइन किया हुआ था एंड में कि मैंने सेल पे अप्लाई करना है और सेल पे ये जानना है कि सेल सेल टू सेल मेरे पास जो वैल्यूज आ रही हैं उसमें उनका क्राइटेरिया पूरा होना लाजमी है। जब मैं उसको रेंज पे लगा रहा हूँ, तो एक्सेल को बाय डिफॉल्ट मैं ये रेंज से ये कम्युनिकेट कर रहा हूँ कि इस रेंज में आने वाली जितनी भी वैल्यूज हैं वो ट्रू होनी चाहिए, क्योंकि एंड क्या कहता है कि भाई मेरे पास जितनी भी वैल्यूज तुम मुझे कंसिडर करने को कह रहे हो, उन सबका ट्रू होना लाजमी है, वरना मैं तुम्हें नहीं बताऊंगा। समझ गए? अब यहाँ पर आप नोटिस करिएगा, एंड में मैंने क्या बोला है, अब एंड को जब सेल स्पेसिफिक लगा रहा था तो कोई प्रॉब्लम नहीं था, जब मैंने रेंज स्पेसिफिक लगाया तो रेंज में अगेन ये सारी वैल्यूज मेरे पास ट्रू होगी, तो मेरे पास वो मैक्सिमम का जो एंड फंक्शन है वो अप्लाई होके आएगा। तो जब यहाँ पर मैं एक्सेल को फॉर एग्जांपल कैलकुलेट करने के लिए मैं ये बोलता हूँ कि मैक्सिमम, फॉर एग्जांपल मैंने कैलकुलेट करना है, मैक्सिमम कैलकुलेट करने के लिए मैंने एक्सेल को ये बताया कि सबसे पहले तो आप जाके ये चेक करो अगर, सही है, और अगर मैं, मैंने इसको बोला एंड, सही है, एंड में मैंने इसको ये बताया कि यार ये जो वैल्यूज है, यानी जहां पर मेरे पास वैल्यूज आ रही है, सही है, रिस्क की, वो हाई होनी चाहिए। दूसरी चीज क्या है कि मेरी इनकम जहाँ पे आ रही है वो भी हाई होनी चाहिए, सही है। अगर ऐसा है तो ये तुम्हारे पास मैक्सिमम की वैल्यूज है, इसको तुम कंसिडर करो और मुझे जवाब दे दो, देखना आंसर जीरो आएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर मेरे पास डेमो क्या है कि मेरे पास ये सारी की सारी वैल्यूज अगर मेरे पास ट्रू होती तो मेरे पास आता। अब फॉर एग्जाम्पल मैं ये सारी वैल्यूज को फॉर एग्जाम्पल हाई कर देता हूँ, सही है, और इसको भी मैं हाई कर देता हूँ, तो आप देख रहे हो कि यहाँ पर सारी की सारी ट्रू हो गई, यानी मैंने जब रेंज में एक्सेल को कम्युनिकेट ये किया कि रेंज में ये सारी वैल्यूज ट्रू होगी तो तुमने मैक्सिमम का फंक्शन अप्लाई करना है। तो आप देख सकते हो कि जब यहाँ पर सारी ट्रू हुई तो मेरे पास रिजल्ट आया 45, वरना मेरे पास आई एम रिक्वेस्टिंग एनीवन फ्रॉम द अवेलेबल पार्टिसिपेंट्स कैन लेट मी नो दैट yeah, so I'm continuing it. Recently I have basically discussed a concept ke hum Q range mein end ka concept apply nahi karte, theek hai. Hamare paas ab yahan par aapne dekh liya hoga ki jab maine isko range mein excel ko bataya ki range mein aapne ye criteria let's say apply karna hai, us criteria ko apply karne ke baad aapne wo ultimate एंड फंक्शन है वो अप्लाई करके बताना है। तो आप यहाँ पे नोटिस कर सकते हैं क्योंकि मेरे पास एंड में रिक्वायरमेंट ये है कि सारे के सारी क्राइटेरियाज आपके ट्रू होने चाहिए, क्योंकि इसमें आधे से ज्यादा क्राइटेरियाज मेरे ट्रू नहीं थे, तो मेरे पास एंड फंक्शन उसके तहत अप्लाई होके नहीं आ रही। तो यहाँ पर एरे में एंड को यूज करने की लिमिटेशन है, तो हम उस लिमिटेशन को ओवरकम कैसे कर सकते हैं? तो यहाँ पर आपके पास एक कॉन्सेप्ट को अचीव करने के लिए पहले एक लॉजिक आता है, बूलियन लॉजिक। बूलियन लॉजिक ये कहता है कि आपके पास यहाँ पर क्योंकि एक्सेल में टेक्स्ट अगर आप एक्सेल को कह रहे हैं वो कि टेक्स्ट रीड करके बताया, फॉर एग्जांपल इक्वल्स टू ए, तो यहाँ पर आप नोटिस कर सकते हैं कि मेरे पास यहाँ पे एक नेम एरर आता है। ये नेम एरर बेसिकली मुझे ये डिनोट कर रहा है कि आपने जो मुझे चीज लेट्स से रीड करने को कही है वो मैं नहीं पढ़ सकता, बट यहाँ पर इसको कहते हो कि यार मुझे लेट्स से ये ट्रू है, ये ट्रू मुझे पढ़ के बताओ ये ट्रू है क्या, तो यहाँ पर आप नोटिस कर सकते हैं कि ट्रू एंड फॉल्स आर दी वैल्यूज जिसको वो रीड कर सकता है, सही है, और एज पर बुलियन लॉजिक जो वो वैल्यू असाइन करता है इस टेक्स्ट को वो है ट्रू के अगेंस्ट में 1 एंड फॉल के अगेंस्ट में 0,
सही है, तो हम इस कॉन्सेप्ट के तहत ये जानेंगे कि अच्छा ये बूलियन लॉजिक को जब हम मल्टीप्लीकेशन यानी हम इसमें यूज करें, क्योंकि ट्रू क्या डिनोट कर रहा है कि वो ट्रू वैल्यूज वो है जो कि वन वैल्यूज वो है जो कि ट्रू है, जीरो वैल्यूज वो है जो कि फॉल्स है। तो वन वैल्यूज से हम एक्सेल को डिनोट कर रहे होंगे कि मेरे पास वन वैल्यू जो कि ट्रू वैल्यूज है, तो तुम उन ट्रू वैल्यूज में जाके उस रेलिवेंट या कॉरेस्पॉन्डिंग वैल्यू को लेट से कंसिडर करें, और कंसिडर करने के बाद जो मेरे पास एंड फंक्शन है लेट से इस सिनेरियो में मैक्सिमम वो अप्लाई करके दिखाएं। तो आप यहाँ पे नोटिस कर सकते हैं कि यहाँ पर जब मैं एक्सेल को बताता हूँ कि अगर चेक करो, सही है, अगर चेक करो कि ये जो मेरे पास ब्लड से कुछ जो रिस्क आ रहा है वो रिस्क मेरे क्राइटेरिया के बराबर है या नहीं, ठीक है, पहली चीज ये बता दी। एक क्राइटेरिया के बाद क्योंकि मैंने अगर इस तरह है कि अगर ट्रू वैल्यू है तो ट्रू एज पर बुलियन लॉजिक के हिसाब से जो आपने देखा होगा कि मेरे पास वो वैल्यू क्या आती है, वन, तो मैंने यहाँ पे एक्सेल को वन बता दिया, वरना फिर मैंने इसको बोला क्योंकि फॉल्स के सिनेरियो में वो आंसर मेरे पास जीरो होगा। तो यहाँ पे आप नोटिस कर सकते हैं कि पहली जो मेरे पास वैल्यू आ रही थी वो मेरे क्राइटेरिया के हिसाब से मैच करती थी। सेम ये चीज मैंने बाकी रेंज ऑफ वैल्यूज को अप्लाई करके देखा तो मुझे पता चला कि यार ये फाइव और ये सेकंड लास्ट वैल्यू वो है जो कि मेरे क्राइटेरिया के हिसाब से मैच नहीं करती, बट रेस्ट ऑफ दी वैल्यूज जो मेरे पास जितनी भी आ रही है वो मेरे पास क्राइटेरिया के हिसाब से मैच करती है। सेम ये चीज, यही कॉन्सेप्ट मैंने सेकंड क्राइटेरिया में अप्लाई करके देखा। सेकंड क्राइटेरिया में अप्लाई किस तरीके से किया कि मैंने एक्सेल को यहाँ पे बताया कि यहाँ पर आप कंसिडर ये करें कि फॉर एग्जाम्पल आपके पास यहाँ पर ये जो इनकम है इस इनकम को आप कंपेयर करें फॉर एग्जाम्पल मेरी इस क्राइटेरिया मेंशन से, एंड मुझे बता दें कि ट्रू के सिनेरियो में फंड्स या वैल्यू और फॉल्स के सिनेरियो में फॉर एग्जाम्पल फॉल्स के सिनेरियो में जीरो वैल्यू। जब मैं इसको फुल रेंज पर अप्लाई करता हूँ तो आप नोटिस कर सकते हैं कि यहाँ पर मेरे पास आंसर जो आता है वो बेसिकली ये है, यानी इस सेम जिस तरीके से ट्रू आ रहा है तो यहाँ पे भी आप नोटिस कर सकते हैं कि मेरे पास दोनों क्राइटेरिया है वो वन है, दोनों क्राइटेरिया वन है, यानी वन का मतलब है कि ट्रू है। अब यहाँ पर मैंने एक्सेल को, क्योंकि मैं वैल्यू या तो वन बता सकता हूँ या तो जीरो बता सकता हूँ, सही है, इसके अलावा तो कोई बता नहीं सकता, क्योंकि वन से जो वैल्यू आपके पास डिफाइन होती है वो ट्रू है, फॉल्स से वैल्यू जो आपके पास डिफाइन होती है वो फॉल्स, यानी जीरो से जो वैल्यू आपके पास डिफाइन होती है वो फॉल्स है। तो अगर जब यहाँ पर मैं वन प्लस वन करूंगा तो आंसर आएगा टू, और टू के हिसाब से मेरे पास कोई वैल्यू ही नहीं है तो मैं प्लस भी नहीं कर सकता। तो यहाँ पर आपके पास जो मेन कॉन्सेप्ट अप्लाई होता है वो मल्टीप्लाई का होता है, सही है, मल्टीप्लाई आपने जब किया और उसको अप्लाई करके देखा तो आपके पास आंसर आ गया कि अच्छा यार ये वन वैल्यूज वो है जो कि बेसिकली मुझे डिनोट करनी है कि ये वन वैल्यूज मेरे पास ट्रू वैल्यूज है, और ये ट्रू वैल्यूज देन ये मुझे डिनोट करनी होगी कि ट्रू वैल्यूज को देखते हुए जो आपके पास कॉरेस्पॉन्डिंग वैल्यू आ रही है देन आप इसको यूज कर सकते हैं। जब मैं इसको एक फॉर्मूला में यूज करूंगा तो फॉर्मूला इस तरीके से होगा कि मैंने इसको बताया मैक्सिमम, सही है, मैक्सिमम में मैंने एक्सेल को डिनोट किया कि तुम अगर चेक करो, लेकिन लेकिन चेक क्या करो कि तुम्हारे पास पहली कंडीशन ये है कि पहली कंडीशन को तुमने चेक कैसे करना है इससे, अच्छा ये इक्वल्स टू होगा, इक्वल्स टू देन मल्टीप्लाई करना है, दूसरी मेरे पास रेंज ऑफ वैल्यूज क्या है यहाँ पर, और इस रेंज ऑफ वैल्यूज को मैंने कंपेयर करना है इस वैल्यू से, और देन एक्सेल को मैंने बताना है कि तुम जाके मुझे चेक करके बताओ कि तुम्हारे पास फॉर एग्जाम्पल कह दो कि जो लिस्ट ऑफ वैल्यूज है देन वो कॉरेस्पॉन्डिंग लिस्ट ऑफ वैल्यूज को मुझे कंपेयर करके बताओ कि आंसर क्या है। तो आप नोटिस कर सकते हैं कि ये 45 आ रहा है, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इसको पहली वैल्यूज को लो कर देता तो आप नोटिस कर सकते हैं कि मेरे पास अब आंसर आ रहा है 34, फॉर एग्जाम्पल मैं इसको कह देता हूँ 8, तो आप नोटिस कर सकते हैं आंसर मेरे पास 23 आ रहा है। तो जहाँ पर मेरे पास इस सिनेरियो में जहाँ पर मैं एंड को एज एन एक एरे में यूज कर रहा था तो वहां पर एंड की लिमिटेशन ये है कि जब आप इसको यानी इसका स्कोप लिमिटेशन इस तरीके से आ जाती है कि जहाँ पर आप इसको सेल की जगह जब रेंज पर अप्लाई करते हो तो वो रेंज में जो सेम नेचर जो अप्लाई कर रहा है कि प्रीवियसली वो सेल पे कह रहा था कि हर वैल्यूज का ट्रू होना लाजमी है, उसी तरीके से वो रेंज में भी ये कह रहा है कि हर जितनी भी रेंज में वैल्यूज आ रही हैं सबका ट्रू होना लाजमी है, क्योंकि वो जब ट्रू होंगी तो मैं तुम्हें वैल्यू बताऊंगा जिसको तुम अल्टीमेटली यूज कर सकते हो मैक्सिमम में। तो मैक्स एंड में मैं बाउंड था तो एंड में मेरे पास एक लिमिटेशन आ रही थी, लेकिन जब मैंने मल्टीप्लीकेशन यूज की तो मल्टीप्लीकेशन में मैं बाउंड नहीं हूँ, मैंने एक्सेल को सिंपली बता दिया कि अच्छा यार क्योंकि वन वैल्यू से मैं तुम्हें क्योंकि कम्युनिकेट कर रहा हूँ कि वन वैल्यूज वो वैल्यूज हैं जो कि अल्टीमेटली ट्रू वैल्यूज है और इस अल्टीमेटली ट्रू वैल्यूज को तुम यूज कर सकते हो मैक्सिमम में।
तो उस ट्रू वैल्यूज की जो फिल्टर ट्रू वैल्यूज थी उसने मुझे लेट से बता दिया कि मेरे पास ये तीन वैल्यूज क्वालिफाई करती है और इस तीन वैल्यूज में जो सबसे हाईएस्ट वैल्यू मेरे पास है वो लेट से 23 है। तो यहाँ पर आपके पास एक कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा कि हम एंड को एरे में क्यों यूज नहीं करते, हम मल्टीप्लीकेशन का कॉन्सेप्ट क्यों लगाते हैं और उस मल्टीप्लीकेशन में बुलियन लॉजिक का क्या काम है, ठीक है। देन यहाँ पर अगेन हमने ये जाना कि यहाँ पर किसी ने वेबिनार के सेशन में स्टार्ट में मुझे कहा था कि यहाँ पर अच्छा उस सेशन को तो उस क्वेश्चन को एड्रेस करने से पहले तो सबसे पहले तो आपको ये बता दूं कि जहाँ पर मेरे पास एक से ज्यादा कॉलम में क्राइटेरियाज आ रहे होते तो मैं क्राइटेरियाज को कंसिडर कराने के लिए मल्टीप्लीकेशन इसलिए यूज करता हूँ कि मुझे एंड रिजल्ट क्योंकि वन चाहिए तो वन मल्टीप्लाई बाय वन करूंगा तो आंसर मेरे पास वन आएगा, लेकिन वन मल्टीप्लाई बाय जीरो करूंगा तो आंसर जीरो आएगा। तो कोई ऐसी न्यूमेरिकल एक्सप्रेशन नहीं है, तो अपार्ट फ्रॉम मल्टीप्लीकेशन जो कि मुझे अल्टीमेटली वैल्यू वन बताएगा तो उसको मैंने यूज करते हुए एरे में इस्तेमाल किया है। अच्छा अब यहाँ पर एक चीज हम नोटिस करें कि हमारे पास व्हाट इफ के एक एक ही कॉलम में दो क्राइटेरियाज आ रहे हो तो वहां पर मल्टीप्लीकेशन काम करेगी या नहीं करेगी, इसको जान लेते हैं इसी एग्जांपल से जो कि हमने यूज की थी। अच्छा ये यूज करने के लिए मैं एक्सेल को बता देता हूँ कि फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं एक्सेल को कहना चाह रहा हूँ कि मेरे पास अब जो प्रोसेस यानी ये अगेन मैं फिल्टर वाली एग्जाम्पल में इसलिए आया हूँ क्योंकि मैं यहाँ पे आपको बताना चाह रहा हूँ कि व्हाट इफ फिल्टर फंक्शन में अगर मैंने एक से ज्यादा क्राइटेरिया यूज करने होते हैं पहली चीज, और अगर एक से ज्यादा क्राइटेरिया एक ही कॉलम में आ रहे हैं तो वहां पे मैं मल्टीप्लीकेशन यूज कर सकता हूँ। अब नोटिस करिएगा कि जहाँ पर अब यहाँ पर फॉर एग्जांपल मैंने एक्सेल को तरीके का ये बताया कि मेरे पास डबल ए डबल ट्रिपल ए ट्रिपल बी की लेट्स से रिपोर्ट मेरे पास प्रेजेंट हो जाए तो यहाँ पर मैं इस तरीके से बता देता हूँ यानी यहाँ पर एक ही कॉलम में दो फंक्शन मेरे पास अवेलेबल है, दो क्राइटेरिया मेरे पास एक्सेल को इस तरीके से कह रहा हूँ कि आप जाके चेक करें जो पहली वैल्यू है वो पहली वैल्यू मेरे पास क्या लेट्स से मेरे बताए हुए क्राइटेरिया के हिसाब से मैच करती है या नहीं करती है। मेरा क्राइटेरिया क्या है कि जो मेरे पास पहली वैल्यू आ रही है वो पहली वैल्यू मैच करनी चाहिए ट्रिपल ए से, ठीक है मैंने इसको फ्रीज कर दिया। अगर ऐसा है तो ट्रू के सिनेरियो में मेरे पास आंसर आना चाहिए वन, फॉल्स के सिनेरियो में मेरे पास आंसर आना चाहिए जीरो। जब मैंने इसको बाकी सबके लिए अप्लाई किया तो आप नोटिस कर सकते हो कि मेरे पास आंसर आता है इस तरीके से। अगेन जब मैं इसको दूसरे क्राइटेरिया पे अप्लाई करता हूँ दूसरा क्राइटेरिया, लेकिन वो दूसरा क्राइटेरिया मेरे पास सेम कॉलम में आ रहा है। तो आप जब यहाँ पर नोटिस करते हैं कि मैं जब इसको ट्रिपल बी में अप्लाई करता हूँ तो क्योंकि मेरे पास पहली वैल्यू ट्रिपल बी नहीं आ रही थी वो पहली वैल्यू ट्रिपल ए थी, तो यहाँ पर आप नोटिस कर सकते हैं। अब जब यहाँ पर मैं लेट्स से एक्सेल को बता रहा हूँ अगेन यहाँ पर हमारी सिलेक्शन जो होगी वो सिलेक्शन इस तरीके से, ठीक है, और हमने ये वैल्यू को लेट से जो कैलकुलेशन बताई है उस कैलकुलेशन को हमने एंड तक अप्लाई करके बता दिया। यहाँ पे आप नोटिस कर सकते हैं कि जहाँ पर मेरा फर्स्ट क्राइटेरिया क्वालिफाई कर रहा है तो वहाँ पे मेरे पास सेकंड क्राइटेरिया नहीं कर रहा, जहाँ पे मेरे पास सेकंड कर रहा है तो वहाँ फर्स्ट नहीं कर रहा। तो अगर मैं यहाँ पर मल्टीप्लीकेशन यूज करूँ तो क्या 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 फ्लो होगा, यानी वो क्राइटेरियाज जो कि आपके पास एक ही कॉलम में आ रहे हैं लेकिन एक ही कॉलम में एक से ज्यादा आ रहे हैं तो वहां पे मल्टीप्लीकेशन को यूज करने के लिए आपके पास क्या लिमिटेशन है। तो जब मैं इसको मल्टीप्लाई करता हूँ तो आप नोटिस करोगे मेरे पास आंसर क्या आएगा, जीरो, क्योंकि मेरे पास इस सिनेरियो में या तो एक वैल्यू यानी एक क्राइटेरिया नहीं फ्रॉम बोथ क्राइटेरियाज कोई क्वालिफाई कर रहा होगा। तो अब यहाँ पे नोटिस करिएगा जब मैंने इसको अप्लाई किया तो आंसर सबका जीरो आ रहा है। इस आंसर सबका जीरो आने का मकसद सिंपल ये है कि एक्सेल में या तो अब किसी एक रॉ पे या किसी एक्सेल पे कोई क्राइटेरिया फॉल कर रहा होगा, या तो ट्रिपल है या तो ट्रिपल बी। तो यहाँ पर मल्टीप्लीकेशन का कॉन्सेप्ट ये बेसिकली मल्टीप्लाई करके हमने देखा तो आप आंसर देख सकते हैं कि मेरे पास सबका आंसर जीरो आ रहा है, यानी ये सिंपल। अब यहाँ पर मल्टीप्लीकेशन यूज करने के लिए मेरे पास एक लिमिटेशन है। तो यहाँ पर आपके पास कॉन्सेप्ट आता है कि क्योंकि आपने एक्सेल को जस्ट कम्युनिकेट करना है कि ये मेरे पास ट्रू वैल्यूज है, तो यहाँ पर मैं प्लस साइन लेट से इस्तेमाल करता हूँ कि मैं एक्सेल को बताता हूँ कि भाई क्योंकि मल्टीप्लीकेशन से तुम काम नहीं कर पा रहे तो प्लस से करके बताओ, क्योंकि या तो किसी भी एक रॉ में या किसी भी एक सेल में तुम्हारे पास कोई क्राइटेरिया फुल हो रहा होगा। तो जब मैंने इसको अप्लाई करके देखा तो मेरे पास ये रिजल्ट आ गया, सही है, और ये रिजल्ट के तहत मेरे पास रिपोर्ट आ जाएगी। तो अगर ये चीज को मैं लेट से इन फॉर्मूला इनबिल्ट करूँ तो किस तरीके से होगा, तो मैंने एक्सेल को बताया कि मैंने फिल्टर लगाना, सही है। फिल्टर लगाने के लिए आपने इसको बता दिया कि मेरे पास एरे जो बेसिकली डेटाबेस है वो डेटाबेस ही है, सही है।
अब इस डेटाबेस के लिए व्हाट टू इंक्लूड में आप देख रहे होंगे कि मेरे पास वहां पर यानी व्हाट टू इंक्लूड में पहले मैं जाता था, यानी सिंपल अगर तरीका मेरे पास ये है कि मैं आइटम कोड में जाता था, उसका ड्रॉप डाउन लेट से ओपन करता था, ओपन करने के बाद मैं ट्रिपल ए या ट्रिपल बी सिलेक्ट करके एक्सेल को डिनोट कर देता था। अब यहाँ पर मैं फंक्शन में कैसे बता सकता हूँ, तो फंक्शन में आप अगेन जो अब यहाँ पर क्योंकि मैंने प्लस का कॉन्सेप्ट दिया है कि वो क्राइटेरिया जो कि एक ही कॉलम में आ रहे हैं उस क्राइटेरियाज को आप मल्टीप्लीकेशन से नहीं बल्कि प्लस से बताते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली आंसर या कम्युनिकेशन जो आपने कहा या वैल्यू जो कम्युनिकेट करनी है वो वन है, वन यानी ट्रू वैल्यूज। तो मैंने इसको बताया कि यार ये वैल्यूज पे तुम जाके चेक करो, मुझे बताओ ट्रिपल ए वैल्यूज कौन कौन सी है, सही, क्योंकि मेरे पास एक और क्राइटेरिया था तो मैंने यहाँ पर यूज किया साइन प्लस का। अब प्लस से मैंने एक्सेल को बताया सेम इसी क्राइटेरिया में जाओ, और इसी क्राइटेरिया में अब तुम्हारे पास जो वैल्यूज लेट से कंसिडर करने के लिए है वो ट्रिपल बी है, सही है। देन यहाँ पर अगेन एफ एम टी में मैंने इसको बता दिया कि फॉर एग्जाम्पल एन ए बता दे, तो आप नोटिस करेंगे कि मेरे पास लिस्ट उसके तरीके से आ जाती है। तो यहाँ पर वो क्राइटेरियाज अगेन नोट करिएगा कि जहां पर मेरे पास एक ही कॉलम में एक से ज्यादा क्राइटेरियाज आ रहे हैं तो वहां पर मैं प्लस यूज इसलिए करता हूँ, उसकी वजह सिंपल ये है कि वो प्लस अगर मल्टीप्लीकेशन कर रहा था तो मेरे पास आंसर जीरो आ रहा था, क्योंकि किसी एक रॉ में कोई एक क्राइटेरिया फुलफिल होगा, या तो ये या तो ये, तो उस चीज को इंटरप्रेट करवाने के लिए और ट्रू वैल्यूज लेट से तब बताने के लिए मैंने वहां पर प्लस साइन इसलिए यूज की क्योंकि एक्सेल में क्योंकि एक रॉ में कोई एक क्राइटेरिया मेरे पास लेट से अचीव हो रहा होगा, या तो ट्रिपल है या तो ट्रिपल बी, तो प्लस से मैंने सिंपल कम्युनिकेट करवाया कि ये मेरे पास अल्टीमेटली ट्रू वैल्यूज है जिसको तुम फिल्टर आउट करके मुझे रिपोर्ट फॉर्म में बताओ कि अच्छा ट्रिपल ए ट्रिपल बी से रिलेटेड तुम्हारे पास रिपोर्ट क्या आती है। तो उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक आपको चीजें क्लियर होंगी। अच्छा देन आपके पास एक कॉन्सेप्ट आता है, अच्छा ये तो आपके पास कॉन्सेप्ट था, अच्छा ये चीज आपके पास जो कॉन्सेप्ट थी वो बेसिकली आपके पास था कि हमने एरे कॉन्सेप्ट का जाना, तो उम्मीद करता हूँ कि एरे कॉन्सेप्ट आपको कहीं ना कहीं प्रॉब्ली क्लियर हुआ होगा और एक कमांड और फंक्शन के बीच में डिफरेंस क्लियर हुआ होगा, और हम मल्टीप्लीकेशन रादर देन एंड एक एरे में यूज क्यों करते हैं वो चीज, और अगर एक ही कॉलम में एक से ज्यादा क्राइटेरियाज हो तो वहां पे मल्टीप्लीकेशन क्यों यूज नहीं करते हैं और प्लस क्यों यूज करते हैं, तो उम्मीद करता हूँ वो चीज आपको क्लियर होगी। अब यहाँ पर हमारे पास जो एक स्कोप आया है वो स्कोप ये है कि हमने टेक्स्ट फंक्शंस समझने हैं कि टेक्स्ट फंक्शंस हमारे पास अच्छा जो टॉपिक डिस्कस करने लगे वो टेक्स्ट फंक्शंस है, लेकिन टेक्स्ट फंक्शंस में जो हम स्कोप बेसिकली गौर करेंगे क्योंकि ये हैवीली यूज हो रहा होता है वो है टेक्स्ट स्प्लिटिंग। तो वो टेक्स्ट स्प्लिटिंग है क्या चीज, अच्छा टेक्स्ट स्प्लिटिंग के लिए जरूरी यह है कि मेरे पास एक ऐसा फॉर एग्जांपल टेक्स्ट अवेलेबल होना चाहिए जहां पर मेरे पास डिलिमिटर अवेलेबल यानी सेपरेटर अवेलेबल हो, क्योंकि जाहिर सी बात है अगर किसी ने गोल्ड माइन खेली है तो गोल्ड माइन में आपके पास फॉर एग्जांपल पांच वो फिंगर्स होती है, यानी जाहिर सी बात है आपके पास हाथ में जो फिंगर्स है, अगर आपने कोई चीज पिक करनी है तो जाहिर सी बात है आप दोनों एजेस से आप उसको होल्ड करते हैं तभी आप उस चीज को पिक कर पाते हैं, सही है, यानी आप उस कोई ऑब्जेक्ट है जिसके स्टार्टिंग एंड में अगर आपके पास कोई स्पेस है जाहिर सी बात है आप अपनी फिंगर से उस चीज को सिलेक्ट कर पाते हैं। तो उसी तरीके से टेक्स्ट फंक्शंस में जब आप स्प्लिट कराते हो तो स्प्लिट कराने के लिए आपके पास स्टार्ट और एंड में कोई ऐसी चीज होनी चाहिए जहां से वो बेसिकली अपना हाथ लेके जा सके और उस चीज को एक्सट्रैक्ट कर सके, नॉर्मली जो हम अपनी डेली लाइफ रूटीन में भी जिस तरीके से कर रहे होते हैं। तो टेक्स्ट फंक्शंस में जो आपके पास जो फंक्शंस बेसिकली स्पेसिफिकली टेक्स्ट स्प्लिटिंग में जो आपके पास फंक्शंस यूज हो रहे होते हैं वो आपके पास लेफ्ट मिडल एंड राइट का फंक्शन होता है। ये बेसिकली डायरेक्शन है जहां से आप एक्सेल को बताते हैं कि मैंने बेसिकली इन डायरेक्शन से स्प्लिटिंग करना स्टार्ट करनी है। तो सबसे पहले तो हम ये गिन लेते हैं कि हमारे पास यहाँ पर ये जो रहीम अब्दुल करीम फॉर एग्जाम्पल दामानी नाम आ रहा है, तो इसमें हमारे पास क्योंकि स्पेसिस एक वर्ड को दूसरे वर्ड से लेट्स सी डिफरेंशिएट कर रहे हैं फॉर एग्जाम्पल सेपरेट कर रहे हैं, तो वो स्पेसिस हमने काउंट करने हैं कि वो स्पेसिस कितने आ रहे हैं। तो अगर मैं इसको आइसोलेटेड यानी फॉर एग्जांपल स्टेप बाय स्टेप बताऊं तो सबसे पहले तो हमने लेंथ जान ली कि ये जो रहीम अब्दुल करीम है इस रहीम अब्दुल करीम में फॉर एग्जांपल ये जो मेरे पास टेक्स्ट आ रहे हैं टेक्स्ट में करेक्टर्स कितने आ रहे हैं, तो पहले तो मैंने ये बता दिया। तो इसने मुझे बताया कि 24 करेक्टर्स हैं, मैंने इसको बताया कि 24 करेक्टर्स में से अभी ये तो 24 मुझे पता चल गया 24 वो करेक्टर्स हैं जो कि विद स्पेसेस आ रहे हैं। मैं इसको बोलता हूँ अच्छा एक कंपैरिजन क्रिएट करते हैं कि अगर व्हाट इफ ये रहीम अब्दुल करीम दमानी में कोई स्पेसेस नहीं होते तो क्या होता,
तो यहाँ पर एक सब्स्टिट्यूट का फंक्शन होता है। सब्स्टिट्यूट का फंक्शन ये कहता है भैया मुझे वर्ड बताओ, इस वर्ड में से पुरानी कौन सी ऐसी चीज है जिसको आप चाह रहे हो कि वो नई चीज से रिप्लेस कर सको। यानी मैं ये कह रहा हूँ कि रहीम अब्दुल करीम दमानी में जो स्पेसेस जो प्रीवियसली आ रहे हैं ना वो रिप्लेस हो जाए विदाउट ब्लैंक यानी विदाउट स्पेसेस से। तो मैंने एक्सेल को बताया कि सब्स्टिट्यूट करो इसी टेक्स्ट को, लेकिन इस टेक्स्ट में जो तुम्हारे पास स्पेसेस आ रहे हैं ना इस स्पेसेस को विदाउट स्पेस से रिप्लेस कर दो। तो आपके पास ये आ गया रहीम अब्दुल करीम का नाम। अब मैंने इसको बोला कि यार मुझे अब ये जो तुम्हारे पास नाम रिवाइज होकर आया है इसके करेक्टर्स अब तुम्हारे पास कितने आ रहे हैं। तो मैंने इसको बता दिया कि यार मेरे पास जो करेक्टर्स फॉर एग्जाम्पल रहीम अब्दुल करीम दमानी के हैं वो ये हैं। यानी अब मुझे पता चला कि मेरे पास विद स्पेसेस अगर लेट्स से अगर मैं लेंथ ऑफ करेक्टर्स निकालता हूँ तो मेरे पास टोटल करेक्टर्स आते हैं 24। विदाउट स्पेसेस करता हूँ तो मेरे पास करेक्टर्स आते हैं कितने 21। तो अगर इन दोनों का डिफरेंस निकालूं तो आप खुद जान सकते हैं कि मेरे पास स्पेसेस एक्चुअली कितने आ रहे हैं। तो आपके पास यहाँ पर एक स्पेसेस की कैलकुलेशन आपको पता चल जाती है कि अच्छा आपके पास यहाँ पर जो बेसिकली सेपरेटर्स आ रहे हैं वो तीन है, जो कि आप नोटिस भी कर सकते हैं कि रहीम अब्दुल के बीच में एक, अब्दुल करीम के बीच में एक, करीमा दामानी के बीच में एक। तो तीन स्पेसेस आपके पास टोटल आ रहे हैं। अगर मैं इसी चीज को जो मैंने स्टेप बाय स्टेप कैलकुलेट की है अगर मैं इसी चीज को अगर एक ही तरीके से समझाऊं तो वो कैसे समझाऊंगा। तो मैंने बोला इक्वल्स टू आप चेक करें। अच्छा चेक क्या करें कि मेरे पास ओरिजिनली जो टेक्स्ट की लेंथ है उसके करेक्टर्स बताएं वो कितने हैं, देन उसमें से माइनस करें अगेन लेंथ ऑफ करेक्टर्स ही। मेरे पास मेन फंक्शन क्या है, लेंथ ऑफ करेक्टर। लेकिन उस लेंथ ऑफ करेक्टर्स तक पहुंचने के लिए मैंने एक्सेल को बताया, लेकिन लेंथ ये वाले लेंथ ऑफ करेक्टर यानी लेंथ फंक्शन तक आने के लिए तुमने सबसे पहले एक चीज सॉल्व करनी है। वो क्या करनी है कि ये जो करेक्टर है ना इस करेक्टर में से तुमने स्पेसेस ने और इस स्पेसेस को रिप्लेस करना है विदाउट स्पेसेस। अब इसकी इंटरप्रिटेशन जानोगे तो इसकी इंटरप्रिटेशन ये है कि सबसे पहले तो एक्सेल को मैंने ओरिजिनल वर्ड बताया कि ओरिजिनल वर्ड क्या है उसके करेक्टर्स बताओ। देन मैंने इसको बोला कि ये ओरिजिनल वर्ड को जब मैं रिवाइज करूंगा यानी रिवाइज इन अ सेंस कि मैंने इसको बोला कि इसमें से अगर मैं स्पेसेस हटा दूं जो कि मैंने प्रीवियसली स्टेप बाय स्टेप कैलकुलेट किया था, तो मैंने इसको बोला स्पेसेस हटा दूं और देन मैं इसके लेंथ ऑफ करेक्टर्स यानी सब्स्टिट्यूट से मैंने इसको बोला स्पेसेस रिप्लेस कर दूं और लेंथ से मैंने इसको कम्युनिकेट किया कि जो तुम्हारे पास सब करेक्टर्स आए उसकी लेंथ बताओ। तो मेरे पास एक डिफरेंस कैलकुलेट आ गया कि टोटल जो मेरे पास लेट्स से सेपरेटर्स आ रहे हैं वो मेरे पास तीन है। सेम ये चीज को मैंने कैलकुलेट किया तो यहाँ पर मेरे पास स्पेसेस की कैलकुलेशन आ गई। अच्छा देन अभी यहाँ पर हम फॉर एग्जाम्पल अगर लेंथ का फॉर्मूला यूज करना है तो मैंने अच्छा ये फंक्शन यूज करने की एक लॉजिक है जो कि मैं अभी कंटिन्यू करूंगा। अच्छा यहाँ पर अब ये नोटिस करिएगा कि मैंने लेंथ कैलकुलेट करनी है। लेंथ कैलकुलेट करने के लिए मैंने एक्सेल को टेक्स्ट बता दिया कि मेरे पास ये टेक्स्ट है, इस टेक्स्ट के हिसाब से आप मुझे लेंथ बता दो। जब मैंने इसको आखिरी तक के लिए यूज की तो मेरे पास एक लेंथ ऑफ करेक्टर्स आ गए कि मेरे पास इन इंडिविजुअल वैल्यूज के हिसाब से ये लेंथ ऑफ करेक्टर्स है। अच्छा अब यहाँ पर हम क्योंकि स्प्लिटिंग के लिए जाहिर सी बात है हमने जानना है कि जो हमारे पास जो सेपरेटर्स आ रहे हैं उन सबकी पोजीशंस क्या है ताकि उन पोजीशंस को हम उसके हिसाब से यूज कर लेंगे। तो फर्स्ट स्पेस की पोजीशन क्या है, तो यहाँ पर मैंने जब आपको फंक्शन और कमांड के बीच में जब डिफरेंस बता रहा था तो मैंने आपको एक चीज वहां पर मैंशन की थी कि यहाँ पर लुकअप के लिए या किसी फंक्शन के लिए यानी वो चीज जो कि अपने एरिया में या डेटाबेस में एक से ज्यादा फ्रीक्वेंसी में आ रही है तो वहां पर आपके पास बाय डिफॉल्ट लिमिटेशन ये होती है कि वो फर्स्ट वैल्यू लेट्स से लुकअप करता है या मैच करता है या आपको उसकी पोजीशन बताता है। तो सर्च में मैं एक्सेल को बताना चाह रहा हूँ कि मुझे अब सर्च मेरे से तीन चीजें पूछ रहा है, फाइंड टेक्स्ट, विद इन टेक्स्ट और स्टार्ट नंबर। यानी क्या चीज आपने ढूंढनी है, यानी फाइंड व्हाट, विद इन व्हाट एंड फ्रॉम वेयर टू स्टार्ट इट। यानी आपने रहीम अब्दुल करीम है, रहीम अब्दुल करीम में आप कह रहे हो कि मैंने स्पेसेस लेट्स से इसकी पोजीशन पता करनी है, तो स्टार्ट नंबर जो कि ऑप्शनल आर्ग्यूमेंट है वो स्टार्ट नंबर अगर लेट्स से आप एक्सेल को बताते नहीं हो तो इसका मतलब ये है कि एक्सेल ने जो बाय डिफॉल्ट सबसे पहले तो टेक्स्ट को कंसिडर करना स्टार्ट करना है वो सेल के स्टार्ट से। जब आप स्टार्ट नंबर में कोई नंबर इसको बताते हो तो वो एक पोजीशन आप डिफाइन कर रहे हो कि फॉर एग्जांपल मैंने कह दिया स्टार्ट नंबर में कि तुमने सेवंथ करेक्टर से स्टार्ट करना है, तो मैंने इस सेवंथ करेक्टर से बाय डिफॉल्ट एक्सेल को ये कम्युनिकेशन की कि तुम्हारे पास स्टार्ट में जो स्टार्टिंग में सेवंथ करेक्टर्स आ रहे हैं ना तुमने इसको सिक्स करेक्टर्स आ रहे हैं इसको तुमने इग्नोर ऑफ करना है और सेवंथ करेक्टर से रीड करना स्टार्ट करना है। तो स्टार्ट नंबर से आप पॉइंट बता रहे हो कि कहाँ से मैंने रीड करना स्टार्ट करना है। मैंने यहाँ पे बोला कि यार यहाँ पर मेरे पास फॉर एग्जाम्पल स्पेस की पोजिशन है, मैंने स्पेस की पोजीशन निकालनी है यहाँ से, सही है। तो इसने मुझे फर्स्ट स्पेस की पोजीशन बता दी।
अब यहाँ पर मुझे पहुँचना है सेकेंड स्पेस में। इसकी मिसाल बिल्कुल इस तरीके से लें कि फॉर एग्जांपल हमने एक मिसाल सुनी होगी कि एक मैंने एक बार से दूसरा एक रास्ते से दूसरे रास्ते में जाना है, लेकिन उस रास्ते में हर्डल्स बहुत है। तो जाहिर सी बात है, फॉर एग्जांपल एक रास्ते से दूसरे रास्ते में जाना है, बीच में मेरे पास चार हर्डल्स आ रहे हैं, तो जाहिर सी बात है मैं पहले से दूसरे में तब पहुंचूंगा जब मैं पहले हर्डल को लेट से क्रॉस करूंगा, दूसरे से तीसरे हर्डल में तब जाऊंगा जब मैं दूसरे हर्डल को क्रॉस करूंगा, तीसरे हर्डल से चौथे हर्डल में जब तब जाऊंगा जब मैं तीसरे हर्डल को क्रॉस करूंगा। तो मैंने यहाँ पर जो मेरे पास फर्स्ट हर्डल है, फर्स्ट स्पेस, मैंने उसको क्रॉस करना है। उस क्रॉस करने के लिए आप सिंपल ये कह दें कि आप जब आपके पास कोई रास्ता नहीं होता तो आप एक लैडर रखते हैं एक रास्ते से दूसरे रास्ते को ज्वाइन करने के लिए। तो उस बिल्कुल इसी तरीके से यहाँ पर आपने एक लैडर रख देनी है ताकि आप उस पहले जो आपके पास हर्डल है आप उसको ब्रिज कर सको। तो मैंने सिंपल एक्सेल को बताया कि सर्च करो, सर्च क्या करो कि स्पेस को सर्च करो, लेकिन आप स्पेस को कहाँ से सर्च करना है, यहाँ से। अब यहाँ से स्टार्ट नंबर, स्टार्ट नंबर का क्या है कि कहाँ से मैंने कंसिडर करना स्टार्ट करना है, कहाँ से रीड करना स्टार्ट करना है। तो मैंने इसको बताना है कि पहला हर्डल जो मैंने क्रॉस किया ना उसके बाद से। तो मैंने पहला हर्डल जो यहाँ पे निकाला हुआ था जो कि सिक्स पोजिशन पे आ रहा था, मैंने इसको बोला सिक्स प्लस वन, क्योंकि उस हर्डल पे मैंने एक लैडर रख दी ताकि मैं एक रास्ते को दूसरे रास्ते से ज्वाइन कर सकूं, और मैंने क्रॉस किया। तो मुझे सेकंड हर्डल पता चल गया कि सेकंड हर्डल कहाँ आ रहा है। उसी तरीके से मैंने एक्सेल को यहाँ पे बताया कि सर्च करो कि तुम्हारे पास, अगेन स्पेस को सर्च करना है, स्पेस को कहाँ से सर्च करना है। अगेन तीसरे हर्डल तो पहुंचने के लिए जाहिर सी बात है दूसरे हर्डल और तीसरे हर्डल के बीच में मैंने वो करना होगा। तो मेरे पास जो दूसरा हर्डल आया है उस हर्डल पे लैडर रख के या उस लैडर को ओवरकम करके, तो मैंने प्लस वन यहाँ पे लेट से लगाया, तो प्लस वन से हो ये रहा है कि मैं उस हर्डल को एज एन ब्रिज आउट कर रहा हूँ और एक रास्ते के एक रास्ते का दूसरे रास्ते से कनेक्शन बना रहा हूँ। तो प्लस वन से बेसिकली मैंने उस हर्डल को ओवरकम किया, क्लोज किया। तो मुझे थर्ड स्पेस पता चल गया कि थर्ड स्पेस का आ रहा है, क्योंकि मेरे पास इसमें तीन स्पेसेस आ रहे थे तो मुझे तीन सेपरेट इसकी पोजीशन पता चल गई वो है क्या। अब इस चीज को मैं फंक्शन में कैसे यूज कर सकता हूँ, यानी अब फॉर एग्जांपल ये तो मेरे पास सेपरेटर्स आ गए, इस चीज को मैं कैसे यूज कर सकता हूँ। अब यहाँ नोटिस करिएगा, फॉर एग्जांपल मैंने फर्स्ट नेम की कैलकुलेशन करनी है, ठीक है। फर्स्ट नेम मेरे पास नाम के, यानी ये जो मेरे पास नेम आ रहा है, ये नेम की अगर डायरेक्शन देखें तो फर्स्ट नेम मेरे पास लेफ्ट हैंड साइड पे आ रहा है। तो मैं एक्सेल को यहाँ पर डायरेक्शन से बेसिकली ये बताऊंगा कि मैंने लेफ्ट से एक्सट्रैक्ट करना स्टार्ट करना, ठीक है। लेफ्ट के लिए मैंने इसको टेक्स्ट बता दिया। अब यहाँ पर नोटिस करिएगा, मैं अगर आपको ये कहूँ कि जहाँ पर मेरे पास फर्स्ट स्पेस आ रहा है, इस फर्स्ट स्पेस से पहले आने वाली जितनी भी वैल्यूज है, इस फर्स्ट स्पेस से या फर्स्ट सेपरेटर से आने वाली जितनी भी वैल्यू है वो मेरे पास फर्स्ट नेम है, तो गलत नहीं होगा। तो मैंने सिंपल इसको कह दिया कि तुम्हारे पास जहाँ पर फर्स्ट स्पेस आ रहा है ना, उस स्पेस को, क्योंकि सिक्स में ये जो सिक्स पोजिशन आ रही है, सिक्स पोजिशन में स्पेस भी शामिल है, तो मैंने बोला स्पेस को हटा के तुम्हारे पास जितने भी करेक्टर्स आ रहे हैं वो मुझे बताओ। तो वो क्योंकि पार्क एज एन कंसिस्ट करते हैं या वो फॉर एग्जांपल कंट्रीब्यूट करते थे फर्स्ट नेम में, तो मेरे पास यहाँ पे फर्स्ट नेम आ गया। उसी तरीके से अगर मैं बाकी सब पे अप्लाई करूँ, तो जब मैं ये कैलकुलेशन को बाकी सब पे अप्लाई करता हूँ तो वैल्यू एरर को ओवरकम कर देंगे एफ एरर से, बट यहाँ पर आपके पास एक आ जाती है। तो अगर मैं जब यहाँ पर एक्सेल को बताऊँ तो आप नोटिस कर सकते हैं कि मेरे पास फर्स्ट नेम उसके उस बेसिकली अकॉर्डिंग तरीके से बताए हुए तरीके से मेरे पास एक्सट्रैक्ट आउट होकर आ जाता है। अब मैंने यहाँ पर निकालना है, फॉर एग्जाम्पल मिडल नेम मेरे पास है अब्दुल करीम, तो जाहिर सी बात है जब हम एक्सट्रैक्ट करते हैं तो एक्सट्रैक्ट करने के लिए मेरे पास स्टार्ट पॉइंट और एंड पॉइंट को जोड़ना चाहिए जहाँ से मैं उस वैल्यू को होल्ड कर सकूँ। फॉर एग्जाम्पल अगर आप खाना खा रहे हैं, अगर आप फॉर एग्जाम्पल मील ले रहे हैं, तो उस मील को जाहिर सी बात है पिक तभी कर पाते हैं जब उसके स्टार्ट में या एंड में कुछ होता है जिसको आप इजीली होल्ड कर सकें। जैसे आप लेट से बर्गर खा रहे हैं तो बर्गर के स्टार्ट एंड और एंड एंड पे आपने हाथ रखा और उसको फिर अपनी माउथ की जानेब और उसके अगेन बाइट लिया, तो आपके पास कोई पोजिशन थी या कोई तरीका था जहाँ से आप बर्गर को होल्ड कर सकते थे। तो इसी तरीके से अब्दुल करीम जो कि मेरे पास मिडल नेम है उसको होल्ड करना है और उसको होल्ड करके एक्सट्रैक्ट करके आना है। तो आप देख सकते हैं कि अब्दुल का जो पहला पार्ट यानी अब्दुल से पहले वाली जो पोजीशन है जो कि फर्स्ट स्पेस की पोजीशन है वो मेरे पास सिक्स है। करीम के बाद वाला जो स्पेस है उसकी पोजीशन है मेरे पास फॉर एग्जाम्पल 18। तो मैंने यहाँ पर अब्दुल करीम की डायरेक्शन क्या है, मिडल। तो पहले तो मैंने डिफाइन कर लिया मेरे पास मिडल से मैंने एक्सट्रैक्ट करना स्टार्ट करना है, मैंने इसको बता दिया मेरे पास टेक्स्ट है। इस टेक्स्ट को तुमने फॉर एग्जाम्पल तुम्हारी जो फर्स्ट पोजीशन एक्सट्रैक्ट करनी है यानी मिडल जो आपसे पूछता है कि मिडल की जो आर्ग्यूमेंट होता है, मिडल का आर्ग्यूमेंट आपके पास इस तरीके से होता है कि वो आपसे पूछता है कि आपने कौन से टेक्स्ट में स्प्लिटिंग करनी है सबसे पहले।
स्टार्ट नंबर का मतलब यह है कि आपने जो स्प्लिट करना स्टार्ट करना है वो कहाँ से करना है, यानी वो पोजिशन बताओ जहां से आपने स्प्लिटिंग स्टार्ट करनी है. देन नंबर करेक्टर्स ये बेसिकली डिस्टेंस पूछ रहा है कि उस जहाँ, क्योंकि मैंने आपने स्टार्टिंग पोजिशन बता दी, स्टार्टिंग पोजिशन से कितने डिस्टेंस पे आपने वो स्प्लिटिंग लेट से करनी है. तो मैंने बेसिकली उसका एक डिफरेंस बताना है कि जो तुम्हारे पास सबसे आखिरी सेपरेटर आ रहा है, जो सबसे फर्स्ट सेपरेटर आ रहा है, इसके बीच में क्योंकि मेरे पास वो कॉरेस्पॉन्डिंग लायक है, वैल्यू लाया कर रही है, तो यहाँ पर सबसे पहले तो मैंने बोला है कि मैंने स्प्लिटिंग जो स्टार्ट करनी है वो सिक्स करेक्टर के बाद से है, और जो तुमने वैल्यू डिराइव करनी है वो वैल्यू डिराइव इस तरीके से करनी है कि जो मेरे पास सबसे लास्ट सेपरेटर है और जो मेरे पास सबसे फर्स्ट सेपरेटर है उसका एक डिफरेंस आ जाए. तो आप नोटिस कर सकते हैं मेरे पास अब्दुल करीम आ गया. जब ये सेम कैलकुलेशन मैंने बाकी सबके लिए अप्लाई की तो मेरे पास उसके तरीके से आ गया. अच्छा, यहाँ पर एरर इसलिए आ रहा है क्योंकि यहाँ पर मेरे पास कोई थर्ड स्पेस था नहीं, तो अगर मैं इसको सेकंड स्पेस के बीच में कंपैरिजन बता दूं तो मेरे पास यहाँ पर खालिद आ जाता है. तो सेम यही है कि मैंने यहाँ पर एक्सेल को एक पोजिशन बता दी कि किस पोजिशन के तहत आपने स्प्लिटिंग करनी है. तो सर्च इज द फैक्टर जो मुझे अलाउ करता है कि मैं उस स्पेसिफिक वैल्यू तक पहुंच सकूं. ठीक है, तो ये तो मैंने आपको बताया है कि हमने स्टेप बाय स्टेप किया. अब स्टेप बाय स्टेप से अगर मैं इसी को एक ही फॉर्मूला में लिखता तो वो कैसे लिखता, तो वो किस तरीके से होता. तो मैंने एक्सेल को बताना है मैंने मिडल से स्टार्ट करना है. सही है, मिडल के लिए मैंने एक्सेल को बता दिया कि मेरे पास जो टेक्स्ट है वो ये है. सही है, देन मैंने इसको स्टार्टिंग पॉइंट बताना है कि स्टार्टिंग पॉइंट कहाँ से स्प्लिट करना स्टार्ट करना है, यानी अब्दुल से पहले वाला स्पेस जिस दो के बाय डिफॉल्ट फर्स्ट स्पेस है. तो मैंने इसको फर्स्ट स्पेस की पोजीशन बता दी कि मेरे पास फर्स्ट स्पेस की पोजीशन है फॉर एग्जांपल स्पेस, और जिसको तुमने यहाँ से देखना है वो तुम्हारे पास ये है. तो यहाँ से अब मैंने, क्योंकि स्पेस के बाद से रीड करवाना है, तो मैंने इसको बोला स्पेस की पोजीशन से नहीं, स्पेस की बाद की पोजीशन से तुम स्प्लिट करना स्टार्ट कर. तो प्लस वन मैंने यहाँ पर इसको बता दिया, यानी तुमने स्पेस अब्दुल से पढ़ना स्टार्ट नहीं करना बल्कि अब्दुल से पढ़ना स्टार्ट करना है, तो प्लस वन से मैंने वहां पर डिनोट कर दिया. नंबर करेक्टर्स में बेसिकली ये पूछ रहा है कि तुमने किस कंपैरिजन के तहत, यानी किस कंपैरिजन, यानी कितने नंबर करेक्टर्स बेसिकली आपने स्प्लिट करने हैं. तो मैंने इसको सिंपल यहाँ पर एक पहल, यानी मैंने इसको बताया कि मेरे पास थर्ड स्पेस, यानी यहाँ पर अब मैंने कैलकुलेट करना है कि मेरे पास थर्ड स्पेस कहाँ है. तो मैंने एक्सेल को बताया कि मेरे पास एक टेक्स्ट है, इस टेक्स्ट को तुम फॉर एग्जाम्पल पढ़ना स्टार्ट करो. सही है, अच्छा ये मेरे पास टेक्स्ट है, इस टेक्स्ट को तुम पढ़ना स्टार्ट करो. फॉर एग्जाम्पल इस टेक्स्ट को आप यहाँ से रीड करें. अब यहाँ से रीड करने के लिए जाहिर सी बात है, क्योंकि अब यहाँ पर नोटिस करिएगा कि हमारे पास एक्सेल में जो हम फंक्शंस या कम्युनिकेशन एक्सेल को बताते हैं, वो कम्युनिकेशन इस तरीके से होती है कि वो लेफ्ट टू राइट चलती है. यानी मैंने एक्सेल को यहाँ पर लेफ्ट टू राइट की कम्युनिकेशन दी हुई है, लेकिन जब मेरे पास कम्युनिकेशन का रिस्पॉन्स जब रिटर्न में आता है तो वो मेरे पास राइट टू लेफ्ट में आता है. सही है, तो यहाँ पर जो मैं सबसे पहला सर्च फंक्शन लेट से सॉल्व करना हूँ वो सबसे आखिरी में सॉल्व होता है. उसी तरीके से जैसे मैंने मैक्स और मेफ लगाया था, तो एफ का फंक्शन सॉल्व हुआ था तभी मेरे पास मैक्स का फंक्शन अप्लाई होकर आया था. तो यहाँ पर एक्सेल को मैंने ये बताना है कि भाई मेरे पास थर्ड स्पेस पोजिशन कहाँ पे आ रही है. तो उस थर्ड स्पेस पोजिशन के लिए मैंने इसको सबसे पहले तो दूसरे स्पेस तक लेके जाना है. तो मैंने इसको बताया कि मेरे पास दूसरा जो स्पेस आ रहा है ना, वो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर ये मेरे पास टेक्स्ट है. सही है, और ये टेक्स्ट फॉर एग्जाम्पल अब थर्ड स्पेस में लेके जाना है. मैं इसको बोला फॉर एग्जाम्पल विद इन टेक्स्ट मेरे पास प्लस वन है. फॉर एग्जाम्पल अगेन सर्च पे गया, सर्च पे मैंने एक्सेल को ये फॉर एग्जाम्पल टेक्स्ट बताया. तो जो मैंने स्प्लिटेड, यानी जो स्टेप बाय स्टेप मैंने कैलकुलेशन की थी, इसी स्टेप बाय स्टेप को मैं एक सिंगल कम्युनिकेशन में एक्सेल को बता रहा हूँ कि वो आपने कैसे परफॉर्म करनी है. मैंने इसको ये टेक्स्ट बताया, टेक्स्ट बताने के बाद फॉर एग्जाम्पल मैंने इसको प्लस वन, क्योंकि मैंने एक्सेल को बता दिया कि आपने किस तरीके से करना है, तो प्लस वन लेट से मैंने एक्सेल को बता दिया. यहाँ पर कैलकुलेशन मेरे पास इस तरीके से हुई है कि मैंने यहाँ पर सर्च वन बताया. अच्छा, अच्छा जी, यहाँ पर मेरे पास कैलकुलेशन इस तरीके से हो गया आ रही है, क्योंकि यहाँ पर एक अब यहाँ पर कैलकुलेशन देख लेता हूँ कि मेरे पास क्या है, लेकिन यहाँ पर आपके पास एक तरीकेकार आ गया कि मैंने तरीकेकार इस तरीके से बताया कि मैंने एक्सेल को यहाँ पर बताया कि फर्स्ट स्पेस सेकंड स्पेस थर्ड स्पेस की पोजीशन मैंने यहाँ पर डिराइव, थर्ड स्पेस के बाद मैंने एक्सेल को यहाँ पर मिड के फॉर्मूले से एक्सेल को स्टेप बाय स्टेप ये बताया था कि मेरे पास फॉर एग्जाम्पल ये टेक्स्ट है
ये टेक्स्ट को तुमने स्टार्ट लेट से स्प्लिट करना स्टार्ट करना है प्लस वन से, देन तुमने इसको जहां तक स्प्लिट करना है उसके लिए कंपैरिजन मैंने इसको बता दिया कि जो तुम्हारे पास लास्ट सेपरेटर आ रहा है इस लास्ट सेपरेटर को फर्स्ट सेपरेटर से कंपेयर करके देखो और उसके बीच जितने भी करेक्टर्स आ रहे हैं वो मुझे बता दो, तो आपके पास यहाँ पे आंसर आ जाता है अब्दुल करीम। तो एक स्प्लिटिंग कॉन्सेप्ट आपको मिल जाता है कि अच्छा स्प्लिटिंग के लिए मेरे पास मैं किस तरीके से डिराइव कर सकता हूँ। तो सर्च इज द एलिमेंट जो आपको बताता है कि आपने किस पोजीशन पे, यानी सर्च आपको बेसिकली करेक्टर्स तक बता रहा है, और इसमें जो प्लस वन का एलिमेंट है, प्लस वन का एलिमेंट इज लाइक कि आप एक रास्ते को दूसरे रास्ते तक जोड़ने के लिए या कनेक्ट करने के लिए आप एक लैडर लेट से उस रास्ते को ब्रिज आउट करने के लिए यूज करते हैं, तो उसी तरीके से प्लस वन में प्लस वन की सूरत में मैं एक लैडर रख रहा हूँ ताकि मैं दूसरे रास्ते तक पहुंच सकूँ। अच्छा, इसके लिए जो मेरे पास एग्जाम्पल अवेलेबल है वो एग्जाम्पल इस तरीके से है कि मेरे पास यहाँ पर कुछ आइटम कोड्स आ रहे हैं। अच्छा, आप में से काफी लोगों का कंसर्न ये भी होता कि यहाँ पर फॉर एग्जाम्पल मेरे पास ये टेक्स्ट आ रहे हैं, इसमें तो मैं फ्लैश फिल या इस तरह की चीजें भी यूज कर सकता था, लेकिन टेक्स्ट फंक्शंस का लॉजिक बनाने का रीजन बिल्कुल ये है कि जब हमारे पास डायनेमिक सिनेरियोज आते हैं तो वहां पर जाहिर सी बात है फ्लैश फिल के लिए जरूरी है कि आपके पास एक पैटर्न होना चाहिए। टेक्स्ट टू कॉलम्स में हमें जो वैल्यूज लेट से नहीं चाहिए होती वो वैल्यूज भी हमारे पास होके आ जाती है, तो टेक्स्ट फंक्शन आपको अलाउ करता है कि आपने जो स्पेसिफिक चीज या फॉर एग्जांपल स्पेसिफिक वैल्यू आपने अचीव करनी है तो वो आप कैसे कर सकते हैं, और वहां पर फिर आप पैरामीटर्स यानी डिफरेंट फंक्शंस की यूज करते हुए आप इसको बताते हैं। यहाँ पे मेरे पास कुछ आइटम डिस्क्रिप्शन आ रही है, तो इसमें कुछ अगर फॉर एग्जाम्पल अगर मैं तरीके से बताऊँ कि किस तरीके से फॉर एग्जाम्पल अगर मैं नॉर्मल तरीके से यूज कर रहा होता तो वो कैसे होता, तो आप यहाँ पे नोटिस कर सकते हैं मेरे पास आइटम डिस्क्रिप्शन है, आइटम डिस्क्रिप्शन मेरे पास फॉर एग्जाम्पल LE 2019 3PC EMB LE-05। तो यहाँ पे नोटिस करिएगा मेरे पास आइटम कोड वहां पर आ रहा है जहाँ पे डैश का साइन आ रहा है, तो वो डैश का साइन जहाँ पे आ रहा है तो आप नोटिस कर सकते हैं कि कुछ सेल्स में वो एंड में है, तो कुछ सेल्स में वो सबसे मिड में है, तो वो कुछ सेल्स में सबसे स्टार्ट में है, तो एक यूनिफॉर्मिटी नहीं है कि वो आइटम कोड या तो स्टार्ट में आ रहे हैं या तो एंड में आ रहे हैं किसी तरीके से आ रहे हैं। तो फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इसको यूज कर रहा होता तो यहाँ पर मेरे पास फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कहूँ तो LE-05 मेरे पास आइटम कोड है, देन SSM-10 मेरे पास आइटम कोड है, ठीक है, देन मेरे पास SDGS-85 ये मेरे पास आइटम कोड है। तो इन दोनों की डायरेक्ट इन तीनों की डायरेक्शन आपको बाय डिफॉल्ट समझ में आ रही होगी सबसे एंड में है, और हम अगर एंड के हिसाब से जो हमारे पास टेक्स्ट स्प्लिटिंग में जो फंक्शन अवेलेबल होता है वो राइट का होता है, बट यहाँ पर नोटिस करिएगा यहाँ पर आपके पास FE-181 ये मिड में आ रहा है, उसी तरीके से आपके पास जो CL-644 है वो आपके पास मिड में आ रहा है। तो यहाँ पर आप जानते ही हैं कि यहाँ पर तो कोई यूनिफॉर्मिटी नहीं है, तो मैं डिफरेंट डिफरेंट फंक्शंस फॉर एग्जांपल अप्लाई कर लूंगा कि फॉर एग्जांपल अगर मेरे पास कोई एंड में चीज आ रही है तो मैंने राइट अप यूज कर लिया, तो अब यहाँ पर क्योंकि यूनिफॉर्मिटी नहीं है तो आप कॉम्बिनेशन ऑफ फंक्शन यूज कर रहे होगे, और डेटा की जो कैलकुलेशन के लिए जो आप इनपुट दे रहे होगे वो इनपुट ही फॉर एग्जाम्पल इतना कॉम्प्लिकेटेड होगा जिसको आप खुद भी नहीं समझ पाओगे तो एक्सेल को क्या समझा पाओगे। तो बात यह है कि हम कौन से ऐसे तरीके से फॉर एग्जाम्पल अपने आप को रेस्क्यू कर सकें, तो मैंने सिंपल ये किया कि क्योंकि मैं अब मिडिल के लिए क्या है कि कोई भी ऐसा टेक्स्ट जो कि स्टार्ट और एंड में नहीं आ रहा बल्कि बीच में कहीं भी आ रहा है तो वहां पर आप मिडिल का फंक्शन यूज करते हैं। तो मैंने सिंपल एक तरीका ये किया कि जो फंक्शन जो कि एंड में आ रहे थे उसको भी मिडल में कंसिडर कराने के लिए मैंने इस टेक्स्ट फंक्शंस के साथ ऐड कर दिया स्पेस, सही है, और मैंने इसको आखिरी तक अप्लाई कर दिया। तो आप नोटिस करेंगे जहां पर मेरे पास एक नरेशन एंड हो रही थी उस आइटम कोड पे, वो नरेशन एंड हो रही है उस आइटम कोड के बाद स्पेस पे, तो यहाँ पर जो मेरे पास एक कॉमन फंक्शन यूज हो रहा होगा वो मिडल का होगा। अब यहाँ पर नोटिस करना कि मेरे पास क्योंकि मैंने मेरे पास एम इंटेंड क्या है कि मैंने वो आइटम कोड फॉर एग्जांपल स्प्लिट करना है, उस आइटम कोड तक पहुंचने के लिए मेरे पास जो की डिलिमिटर है उस फॉर एग्जांपल डैश का साइन है, तो अब यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप चलते हैं कि हम स्टेप बाय स्टेप एक्सेल को कैसे बता रहे होंगे। तो सबसे पहले तो मैंने एक्सेल को बताना है कि मैंने डैश तक पहुंचना है, ठीक है, मैंने एक्सेल को बताया ये मेरे पास फॉर एग्जाम्पल मेरे पास टेक्स्ट है डैश, उस डैश को आपने जो बेसिकली सर्च करना है वो यहाँ से करना है, तो इसने आपको बता दिया कि अच्छा आपके पास जो फॉर एग्जांपल टेक्स्ट है वो फॉर एग्जांपल आपके पास ये डैश की जो पोजीशंस आ रही है वो 22 है। अब मैं क्या करूंगा कि मैंने अब यहाँ पे नोटिस करिएगा कि मैंने आपको जो बताया कि स्प्लिटिंग के लिए आपके पास जरूरी है कि स्टार्ट और एंड में आपके पास कोई ऐसी चीज होनी चाहिए, कोई ऐसा ऐसा एरिया होना चाहिए जहां से आप उस चीज को पिक कर सकें,
आइटम कोड के अगर आप गौर करें तो उस एल ई से पहले यानी वो लेटर से पहले आपके पास फर्स्ट स्पेस आ रहा है, तो वो स्पेस और इसके एंड में भी स्पेस आ रहा है, तो वो यानी स्टार्ट स्पेस आइटम कोड से पहले का जो फर्स्ट स्पेस होगा उस फर्स्ट स्पेस से, उस आइटम कोड के एंड में जो स्पेस होगा उस एंड स्पेस से। आपके पास ये तरीका हासिल या तरीका अवेलेबल या वे अवेलेबल होता है कि आप उस चीज को वैल्यू को अचीव कर सकें। तो अब मैं उस फर्स्ट स्पेस को कैसे निकालूं, सही? तो यहाँ पे मैं कुछ कॉलम्स क्रिएट करता हूँ ताकि मैं स्टेप बाय स्टेप एक कॉन्सेप्ट दे सकूं। मैंने एक्सेल को बोला कि यहाँ पर अब मैंने क्या करना है कि मैंने उस डैश से पहले तक के जितने भी मेरे पास उसकी एब्रीवेशन आ रही है वो फॉर एग्जांपल स्प्लिट आउट होकर आ जाएगी, यानी डैश के बाद की मुझे एब्रीवेशन नहीं चाहिए, मुझे डैश से पहले की एब्रीवेशन चाहिए। तो मैंने एक्सेल को बता दिया कि यहाँ पर आप जाएं लेफ्ट में और लेफ्ट से आप ये करें कि फॉर एग्जाम्पल आपके पास डैश से पहले, इस डैश से पहले तक के जितने भी करेक्टर्स है, क्योंकि नंबर करेक्टर्स आपसे पूछ रहा है, मैंने बोला डैश से पहले के जितने भी करेक्टर्स है वो आप मुझे बता दो, तो इसने मुझे आपको करेक्टर्स बता दिए। सही है, तो मेरे पास वर्ड्स आ गए कि मेरे पास अगर डैश से पहले वर्ड्स कंसिडर करूंगा तो वो क्या होंगे। अब मैंने उस डैश से डैश के लिए मैंने जाना है कि मेरे पास आखिरी का जो ये फॉर एग्जाम्पल स्पेस है, यानी एली से पहले वाला जो स्पेस है मैंने वहां तक पहुंचना है, तो उस तक पहुंचने के लिए मैं क्या करूं? तो मेरे पास यहाँ पर एक सब्स्टिट्यूट का फंक्शन होता है। सब्स्टिट्यूट का फंक्शन करता क्या है कि आपके पास जब मैं इस फंक्शन को टाइप करूँ तो आप देखिएगा, इस सब्स्टिट्यूट के फंक्शन को टाइप करने के लिए आपके पास यहाँ पर इंस्टेंस नंबर आता है। इंस्टेंस नंबर ये बेसिकली आपसे ये रिक्वायर कर रहा है कि इस रेलेवेंट एब्रीविएशन में तुम्हारे पास जितने भी डिलीमिटर आ रहे हैं, इस नरेशन में तुम्हारे पास जितने भी डिलीमिटर आ रहे हैं, जब हम इंस्टेंस नंबर प्रोवाइड नहीं करते तो वो बाय डिफॉल्ट सब कम्युलेटिव यानी एज इन ग्रुप उन डिलीमिटर्स को कंसिडर करता है। लेकिन जब हम इंस्टेंस नंबर बताते हैं तो हम स्पेसिफिक पोजीशन के हिसाब से बताते हैं कि फॉर एग्जांपल अगर एक नरेशन में मेरे पास चार स्पेसेस आ रहे हैं, तो मैंने इंस्टेंस नंबर जब 4 डिफाइन किया तो मैंने एक्सेल को बोला कि ये जो सब्स्टिट्यूट आपने जो वर्ड करना है वो उसके फोर्थ फॉर एग्जाम्पल डिलीमिटर से करना है, सारे डिलीमिटर सारे सेपरेटर या सारे डिलीमिटर से नहीं, बल्कि जो सब फोर्थ पोजिशन पर आपके पास जो डिलीमिटर आ रहे हैं वहां से आपने इसको रिप्लेस फॉर एग्जाम्पल अप्लाई करना है। अच्छा, ये समझने के लिए मैं क्लियर कर दूंगी किस तरीके से। अच्छा, उस फोर्थ पोजीशन या फोर्थ कैरेक्टर तक पहुंचने के लिए मैं करूंगा क्या कि मैंने सबसे पहले तो इसका एक कंपैरिजन बनाया कि इस ये जो डैश से पहले तक के जितने भी कैरेक्टर्स मेरे पास आ रहे हैं उसकी लेंथ क्या है। तो आप नोटिस कर दोगे कि मेरे पास इनकी लेंथ आती है मेरे पास फॉर एग्जाम्पल 21। अब मैं एक्सेल को ये कहता हूँ कि यार यही सेम कैरेक्टर्स मैंने पढ़ने हैं, लेकिन ये अगर ये विदाउट स्पेसेस होते तो क्या होता? तो मैंने एक्सेल को बता दिया कि सब्स्टिट्यूट आप करें, ये सब्स्टिट्यूट का आप इस तरीके से करें कि एक लेटर्स है, सही है, और इसमें स्पेसेस है, और आपको इस विदाउट स्पेस से इसको फॉर एग्जांपल रिप्लेस कर दें और मुझे बताएं कि आपके पास फॉर एग्जांपल रिवाइज जो नरेशन है वो किस तरीके से लिखी आती है। तो मैंने इसको बता दिया कि यहाँ पर मेरे पास इस तरीके से। अब यहाँ पर अगेन मैं इसकी लेंथ ऑफ कैरेक्टर्स निकालूंगा कि इसकी लेंथ ऑफ कैरेक्टर्स मेरे पास कितनी है। तो मैंने एक्सेल को बताया, तो आप यहाँ पे जान सकते हैं कि मेरे पास लेंथ ऑफ कैरेक्टर्स अब इसकी रिवाइज आती है 16, सही है। अब यहाँ पर लेट्स से मैं एक्सेल को अगर अपनी कंपैरिजन क्रिएट करूँ कि मेरे पास वो कैरेक्टर्स जो कि प्रीवियसली वो नरेशन जिसमें प्रीवियसली स्पेसेस थे और वो नरेशन जिसमें अब स्पेसेस नहीं रहे, तो मेरे पास स्पेसेस यानी इस कंपैरिजन से मुझे पता चल जाएगा कि मेरे पास स्पेसेस कितने आ रहे हैं। तो आपने इसको इसने आपको बता दिया कि आपके पास 5 स्पेसेस आ रहे हैं, सही है। अब यहाँ पे नोटिस करिएगा, अब मैं कह रहा हूं कि मैंने इस कैरेक्टर में जो मेरे पास एक्सेल में आ रहा है, यानी अब मेरे पास पता चल गया कि सबसे आखिरी जो स्पेस मेरे पास है वो 5th है, सही है। तो मैंने एक्सेल को बता दिया कि जो तुम्हारे पास सबसे आखिरी स्पेस आ रहा है ना, उस आखिरी स्पेस को लेट से इसको यूज करो, आखिरी स्पेस जो तुम्हारे पास है यानी यहाँ पर इसको मैंने रिप्लेस करना है, यानी इसमें पुराना कैरेक्टर्स मेरे पास क्या आ रहे थे विद स्पेस, और इसको मैंने रिप्लेस करना है इससे यानी डैश से, और इंस्टेंस नंबर से मैं एक्सेल को गाइड कर रहा कि इंस्टेंस नंबर से यानी एक्सेल में मैंने इसको बता दिया कि मैंने सबको रिप्लेस नहीं करना, लेकिन इसमें जो तो फिफ्थ स्पेस जो सबसे आखिरी वाला स्पेस आ रहा है ना उसको तुम रिप्लेस करो। तो आप नोटिस कर सकते हो कि मेरे पास यहाँ पर सिर्फ ये जो स्पेस रिप्लेस हुआ है वो आखिरी वाले स्पेस से हुआ है, और जब मैं एक्सेल को यहाँ पर स्टार्ट स्पेस की पोजीशन बता पाऊंगा तो आप नोटिस कर सकते हैं कि मेरे पास अब यहाँ पर स्टार्ट स्पेस निकल आता है कि मैंने एक्सेल को बता दिया कि यार ये डैश है, ये डैश को तुम यहाँ से लोकेट करो
और मुझे उसकी पोजीशन बता दो, तो आप देख सकते हो कि मेरे पास स्टार्ट स्पेस की वैल्यू आ जाती है। अच्छा, ये क्योंकि मेरे पास बाकी जगह पर कैलकुलेट नहीं था, तो आप देख सकते हैं कि मेरे पास स्टार्ट स्पेस आ रहा है, यानी मेरे पास डैश की पोजीशन आ गई। इस डैश की पोजीशन से पहले जो फर्स्ट स्पेस की पोजीशन है वो 19 है, तो मेरे पास यहाँ पे आ गई। अच्छा, यही चीज से अगर मैं एक्सेल को बता रहा हूँ कि मुझे एंड स्पेस पता करना है, तो एंड स्पेस की पोजीशन क्या है, तो मैंने एक्सेल को बोला सर्च करो, सर्च क्या करो कि तुम स्पेस को सर्च करो, स्पेस को कहां से सर्च करो, फॉर एग्जांपल यहां से। लेकिन जो आप रीड करना स्टार्ट करोगे वो डैश के बाद से, क्योंकि मेरे पास डैश के बाद का जो डैश के बाद जो मेरे पास स्पेस आ रहा है वो मेरे पास आखिरी स्पेस है। तो मैंने एक्सेल को बोला कि तुम्हारे पास डैश के बाद जो स्पेस आ रहा है वो स्पेस की पोजीशन बताओ तुम्हारे पास क्या बनती है। तो आपने नोटिस किया होगा कि मेरे पास यहाँ पर, अच्छा एक मिनट, अच्छा स्टार्ट नंबर के लिए मैंने एक्सेल को बता दिया, अच्छा मेरे पास सिलेक्शन होनी चाहिए थी ये वाली। अगेन मैं यहाँ पर फंक्शन में जाता हूँ, और फंक्शन में जाने के लिए मैंने जो एक्सेल को कंसिडर करने को कहा था कि आप स्पेस की पोजीशन देखें, तो वो बेसिकली K9 नहीं है, बल्कि मैंने इसको कहा ये टेक्स्ट को आप पढ़ना स्टार्ट करें, लेकिन ये टेक्स्ट के बाद की जो स्पेस यानी बाद की जो पोजीशन है वो आप मुझे बताएं। तो इसने आपको बता दिया 25 इतनी पोजीशन जो बेसिकली एंड स्पेस में, यानी एंड स्पेस का कॉन्ट्रीब्यूट करेगी। अगर मैं एक्सेल को बताऊं कि मिडल से आप इसको एक्सट्रैक्ट करना स्टार्ट करें, और मिडल से आप ये करें कि आपके पास ये स्पेस, ये फॉर एग्जांपल नरेशन है, इस नरेशन में मेरे पास जो फर्स्ट स्पेस की पोजीशन जो मैंने बेसिकली निकाली है वो मेरे पास ये है, एंड स्पेस मेरे पास ये है, और एंड स्पेस यानी क्योंकि नंबर कैरेक्टर्स में मैंने इसको वो बताना है कितने कैरेक्टर्स बेसिकली मैंने स्पेस का लेट से एक्सट्रैक्ट आउट करने है, तो मैंने इसको एंड स्पेस विद स्टार्ट स्पेस का कंपैरिजन बना के मैंने इसको बता दिया कि मुझे इतने कैरेक्टर्स चाहिए। तो आप नोटिस कर सकते हैं कि मेरे पास वो करेक्टर स्प्लिट आउट होकर आ जाते हैं, चाहे वो किसी भी पोजिशन पे हो, मेरे पास उसकी जो फॉर एग्जाम्पल जो रिजल्ट है वो अचीव हो जाता है। तो आप देख सकते हैं कि हम डिफरेंट टेक्स्ट फंक्शंस को यूज करते हुए, फॉर एग्जांपल हम उस कॉरेस्पॉन्डिंग वैल्यू है वो स्पेसिफिक वैल्यू तो हम कैसे पहुंच सकते हैं। तो यहाँ पर सिंपल स्टेप बाय स्टेप कराने का एक मकसद ये था कि ताकि अब जो हम एक एक बिल्कुल एक कम्युनिकेशन देते हैं एक्सेल को काफी फॉर्मूलाज के कॉम्बिनेशन को यूज करते हुए, तो उसको अगर हम स्प्लिट बाय स्प्लिट समझे, तो बताने का मकसद सिंपल इसको स्प्लिट बाय स्प्लिट करके इसलिए था ताकि आप ये जान सके कि किस तरीके से हम उस एंड रिजल्ट तक पहुंच रहे हैं। तो उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको चीजें क्लियर हुई होंगी। अच्छा, अब हम जो लास्ट चीज करने लगे हैं वो है बैफल चार्ट, कि हम बैफल चार्ट कैसे बना सकते हैं। अच्छा, उसके लिए मेरे पास कुछ चार्ट्स हैं जो बेसिकली मैं डिस्कस करूंगा। डायनेमिक चार्ट कैसे बना सकते हैं, डायनेमिक या वो चार्ट जिसमें बेसिकली मेरे पास बॉक्स जैसा फील आए। तो आप यहाँ पे नोटिस कर सकते हैं कि मैं एक्सेल को कोई भी वैल्यू बता रहा हूँ, उसके हिसाब से मेरे पास वो वैल्यू लेट से फ्लक्चुएट करती है या चेंज होती है। आप नोटिस कर सकते हैं यहाँ पे मेरे पास उसकी वैल्यू आ रही है। तो फॉर एग्जाम्पल ये वैल्यू मैं यानी ये फील मैं कैसे बना सकता हूँ। तो सबसे पहले तो अगेन याद कर लें कि आपके पास जो वैफल चार्ट में जितने सेल्स आपके पास कंसिडर हो रहे होते हैं वो 100 है, और इसमें जो रॉज एंड कॉलम्स आपके पास जो यूज हो रही होती है वो फॉर एग्जांपल 10 है, यानी 10 रॉज एंड 10 कॉलम्स, और 10 × 10 करेंगे तो आपके पास आंसर 100 आता है। तो मैं पहले तो सेलेक्ट कर लेता हूँ कि मेरे पास 100 रॉज होंगी कौन सी, सॉरी 10 रॉज होंगी कौन सी। तो मैंने डिसाइड कर लिया 1, 2। अच्छा, इसमें ख्याल ये रहे कि क्योंकि हमने इसमें हेडिंग भी प्लेस करनी है, तो हम 2 rows from top, 2 rows from bottom, 2 rows, 2 columns for right and 2 columns for left selected होंगे। तो हमने 2 extra columns, 2 rows select की, then हम main जो graph में जो rows use करने होंगे वो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 and again 2 rows bottom से तो 2। हम इसको highlight कर देते हैं gray area से, सही है? For example, lighter version. Then again, मैंने आपको बताया कि 2 columns हम start से लेंगे, 1, 2 columns, then जो main graph में हम use करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 and 2 columns क्योंकि हम end से select करेंगे तो वो 1, 2, इसको हमने highlight कर दिया। अब यहाँ पर जो हम 2 basically rows and columns हम use करेंगे उसकी width को थोड़ी adjustment हम इस तरीके से करेंगे ताकि वो square shape में हमारे पास आ सके। तो हम सबकी adjustment इस तरीके से करेंगे कि हमारे पास square shape में आ सके। हमने सारे columns को for example जिसमें जो graph में use हो रहे हैं हमने सबको select किया,
कंट्रोल के साइन कंट्रोल की कीज है, हमने इनकी कॉलम विड्थ को साइमल्टेनियसली एडजस्ट किया, सही है। तो हमारे पास यहाँ पर बॉक्स जैसा फील आ गया। अब मैं जो बेसिकली यूज कर लूंगा वन, अच्छा जी, जो मेरे पास यूज हो रहा होगा वो वन, यहाँ पर हमने वैल्यूज असाइन कर दी फॉर एग्जाम्पल, ताकि आपको देख सके। तो मैं सिंपल बता देता हूँ, हम यहाँ पर एक्सेल को कह रहे होंगे कि एक नंबर्स बेसिकली डिस्ट्रीब्यूट करें, नंबर्स इस तरीके से कर रहे होंगे कि हम इसको कहेंगे ये वन है, आप वन को काउंट करना स्टार्ट करें और हम इसको बताएंगे प्रीवियस वैल्यू में वन प्लस करें, ताकि ये टू थ्री सो ऑन टेन तक ये ग्राफ मेरा बन सके। तो यहाँ पर मैंने इस फॉर्मूला को लेट से प्लेस इन किया, लास्ट तक इसको पॉपुलेट किया, तो मेरे पास यहाँ पर ग्राफ, फॉर एग्जाम्पल मेरे पास ये फर्स्ट रो डिफाइन हो गई, जिसमें मेरे पास 1 से लेकर 10 तक वैल्यूज होंगी एंड सो ऑन। मेरे पास अब यहाँ पर सेकंड रो जो मेरी वेरी नेक्स्ट स्टार्ट होगी, वो उसमें से जो सबसे लास्ट वैल्यू है उसमें प्लस 1 होगा, एंड यहाँ पर अगेन जो फर्स्ट वैल्यू के बाद जो बाकी वैल्यूज उनको फॉलो करेंगे वो प्लस 1 के हिसाब से करेंगे। तो हमने एक पैटर्न डिफाइन कर दिया कि किस तरीके से हमारे पास यहाँ पे वैल्यूज प्लॉट इन होगी या डिस्ट्रीब्यूट होगी। तो हमने यहाँ पर लेट्स से इसको सेलेक्ट कर लिया, सेम ये चीज हमने यहाँ पर, अब यहाँ पर क्योंकि हमने एक पैटर्न डिफाइन कर दिया, तो हमने सेम फॉर दी 8 रॉस, क्योंकि हमने 20th तक तो दो रॉस तो फिल कर दिए हैं, लेकिन बाकी के 8 रॉस हमारी बाकी है, तो 1 2 3 4 5 6 7 8, तो आप नोटिस कर सकते हैं कि मेरे पास 100 तक ग्राफ प्लॉट हो गया है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं कंडीशनल फॉर्मेटिंग इस तरीके से लगाऊंगा, सबसे पहले तो इसको कंडीशनल फॉर्मेटिंग हम यहाँ पे जाएंगे, कंडीशनल फॉर्मेटिंग के लिए हम यहाँ पर यूज करेंगे न्यू रूल, और न्यू रूल में एक्सेल को हम यहाँ पे बताएंगे कि आप जाके चेक करें। अच्छा, कंडीशनल फॉर्मेटिंग के लिए तैयार, बात ये गौर की जाए कि कंडीशनल फॉर्मेटिंग हमारे पास अप्लाई तब होती है जब हमारे पास आंसर या तो ट्रू होगा या तो फॉल्स होगा। तो ये बेसिकली आप यहाँ पे भी नोटिस कर सकते हैं कि मेरे पास ये फॉर्मेटिंग ट्रिगर तब होती है जब मेरे पास यहाँ पर वैल्यूज या तो ट्रू होगी या तो फॉल्स, या तो या सिर्फ ट्रू होगी तो अप्लाई होगा। तो मैंने बोला अगर चेक करो, चेक क्या करो कि यहाँ पर मेरे पास मेरा जो ग्राफ स्टार्ट हो रहा है वो यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, लेकिन क्योंकि मेरे पास अब यहाँ पर फ्रीजिंग का कॉन्सेप्ट अप्लाई होता है, फ्रीजिंग का कॉन्सेप्ट यहाँ पर, ये जो आपके पास ये फ्रीज लेट से अप्लाई होकर आ रहा है, फ्रीज इस तरीके से कह रहा है कि क्योंकि आप जो फॉर्मेटिंग बता रहे हैं वो सिर्फ सेल स्पेसिफिक है, तो आप चेक कर सकते हो डी से पहले, सिक्स से पहले डॉलर का मतलब यह है कि ये सिक्स सेवन पे नहीं जा सकता, डी से पहले डॉलर का मतलब यह है ये डी ई पे नहीं जा सकता। तो मैंने यहाँ पर जो फ्रीजिंग चूंकि अप्लाई नहीं करनी, तो यहाँ पर मैं दोनों एंड से फ्रीजिंग हटा दूंगा, और मैं इसको बोलूंगा कि मेरे पास फ्रीजिंग वहां तक अप्लाई होनी चाहिए जहां तक मेरे पास यहाँ तो ये वैल्यू है, सही है। अच्छा, क्योंकि मेरे पास ये परसेंट में आ रही है, तो इस परसेंट को मैं कन्वर्ट करने के लिए मल्टीप्लाई बाय 100 यूज करूंगा, ताकि मेरे पास ये परसेंटेज इन होल नंबर्स या तो नॉर्मल नंबर्स फॉर्मेट में मेरे पास आ जाए, रादर देन डेसिमल फॉर्मेट में रहे। तो अगर ऐसा है तो ये मेरे पास ट्रू से डिनोट हो जाए, वरना फिर फॉल्स से डिनोट हो, और ब्रैकेट क्लोज। अब यहाँ पर नोटिस ये करेगा कि यहाँ पर मैं एक्सेल को इस तरीके से बताऊंगा कि तुम्हारे पास सबसे पहले तो तुमने बॉर्डर्स प्लेस करनी है, ताकि बॉक्स जैसा फील आ सके। मैं बॉर्डर्स में गया, बॉर्डर्स में मैंने एक्सेल को बताया कि तुमने बॉर्डर्स अप्लाई करनी है, बॉर्डर्स किस कलर की अप्लाई करनी है, डार्क रेज जो मैंने एक्सेल को बताया हुआ है। मैंने बोला इसके चारों यानी फ्रॉम फोर साइड इसके बाद यहाँ पे बॉर्डर्स आ जाए, ठीक है। अब यहाँ पर आपने फिल इस तरीके से बताया कि मेरे पास फिल जो होना चाहिए वो फिल फॉर एग्जांपल गोल्डन कलर से हो, तो हमने गोल्डन कलर यहाँ पे डिफाइन कर दिया, और फॉन्ट भी हमारे पास क्योंकि हम देखना नहीं चाह रहे तो फॉन्ट भी हमारे पास सेम गोल्डन कलर से है, ठीक है। ओके गया तो आप इसका फील देख सकते हैं कि मेरे पास फील इस तरीके से आएगा। ओके गया तो मेरे पास ये चीज बॉर्डर्स में आ रही है। अब ये जो चीज मैं दिखाना नहीं चाह रहा, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर उसके लिए मैं उस टेक्स्ट को फॉर एग्जाम्पल प्लेस कर देता हूँ, या अगर फॉर एग्जाम्पल आपने बैक में वो बॉक्स का फील दिखाना है तो आपने ये चीज सेलेक्ट की, और ये चीज सेलेक्ट करने के बाद आपने फॉर एग्जाम्पल इसका जो टेक्स्ट है वो आपने टेक्स्ट भी इस तरीके से डिफाइन कर दिया। अगेन आप कंडीशनल फॉर्मेटिंग में जो आपने बॉर्डर्स बताई हुई थी, इस बॉर्डर का स्टाइल बिल्कुल इसके बैकग्राउंड जैसे स्टाइल के पे हम रखेंगे। फॉर्मेट में बॉर्डर्स में जो मैंने कलर डिफाइन किया हुआ है वो कलर अब फॉर एग्जाम्पल होगा इस तरीके से। ओके गया, ओके गया, ओके गया, तो यहाँ पर मेरे पास अगेन इसको हम शुरू से लगा लेते ताकि एक आइडिया हो जाए। न्यू रूल, न्यू रूल में फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर एक्सेल को बताया, मैंने बोला कि अगर चेक करो
कि मेरे पास यहाँ पर जो आने वाली वैल्यूज है, अब ये फ्रीज नहीं होगी क्योंकि हमने यहाँ पे एक्सेल को डिनोट ये करना है कि यहाँ पर हमारे पास कोई फ्रीजिंग का कॉन्सेप्ट है नहीं, क्योंकि हमने एक्सेल को कोई डायरेक्शन नहीं बतानी कि तुम सेल स्पेसिफिक रहोगे या सिर्फ कॉलम टू कॉलम लेट से वैल्यू को सर्च करोगे या रो टू रो। हमने सिंपल ये कह दिया तुम्हारे पास ये एरिया है, इस एरिया में तुम कहीं भी चेक कर सकते हो, लेकिन तुमने जो हाईलाइटिंग करनी है वो हाईलाइटिंग के लिए ख्याल ये रखना है कि यह हाईलाइटिंग बराबर या कम होगी सिर्फ जो वैल्यू मैं तुम्हें बताऊंगा उसके। लेकिन यहाँ पर क्योंकि मेरे पास वैल्यू वो डेसिमल नंबर्स में आ रही है तो मैंने इसको कन्वर्ट कर दिया मल्टीप्लाई बाय 100 करके होल नंबर में, और मैंने फिर यहाँ से एक्सेल को बताया कि भाई जब मैं आपको ट्रू बोलूँ तो आपने फॉर्मेटिंग अप्लाई यानी आपने चेक करना है, और अगर आपके पास ट्रू आ रहा है तो आपने मुझे बताना है। तो सबसे पहले तो बेसिक लेवल पे हम जान लेते हैं कि बेसिक लेवल पे मेरे पास क्या फॉर्मेटिंग है। फॉर एग्जाम्पल मैं बॉक्स फील नहीं, अभी मैं सिंपल तरीके से समझा रहा हूँ किस तरीके से होगा। तो मैंने यहाँ पे आपको बता दिया कि फॉन्ट का कलर भी मेरे पास यहाँ पर गोल्डन तरीके से ओके किया, तो आप नोटिस कर सकते हैं कि यहाँ पर मेरे पास एक सिंपल वेफल चार्ट बन गया बगैर वाटरफॉल वाले फील के। और मैंने यहाँ पर फॉर एग्जाम्पल मैं क्योंकि फॉन्ट दिखाना नहीं चाह रहा, और यहाँ पर मैं एक बॉर्डर बना देता हूँ फॉर एग्जाम्पल इस तरीके से, और यहाँ पर हम चार्ट में इंसर्ट बॉक्स में फॉर एग्जाम्पल एक यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं जो भी वैल्यू लेट से प्लेस कर रहा हूँ तो इसके हिसाब से मेरे पास वैल्यू चेंज हो रही है। सही है, अब यही चीज मैं अगर फॉर एग्जाम्पल बॉक्स फील के साथ करता तो वो कैसे होता, तो मैं एक्सेल को यहाँ पर सेम यही चीज लेकिन विद बॉक्स फील कैसे बताऊंगा। अच्छा, मैंने यहाँ पर अगेन उसकी विथ को एडजस्ट करना है, और विथ को एडजस्ट करने के बाद अगेन साइमल्टेनियसली क्योंकि मैं विथ की कॉलम साइज एडजस्ट करना चाह रहा हूँ तो मैंने एक्सेल को कंट्रोल के साइन से बताया कि मैंने साइमल्टेनियसली सारी विथ कॉलम ऑफ द विथ को एडजस्ट करना है। अब यहाँ पर हम कंडीशनल फॉर्मेटिंग को फॉर द टाइमिंग रिप्लेस कर देते हैं, और इसकी पीछे से एक फॉर्मेटिंग डिजाइन करते हैं कि वो किस फॉर्मेट के तहत होगा। तो कंडीशनल फॉर्मेटिंग अगर आपने रिप्लेस करनी है तो मैनेज रूल्स में आपने इसको डिलीट रूल कर दिया ओके किया। अच्छा, अब मैं यहाँ पे चाह रहा हूँ कि मेरे पास जो बैकग्राउंड कलर हो वो बैकग्राउंड थोड़ा लाइट ग्रेज कलर हो, ठीक है, और मेरे पास बॉर्डर्स जो डिफाइन हो ना बॉर्डर्स इस तरीके से हो कि फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर बॉर्डर्स कह रहा हूँ कि मोर बॉर्डर्स मेरे पास यहाँ पर ड्रॉ बॉर्डर एक है। अब यहाँ पर मैं बॉर्डर कलर फॉर एग्जांपल एक्सेल को ये बताना चाह रहा हूँ कि मेरे पास लाइन यानी बॉर्डर कलर जो मेरे पास आया फॉर एग्जाम्पल ग्रे कलर से हो, यहाँ पर हमने चारों तरफ इसके बॉर्डर बोल दिया, ठीक है, और हमारे पास ये बॉर्डर्स आ गई और तो मैंने बॉर्डर से डिनोट कर दिया, और मेरे पास जो बैक कलर होना चाहिए वो इसका इस तरीके से आना चाहिए फॉर्मेट में। अब यहाँ पर मैं इसका फॉन्ट कलर भी बिल्कुल इस तरीके से डिजाइन कर देता हूँ कि मेरे पास इस तरीके से आया, तो आप नोटिस कर सकते हैं कि मेरे पास यहाँ पर प्रॉपर तरीके से आ रहा है। अब यहाँ पर फॉर्मेटिंग अप्लाई करते हैं, फॉर्मेटिंग इस तरीके से है कि मैंने एक्सेल को बताना है मैंने न्यू रूल्स फॉर एग्जाम्पल अप्लाई करने हैं यहाँ पे सेम कंडीशन फॉर्मेटिंग। मैं कहा कि मेरी वैल्यू जो मैं आपको वैल्यू बताने लगा हूँ इस वैल्यू को आप कंपेयर करना स्टार्ट करो यहाँ से, अगेन फ्रीजिंग होगी नहीं। हमने इसको बोला कि मेरी वैल्यू कम या बराबर है मेरी बताई हुई वैल्यू के जो कि 67% है, लेकिन उसको कन्वर्ट करने के लिए मैंने यहाँ पे इसको एक्सेल को बताया कि जो कन्वर्ट आपने करना है इसको होल नंबर के लिए तो मल्टीप्लाई बाय 100, तो ये चीज क्लोज कर दी। अगर ऐसा है तो आप मुझे ट्रू बताओ वरना फिर फॉल्स बताओ, तो यहाँ पर मेरे पास वो चीज उस तरीके से कैलकुलेट होकर आ जाती है। अगेन अब यहाँ पर मैंने फॉर्मेटिंग डिफाइन करनी है, तो फॉर्मेटिंग के लिए है कि मैंने इसको बोला कि मुझे गोल्डन कलर चाहिए, सेम फॉन्ट भी मेरे पास गोल्डन कलर में आए, और जो आपके पास बॉर्डर है ना वो बॉर्डर का कलर लेट से लाइट ग्रेज कलर हो, मैंने इसको कलर बता दिया यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर ओके किया और ओके किया। आप नोटिस कर सकते हैं मेरे पास बॉक्स फील आ रहा है, तो जब मैं यहाँ पर 55% कहता हूँ तो यहाँ पे मेरे पास ये वैल्यू आती है 34 वैल्यू आ रही है। यहाँ पर जो मेरे पास वैल्यू है वो 12 है, यहाँ पर जो मेरे पास वैल्यू है वो 99 है, तो आप फील देख सकते हैं कि मेरे पास दो तरीके के फील आ रहे हैं। तो ये सिंपल वेफल चार्ट और वेफल चार्ट जिसको आप बॉक्स फील के साथ बनाना चाह रहे हैं वो आपके पास इनिशियल लेवल पे आपके पास यहाँ पर इस तरीके से बन के आ जाता है। देन दूसरे का जो आपके पास ये है वो ये है कि आपने फॉर एग्जांपल एक आपके पास मेल इंफोग्राफिक चार्ट,
मेन इंफोग्राफिक चार्ट हम नोटिस करेंगे कि यहाँ पर मेरे पास इस तरीके से है कि मैं इसको यूज कर सकता हूँ एफिशिएंसी तौर पे लिए कि फॉर एग्जांपल अगर मैंने मेल फीमेल की कोई एफिशिएंसी एक्सेल को बतानी है तो वो किस तरीके से बता सकता हूँ, तो वो नोटिस कर सकते हैं 78% से मेरे साथ मेरे पास इस तरीके से आता है, 56% करता हूँ तो मेरे पास इस तरीके से है, तो मैं इसको यूज कैसे कर सकता हूँ। तो यहाँ पर हम एक नई शीट बनाते हैं, उस नई शीट के लिए हम सबसे पहले तो बनाते हैं कि यहाँ पर एक स्केल डिफाइन कर देते हैं कि एक मिनट अब यहाँ पर जब मैं एक्सेल को बता रहा हूँ, फॉर एग्जाम्पल मैं एक्सेल को बताता हूँ कि मैंने ये फॉर एग्जाम्पल चाहिए, ठीक है, तो यहाँ पे मैं एक्सेल को बताता हूँ कि मुझे रेड के लिए क्या स्केल होगा और फॉर एग्जाम्पल येलो के लिए क्या स्केल होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एक्सेल को बता दिया कि 50% या 50% से कम में जितनी भी वैल्यू लेट से मेरे पास होगी वो मेरे पास यहाँ पर शो होनी चाहिए, और 52 यानी 50% से ज्यादा और 70% से कम वो वैल्यूज होंगी जो मेरे पास फॉर एग्जांपल होंगी यहाँ पर। अच्छा, यहाँ पर वैफल चार्ट का पर्पस इस तरीके से है कि यहाँ पर एक क्वेश्चन आया, वैफल चार्ट का पर्पस ये है कि जब आपने किसी एक प्रोग्रेस दिखानी है तो हम यूजुअली प्रोग्रेस चार्ट या प्रोग्रेस या फॉर एग्जांपल आप परफॉर्मेंस शो करना चाह रहे हैं तो परफॉर्मेंस शो करने के लिए जो आपके पास कन्वेंशनल चार्ट अवेलेबल है वो फॉर एग्जाम्पल लाइन ग्राफ होता है या फॉर एग्जाम्पल आपके पास क्लस्टर चार्ट फ्लैट से अवेलेबल है, बट उसको अगर एफिशिएंट यानी अगर द मोस्ट अट्रैक्टिव वे में अगर आप इसको दिखाना चाह रहे तो वो आप कैसे दिखा सकते हो, तो यहाँ पर आपके पास एक वैफल चार्ट का कॉन्सेप्ट आ रहा है। इसकी वजह सिंपल ये है, अब मैं अगर आपको एक वैफल चार्ट दिखाऊं तो इस वैफल चार्ट को मैंने तो सबसे पहले तो एक फील देने की कोशिश की थी कि इस वैफल चार्ट को अगर मैं इन टर्म्स ऑफ प्रोग्रेस दिखाना चाह रहा हूँ या इन टर्म्स ऑफ परफॉर्मेंस दिखाना चाह रहा हूँ तो वो मुझे एक क्रिएटिव वे में बता रहा है। इसको मैंने एक कॉन्सेप्ट एक दूसरे कॉन्सेप्ट के लिए अप्लाई किया था जहां पर अगर मैं इस वैफल चार्ट को इन्वेंटरी के कॉन्सेप्ट से लिंक कर दूं, मकसद क्या है, फाइल अब यहाँ नोटिस करिएगा, ये सिंपल ये शेप है जो कि मैंने नेट से पिक किया है, ठीक है, और शेप को मैंने प्लेस किया है यहाँ पर, बाकी सारा कॉन्सेप्ट सेम है लेकिन यहाँ पर मैंने इस वैफल चार्ट को एक कैप दे दिया है इस तरीके से, यहाँ पर मैंने इसको ट्रक से लेट से पैक एक कैपिंग कर दी है उसकी, तो आप नोटिस करोगे कि मैं यहाँ पर दिखा रहा है इस तरीके से जा रहा हूँ कि मैं एक्सेल को एक विजुलाइज कर सकूँ कि मैं यहाँ पे एक विजुअल देख सकूँ कि फॉर एग्जांपल मेरे पास दिन के स्टार्ट में जो स्टॉक अवेलेबल था फॉर एग्जांपल वो 100% था, बट आउट ऑफ 156% डिलीवर्ड हो गया तो मेरे पास ट्रक में मेरे पास लेट्स से वो स्टॉक अभी रिमेनिंग कितना अवेलेबल है, तो 56% बताता हूँ तो आप नोटिस कर सकते हैं कि मेरे पास 44% आता है, सब मैं 89% बताता हूँ तो मेरे पास इस तरीके से आता है, जब मैं 23% करता हूँ तो आप नोटिस कर सकते हैं। यानी यहाँ पर वैफल चार्ट को मैं दूसरे मकसद से भी दिखाना चाह रहा हूँ जहाँ पे मैं एक्सेल को इन टर्म्स ऑफ क्योंकि मोस्टली FMCGs जितनी भी इंडस्ट्रीज हैं वहाँ पे आप यूज कर सकते हैं, वहां पर बताने का मकसद सिंपल ये है कि आप इसको विजुअलाइज करा रहे हैं कि मैं जो इन टर्म्स ऑफ स्टॉक को मैं किस तरीके से विजुअलाइज करा सकता हूँ। तो एक बहुत ही इनिशियल कॉन्सेप्ट है, आपने बोला कि 9% लेट्स से मैंने डिलीवर कर दिया तो 91% आपके पास स्टॉक में लेट्स से रिमेनिंग है, 56% कहते हैं आपके पास रिमेनिंग इस तरीके से, 23% है आपके पास रिमेनिंग इस तरीके से। तो वैफल चार्ट को इन टर्म्स ऑफ परफॉर्मेंस या अगर लेट्स से दूसरे क्रिएटिव अंदाज में अगर आप इसको दिखाना चाह रहे हैं तो आप इसको इस तरीके से यूज कर सकते हैं। अच्छा, मैं अगेन था इस जहां पर मैं डिस्कस कर रहा था कि हम फॉर एग्जाम्पल मेल इन्फोग्राफिक चार्ट कैसे बना सकते हैं, तो यहाँ पर हमने एक स्केल डिफाइन कर दी कि हमारे पास अप टू रेड हमारे पास 50% है और 70% से कम लेकिन 50% पे ज्यादा पे आपके पास जो हाईलाइटिंग होनी चाहिए वो येलो कलर से होनी चाहिए। अब यहाँ पर आप स्केल डिफाइन कर देते हो, यहाँ पर आपकी वैल्यू है फॉर एग्जांपल, ठीक है, अब यहाँ पर आप कह रहे हो कि यहाँ पर रेड पार्ट कितना कंट्रीब्यूट करेगा, येलो पार्ट कितना कंट्रीब्यूट करेगा, ग्रीन पार्ट लेट से कितना कंट्रीब्यूट करेगा और इसमें अनफिल्ड पार्ट कितना रहेगा, ठीक है, ये मैंने एक टेबल बना लिया। अब इस टेबल को मैं कंपैरिजन के तहत इवेल्युएट कर लूंगा, ये फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैंने एक टेबल बना लिया, अब यहाँ पर फॉर एग्जांपल मेरे पास परसेंटेज है 98%, ठीक है, तो इसमें से रेड पार्ट कितना कंट्रीब्यूट कर सकता है, सिर्फ 50%। तो मैंने एक्सेल को कहा कि तुम अगर चेक करो यानी मैंने लॉजिक समझा रहा, मैंने बोला कि अगर चेक करो मेरी जो ये वैल्यू है, अच्छा ये 98% है, 98 मैंने बोला अगर चेक करो मेरी ये जो वैल्यू है
अगर ये ज्यादा है रेड वाला, रेड वाले एरिया के, तो यहाँ पर मैक्सिमम कितना एरिया लेट से मेरा प्लॉट हो सकता है, सिर्फ 50%, 50% से ज्यादा नहीं हो सकता, यानी रेड एरिया जो मैंने हाईलाइट करवाना है वो मैक्सिमम 50% हो सकता है। तो मैंने इसको बताया कि यहाँ पर मेरे पास लेट से 0.5 आ जाए, 0.5 क्या डिनोट करता होगा 50%। अगर ऐसा नहीं है तो तुम्हारे पास यहाँ पर जो वैल्यू आ रही है ना, यानी मेरे पास ये जो 50% से अगर कोई कम वैल्यू है तो वो कितनी वैल्यू है, तो मैंने 0.5 को माइनस कर दिया इससे, तो आप नोटिस कर सकते हैं कि मेरे पास क्योंकि 98% 50% से ज्यादा था, तो यहाँ पर आपके पास एक कैलकुलेशन होके आगे कि अच्छा यार क्योंकि 50% से ज्यादा आपके पास जा रहा है तो मैक्सिमम जो आप रेड एरिया में शो कर सकते हो वो 50% है। बट वॉट इफ के मेरे पास 45% है, तो यहाँ पर हमने कंपेरिजन क्रिएट करवाया कि अगर तुम्हारे पास ऐसा कोई वैल्यू आती है जो कि इस एरिया से कम है, तो तुम सिंपल एक कैलकुलेशन करो, कैलकुलेशन इस तरीके से करो कि इस एरिया में मैक्सिमम एरिया कितना हाईलाइट करवा सकते हो और तुम्हारे पास एरिया कितना अवेलेबल है, तो तुम्हारे पास एक यहाँ पर एक कैलकुलेशन आ गया कि अच्छा यार 45% है तो मैं मैक्सिमम यहाँ पर 45% आना चाहिए। तो कैलकुलेशन ही यहाँ पर सिंपल आपके पास 45% आना चाहिए। इसकी वजह सिंपल यह है कि यहाँ पर क्योंकि अप टू रेड में मैंने मैक्सिमम एक कंडीशन अटैच कर दी है कि मेरा रेड एरिया प्लॉट से 50% तक हो सकता है, तो अगर ये 50% से ज्यादा है तो सिर्फ 50% आएगा, लेकिन अगर 50% से कम है तो जाहिर सी बात है जितना एरिया मेरे पास अवेलेबल है मैं उतना ही शो करूंगा, यानी जितनी वैल्यू मेरे पास आ रही है तो वो उतनी शो करूंगा जो कि 45% है। तो यहाँ पे मेरे पास एक डिफाइन हो गया, यहाँ पर डिफाइन ये करता अब येलो के लिए क्या है कि मेरे पास वैल्यू 70% से कम होनी चाहिए। तो मैंने एक्सेल को बताया अगर चेक करो कि तुम्हारे पास ये वाली वैल्यू ज्यादा है 70% के, अगर ऐसा है तो आप चेक कर सकते हो कि 50 से 70 के बीच में जो डिफरेंस मेरे पास आ रहा है वो 20% का है, तो मैंने 0.2 से डोनेट कर दिया। फॉर एग्जाम्पल अगर ऐसा नहीं है तो मेरे पास जो ये वैल्यू आ रही है ना, इस वैल्यू में से क्योंकि मैं रेड पार्ट तो शो कर चुका हूँ तो मैं इस रेड पार्ट को एक्सक्लूड कर दूंगा। तो आप नोटिस कर सकते हैं कि मेरे पास कोई ऐसी चीज थी नहीं जो कि येलो में कंट्रीब्यूट कर रही थी, बट वॉट इफ के मेरे पास 55% आता, तो मैंने क्योंकि उस 55% में से 50% तो रेड में कंट्रीब्यूट कर रहा है, तो मैंने एक्सेल को यहाँ पे बता दिया कि 5% इट वुड बी द वैल्यू जो कि येलो में शो होगी, बट वॉट इफ 78% होता है तो मैक्सिमम तो इसमें 20% शो हो सकती है। तो यहाँ पर ग्रीन के लिए हमने बता दिया कि ग्रीन में हमारे पास जो वैल्यू शो हो सकती है उसमें से वैल्यू जो हमारे पास अवेलेबल है उस वैल्यू में से हम फॉर एग्जाम्पल रेड में जितना कॉन्ट्रीब्यूट करवा चुके हैं, येलो में जितना कॉन्ट्रीब्यूट करवा चुके हैं, तो वो अल्टीमेटली वो वैल्यू होगी जो हम ग्रीन में शो करेंगे। तो आप देख सकते हैं 8% आ रहा है। और यहाँ पे अनफिल्ड एरिया के लिए क्योंकि हमारे पास ग्राफ लेट्स से कंट्रीब्यूट कर रहा होगा 100%, तो हमने यहाँ पे वैल्यू बता दी कि 1 माइनस दिस वैल्यू जितनी हम कवर करा चुके हैं, दिस वैल्यू और दिस वैल्यू, तो आपके पास 22% यहाँ पे देख रहे होगे कि 22% वो वैल्यू है जो कि बेसिकली अनफिल्ड है, और इन सब का टोटल करोगे तो आपके पास 100% आएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पे 67% करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि मेरे पास 50% यहाँ पे रेड में शो रहा है, 17% आपके पास येलो में शो रहा है, ग्रीन आपके पास ब्लैंक है और अनफिल्ड आपके पास ये है। अब इसका एक चार्ट बनाएंगे, तो इसका जो चार्ट मेरे पास बनेगा वो आपके पास यहाँ पर इंसर्ट में आपने ये एरिया सेलेक्ट कर लिया। अच्छा, एरिया जो सेलेक्ट करेंगे आप वो रेड से लेकर अनफिल्ड तक होगा। इंसर्ट में आप गए, इंसर्ट में आने के बाद आपके पास यहाँ पर स्टैक कॉलम चार्ट है, सही है, स्टैक कॉलम या क्लस्टर्ड आप सेलेक्ट कर लें जो भी इन आइदर केस। अच्छा, अब यहाँ पर मैं चाह रहा हूँ कि मेरे पास ये जो डेटा जो कि रॉ वाइज आ रहा है वो स्विच टू रॉज टू कॉलम आ जाए, यानी मेरे पास सिंपल एक लेयर में सारे स्कोर्स आ जाए कि इसमें रेड की कंट्रीब्यूशन कितनी है, वो कितनी है, जो स्टैक कॉलम चार्ट का कॉन्सेप्ट होता है कि हम एक सिंपल बार में कंट्रीब्यूशन वाइज एक लेयर में इंडिकेट करवा देते हैं कि अच्छा टोटल वैल्यू इसकी आउट ऑफ टोटल वैल्यू इस एरिया का इतना कॉन्ट्रीब्यूशन है, इस एरिया का कितना इतना कॉन्ट्रीब्यूशन है, हमने स्विच टू रॉज कर दिया। अच्छा, मैंने यहाँ पे बनाना था क्लस्टर्ड चार्ट, तो अब यहाँ पर स्टैक कॉलम चार्ट होगा, तो मैंने अगेन यहाँ पे गया इंसर्ट में, मैंने स्टैक कॉलम चार्ट बनाना था, कॉलम चार्ट यहाँ पे सिलेक्ट किया, स्विच टू रॉज किया, तो आपके पास फील यहाँ पे देख रहे हो कि आपके पास इस तरीके से आएगा। अच्छा, मैंने यहाँ पर लेट से इसके डेटा लेबल्स और इसके नीचे जो हॉरिजॉन्टल एक्सेस वैल्यू है उसको लेट से मैंने हटा दिया, और उसके बाद मैं फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर फॉर्म एक्सेस लेवल जो मेरे पास है वो एक्सेस को फॉर एग्जाम्पल मैं डिफाइन कर देता हूँ। फॉर्मेट एक्सेस में मैं गया, तो फॉर्मेट एक्सेस जो मेरे पास यहाँ पे मैक्सिमम मेरे पास लेट से 100% 1.2% है, मैं सिंपल इसको लिमिट कर दूंगा 100 पे, आप नोटिस करोगे कि मेरे पास यहाँ पे आ जाती है, और मैंने लेट से इस फॉर्मेट इस एक्सेस को मैंने सॉरी
इस एक्सेस को मैंने डिलीट आउट कर दिया ताकि एक्सेस मेरे पास शो ना हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि मेरे पास एक विजुअल आ रहा है। अब इस विजुअल को मैंने लेट से एडजस्ट करना है। अच्छा, अब यहाँ पर एडजस्ट करने के लिए हम यहाँ पे जाएंगे पावर पॉइंट में। अच्छा, पावर पॉइंट में हम एक करेंगे, फॉर एग्जाम्पल एक इंसर्ट स्लाइड में गए और इंसर्ट स्लाइड में करने के बाद फॉर एग्जाम्पल मैं न्यू स्लाइड जाता हूँ, न्यू स्लाइड में यहाँ पे मेरे पास फॉर एग्जाम्पल ये आ रहा है। अच्छा, अब यहाँ पर हम बनाते हैं बॉक्स। बॉक्स बनाने के लिए आपके पास यहाँ पर इस तरीके से आप शेप है, शेप से जाने के बाद आपने यहाँ पे एक बना दिया फॉर एग्जाम्पल एक स्क्वायर बॉक्स, ठीक है। और स्क्वायर बॉक्स को आप लेट से ब्लैक में डिनोट करते हैं, जो भी फॉर्मेटिंग आपके पास अवेलेबल है। देन हम यहाँ पे हम इंसर्ट करेंगे टेक्स्ट बॉक्स, और इस टेक्स्ट बॉक्स में हम मेल फीमेल का एक विजुअल ऐड करेंगे। अच्छा जी, यहाँ पर हम गए टेक्स्ट बॉक्स। अच्छा जी, अब मैंने यहाँ पर टेक्स्ट बनाना है तो मैं टेक्स्ट में गया। अच्छा, यहाँ पर अब मेरे पास इंसर्ट में मेरे पास यहाँ पर इंसर्ट में सिंबल्स आ रहे हैं। इस सिंबल्स में मेरे पास वेब लिंक्स, अच्छा ये वेब लिंक्स के नाम, वेब लिंक्स से आपके पास यहाँ पर मेल फीमेल का लेट्स से एक सिंबल आ रहा है, तो मैंने यहाँ पर इस सिंबल को इंसर्ट इन किया और क्लोज कर दिया। होम से मैंने इसको फॉर एग्जांपल उसकी विड्थ साइज को इंक्रीज किया, तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि मेरे पास यहाँ पर ये टेक्स्ट बॉक्स आ जाता है, सही है। अब इस टेक्स्ट बॉक्स को फॉर एग्जाम्पल मैं इसके कलर, इस बॉक्स का कलर हम डिफाइन कर देते हैं फॉर्मेट में जाके। अब लेट से हम कोई और कलर कर देते हैं और यहाँ पर हम इसका कलर डिफाइन कर देते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने बॉक्स में उसको एडजस्ट कर दिया। अब ये बॉक्स अलॉन्ग विथ, अच्छा इसमें सबसे पहले तो आसानी के लिए हम प्रीवियस इसके बैक साइड पे जो आपके पास चीज़ें आ रही हैं आप उसको डिलीट कर दें। कट, फॉर एग्जाम्पल कट। अब यहाँ पर जो मेरे पास चीज आ रही है, मैंने इन दोनों चीजों को लेट से सेलेक्ट किया। अच्छा सही है, आपने ये बॉक्स के साथ साथ इस बॉक्स को, यानी बॉक्स विथ विजुअल, और यहाँ पर आपके पास यूनियन या इस तरह की चीज आ रही होगी, तो आपने इसको ये कर दिया और यहाँ पे आपने विजुअल लेट से इसका ट्रैक कर दिया इस तरीके से। अब आपने इसको कॉपी किया और जहां पर आपने मेन ग्राफ बनाया हुआ ना, वहां पर आप इसको लेके गए। ये ग्राफ हमने बनाया हुआ था यहाँ पे, अगेन इस विंडो को हम एडजस्ट कर लें और यहाँ पर अब इस जो विजुअल जो हमने पिक्चर यहाँ पे बनाई थी, इस पिक्चर को हम पेश करेंगे एज एन पिक्चर के तौर पर। और इस पिक्चर को थोड़ा, क्योंकि इसके बॉर्डर हम तो दिखाना नहीं चाह रहे, तो हम इसको थोड़ा क्रॉप कर देंगे फॉर्मेट से। मैंने इसको क्रॉप कर दिया फॉर एग्जांपल इस तरीके से, इसकी विड्थ को एडजस्ट किया, देन इसकी विड्थ को एडजस्ट किया, देन आपने इसकी विड्थ को एडजस्ट किया, तो आपके पास यहाँ पर एक चार्ट बना हुआ आ गया। और मैंने इसकी साइज को फॉर एग्जांपल एडजस्ट कर दिया। अब यहाँ पर अब 100% के हिसाब से सबसे पहले तो आपने इस इन्फोग्राफिक को अगर चार्ट में एडजस्ट करना है, तो सबसे पहले तो टिप ये है कि आप इसको 100% कर दें और इसकी कलर कुछ उसके हिसाब से एडजस्ट कर दें। फॉर एग्जांपल मेरे पास यहाँ पर जो एरिया है फॉर एग्जांपल रेड का, तो रेड में शो हो। फॉर एग्जांपल मेरे पास येलो का है तो वो येलो में शो हो। फॉर एग्जांपल ग्रीन का है तो ग्रीन में शो हो, पहली चीज। तो मैंने यहाँ पर इसको इंडिकेट कर दिया। अब यहाँ पर फॉर एग्जाम्पल मैं कहता हूँ 45%, तो आपके पास एक रिमेनिंग वैल्यू आ जाएगी जो कि अनहाइलाइटेड रहेगी। तो यहाँ पर मैंने इसको ये कह दिया कि ये वो एरिया होगा जो कि मेरे पास नो फिल पे कंट्रीब्यूट कर रहा होगा। सबसे पहले तो चीज आपने इसको प्लेस कर दी। अब इसकी ग्राफ की थोड़ी एडजस्टमेंट इस तरह करेंगे ताकि मेरे पास विजुअल में लेट से अटैच हो सके। तो मैं इस ग्राफ को थोड़ा और श्रिंक कर देता हूँ। ठीक है, और लेट से मैं इस ग्राफ को इसके ऊपर एडजस्ट कर देता हूँ। ठीक है जी, अब यहाँ पर आप नोटिस कर सकते हैं कि आपके पास 78% होता है तो विजुअल आपके पास तरीके से, 100% होता है तो आपके पास विजुअल, अब ये देख रहे होंगे कि 100% एक्सीड कर रहा है, तो आपने इसको थोड़ा एडजस्ट कर दिया, सही है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके पास
वैल्यू इस तरीके से आ रही है। मैं 50x% करता हूँ तो मेरे पास विजुअल इस तरीके से एडजस्ट होता है, 7% करता हूँ तो मेरे पास विजुअल इस तरीके से एडजस्ट होता है, 55% करता हूँ तो मेरे पास विजुअल इस तरीके से एडजस्ट होता है। तो आप ये नोटिस कर सकते हैं।